Hi, welcome all of you on behalf of Pusa Road CP Study Circle on today's webinar on bank branch audit. And on this subject, we have the authority of the subject, CA Amarjit Chopra ji, who will join us within 15 minutes, and CA Lokesh Gupta ji. First, Lokesh Gupta ji will deliberate on the subject. To briefly introduce him, Gupta ji is a chartered accountant, becoming CA in 1998. Law graduate from Delhi University in 2001, DISA with first rank in India, forensic audit and fraud detection in 2018. He is a partner of Messrs. Shyam S. Gupta and Company. He conducted bank branch statutory audit of bank for the last more than 20 years, conducting concurrent audit, stock audit and internal audit of banks, both in public and private space with experience of more than 16 years. Conducted audit of specialized units in banks such as currency chest, conducted audit of outsourced area in banks such as agencies involved in refilling ATM, including audit of ATM itself. He also having a wide experience as a guest speaker on statutory audit and concurrent audit of bank branches at a large number of seminar organized by branches and a study circle. A speaker on FEMA, FCRA, and international tax and other area relating to Forex in various seminars, provided training to bank staff on operational areas, including Forex at a number of occasions. He also having experience in other professional areas, like conducting statutory and internal audit of large number of units in both public and private space, providing consultancy, especially for FEMA and international tax to large number of clients, including listed companies and foreign companies. This is the brief profile of our today's speaker, CA Lokesh Gupta ji. I welcome you, sir, once again, and over to you. I also welcome all the attendees, Sunil Damija ji and Jagjit Singh ji. Sir. Thank you, Rajesh bhai. Sunil ji, Jagjit ji, thank you for inviting me here. I think a very short span of time I'm here for the second seminar. Earlier it was a very different topic. It was FEMA actually. Now it is bank audit. And frankly, if you ask me, sir, पिछले एक महीने से it is daily का काम है कि कहीं ना कहीं bank seminar चल रहा है. किसी किसी दिन दो भी हुए हैं, किसी दिन तीन भी हुए हैं सर. तो आज ही actually last है, इसके बाद के सारे मना कर दिए हैं कि अब इसके बाद नहीं करेंगे. सो ओके, सो विल नॉट वेस्ट टाइम. बीच में चोपड़ा जी भी आएंगे और वो आई एम टू कवर द सुप्रीम कोर्ट जजमेंट, विल नॉट टॉक अबाउट इट, आई लीव इट टू हिम. क्या चीजें मुझे लगता है मुझे कवर करनी चाहिए, तो उसके अंदर कुछ तो गाइडलाइंस है जो कोविड से रिलेटेड है, विच वुड बी इम्पोर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड. उसको हम थोड़ा सा बाद में कर लेंगे. आई एम होपिंग कि शायद चोपड़ा जी को कवर कर लेंगे, अगर नहीं करेंगे तो आई कवर इट लेटर. हम LFAR से स्टार्ट ऑफ करते हैं सर, क्योंकि उसी में थोड़ा सा टाइम है. LFAR ठीक है, बिल्कुल ठीक बात सर, है ना. तो उसके अंदर हमारे को थोड़ा सा टाइम भी लगेगा और उसमें काफी चेंजेस भी है जिसको थोड़ा सा हमारे को ध्यान से समझना भी है आपकी बारी. तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको मैं अपनी तरफ से वो सब चीजें समझा सकूं जो मुझे लगता है कि इम्पोर्टेंट है इस बार हमारे ऑडिट के हिसाब से. नाउ इज द पीपीटी विजिबल राजेश भाई? यस सर विजिबल. इसमें सर एक सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट जो आता है इसके अंदर कि इसके अंदर एक जो उन्होंने गाइडिंग प्रिंसिपल दिए हैं, और मैं ये गाइडिंग प्रिंसिपल से ही शुरू करूंगा LFAR के साथ. आई थिंक दिस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट. इन्होंने अब की बार RBI की साइड से आ रहा है, हर एक बार हम भी बताते थे लोगों को, कई बार लोग इस बात को क्लियरली समझ नहीं पाते थे. नाउ मे बी इट इज कमिंग फ्रॉम RBI, तो हमको ये बात ज्यादा फोर्सफुल नेचर में समझ में आई. इसका फोर्थ पॉइंट अगर आप देखेंगे, ये RBI से ही आया है. उन्होंने कहा है, वेयर एनी ऑफ द कमेंट्स मेड बाय द ऑडिटर्स इन देयर LFAR इज एडवर्स, दे शुड कंसीडर वेदर अ क्वालिफिकेशन इन द मेन रिपोर्ट इज नेसेसरी, राइट. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट उन्होंने कहा है कि जी LFAR सेपरेट रिपोर्ट है, आपकी मेन स्टेट्यूटरी ऑडिट सेपरेट रिपोर्ट है, दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं है. अगर आपका LFAR में कोई कमेंट है तो आपको ये कंसीडर करना है कि वेदर अ क्वालिफिकेशन इन द मेन रिपोर्ट इज रिक्वायर्ड. अगर उसको कोई फाइनेंशियल इंप्लीकेशन है तो आपको मेन रिपोर्ट के अंदर कहीं ना कहीं इसको कवर करना है.
पर ये भी उन्होंने कह दिया है कि जी एवरी पॉइंट एवरी इशू मेंशन इन एलएफएआर डज नॉट नेसेसरली मीन इट हैज टू बी स्टेटेड समवेयर इन द मेन स्टेट्यूटरी ऑडिट रिपोर्ट। तो बेसिक पॉइंट से भी ये है कि सर ये दोनों रिपोर्ट्स अलग अलग हैं। कई बार जब हम ऑडिट करते हैं हमने कोई इशू देखा और हम उसको एमओसी उसका बनाना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे को प्रेशर होता है, ब्रांच मैनेजर हमें आके कहता है कि सर आप ऐसा कीजिए यू डोंट मेक अ एमओसी आउट ऑफ इट, आप इसको एलएफएआर में मेंशन कर दीजिए। वंस यू मेंशन इट द एलएफएआर जब सेंट्रल स्टेटरी ऑडिटर आपके अपॉइंट को देखेगा इफ ही फील्स अ एमओसी इज रिक्वायर्ड ही विल क्रिएट अ एमओसी आउट ऑफ इट, इफ ही फील्स द एमओसी इज नॉट रिक्वायर्ड ही विल ड्रॉप द आइडिया। ठीक है, तो आप इसको एलएफएआर में कर लीजिए, आपकी ड्यूटी भी पूरी हो जाएगी और मेरे को जो मेरे ऊपर से प्रेशर है कि जी एमओसी ना बने तो वो ड्यूटी भी मेरा काम खत्म हो जाएगा। सो प्लीज डू नॉट फॉल फॉर इट, इट इज अ वेरी डेंजरस सिचुएशन टू हैव, मोर डेंजरस देन लीविंग असाइड द पॉइंट इटसेल्फ। व्हाई? बिकॉज वन कि दोनों का कंसोलिडेशन जो होता है वो अलग अलग लेवल्स पे होता है, पहले फाइनेंशियल ऑडिट का कंसोलिडेशन होता है और फिर कहीं ना कहीं एलएफएआर का कंसोलिडेशन होता है। तो ऐसा हो सकता है कि आपका पॉइंट बिल्कुल वैलिड हो और जो सेंट्रल स्टेटरी ऑडिटर्स को लगे कि ये पॉइंट बिल्कुल वैलिड था और इसका एमओसी डालना चाहिए, बट दे वुड नॉट बी एबल टू पुट द एमओसी बिकॉज एट द पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन दे सी दैट एलएफएआर इश्यूज द फाइनेंशियल ऑडिट वुड ऑलरेडी बी कंप्लीटेड और वुड बी एट अ स्टेज वेयर दे वुड नॉट बी एबल टू पुट दैट एमओसी। तो प्लीज ऐसा बिल्कुल मत करिए सर। और दूसरी चीज इसमें क्या है कि सर एलएफएआर के अंदर तो जो स्टेटरी ऑडिट रिपोर्ट है उसका रेफरेंस आ सकता है, पर स्टेट्यूटरी ऑडिट रिपोर्ट में आप एलएफएआर का रेफरेंस नहीं दे सकते। तो दिस इज ऑल्सो समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, वी शुड कीप दैट इन माइंड वाइल रिपोर्टिंग ऑन एलएफएआर। एक जो अब की बार मेजर चेंज आएगा सर एलएफएआर के अंदर, आई थिंक जिसको अगर मैं कहूँ चेंज है या जिसको मैं कहूँ कि एक बिल्कुल एक नई अप्रोच आपको देखनी पड़ेगी एलएफएआर में, अभी तक कहीं तक मुझे लगता है कि एलएफएआर वॉज ऑलवेज अ सेकेंडरी रिपोर्ट हमारे लिए, मेन रिपोर्ट वाज ऑलवेज द स्टेट्यूटरी ऑडिट रिपोर्ट। एलएफएआर वाज लाइक कि भाई सारा ऑडिट जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद इसको एलएफएआर को बना लेंगे, अगर टाइम मिल गया ब्रांच में बना लेंगे नहीं तो ऑफिस में आके बना लेंगे। तो ये अप्रोच सर अब यहाँ पे वर्क नहीं करेगी सर, बिल्कुल भी नहीं करेगी। उसका रीजन स्पेसिफिकली क्या है कि जो चेंजेस इसके अंदर आए हैं और जितनी कंप्रिहेंसिव ये रिपोर्ट बन गई है, मुझे लगता है कि सर आपको ये साथ ही साथ पहले दिन से ही एलएफएआर के ऊपर काम करना शुरू करना पड़ेगा, नहीं तो आप इस एरिया को कंप्लीट ही नहीं कर पाएंगे सर। ठीक है, और अभी हम डिस्कस करेंगे तो आपको जो मैं आपको बात बता रहा हूँ वो कहीं ना कहीं आपको क्लियर भी हो जाएगी व्हेन वी स्टार्ट टू गो थ्रू द डिस्कशन ऑन द एलएफएआर इश्यूज। ओके, नाउ हम एलएफएआर को जो कवर करेंगे सर वी कवर विद द चेंजेस, पुराने पॉइंट्स को स्पेसिफिकली हम कवर नहीं कर रहे। कहीं पे किसी को कोई क्वेरी है किसी इशू को लेके विल डेफिनेटली डिस्कस। चोपड़ा जी हैं और चोपड़ा जी के बारे में किसी को कहने की जरूरत नहीं है, इज एन अथॉरिटी इन हिमसेल्फ। तो जैसे आहूजा जी हैं इनकम टैक्स के लिए, तो आई थिंक चोपड़ा जी हैं कि अगर हम बैंकिंग की बात करें या ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स की बात करें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की बात करें तो वी हैव दी एडवांटेज ऑफ हैविंग हिम हियर। तो कोई भी क्वेश्चंस हैं वी विल डेफिनेटली कवर एंड इन दी मीन टाइम वी विल ट्राई एंड कवर अप दी न्यू इश्यूज व्हिच हैव इमर्ज इन एलएफएआर। और सबसे पहला जो चेंज इसके अंदर आया सर विल स्टार्ट ऑफ विद द एडवांसेस एरिया बिकॉज आई थिंक दैट्स द मोस्ट क्रिटिकल एरिया इन एनी बैंक ऑडिट। इसके अंदर एक तो उन्होंने लार्ज एडवांसेस की डेफिनेशन को मॉडिफाई कर दिया सर। अभी डेफिनेशन पहले हुआ करते थे दी 5% ऑफ द एक्सपोज दी टोटल एडवांसेज ऑफ द ब्रांच और ₹2 करोड़ विच एवर इज लेस। दिस दे हैव मॉडिफाइड टू एक्सेस ऑफ 10% ऑफ द आउटस्टैंडिंग एग्रीगेट बैलेंस ऑफ द फंड बेस एंड नॉन फंड बेस। तो आपको एडवांसेस की फिगर बैलेंस शीट से उठानी है, उसके बाद नीचे कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटीज में आना, उसमें जो कॉन्स्टिट्यूएंट अकाउंट पे लाइबिलिटीज है लाइक बीजी एलसी मे बी स्टैंड बाय लेटर ऑफ क्रेडिट मे बी इवन सम एलओसीज और एलयूटीज, वो सबको टोटल अप करना है। वो नॉन फंड बेस्ड लिमिट हो गई वो प्लस द एडवांस फिगर उसका 10% लेना और 10 करोड़ विच एवर इज लेस। तो जो आपकी लार्ज एडवांसेस की जो फिगर है उसको चेंज हो गया है सर, मेजर चेंज हो गया है। ऑफ कोर्स तो जो इसके अंदर इस एलएफएआर के साथ एक एनेक्शन की भी उन्होंने दी है, तो वो जो हम एनेक्शन लेते थे हमेशा वो एनेक्शन के अंदर भी कुछ मॉडिफिकेशंस है। सो यू विल हैव टू टेक दैट रिवाइज एनेक्शन 3 व्हिच इज गिवन एनक्लोज अलोंग विद दिस एलएफएआर फॉर्मेट। नाउ सेकंड पॉइंट व्हिच इज इंपॉर्टेंट हियर इज कि उन्होंने कह दिया कि सर जो लार्ज एडवांसेस है उसको आपको 100% ऑडिट करना है, देयर इज नो चॉइस, यू डू नॉट हैव अ चॉइस इन नॉट टेकिंग एनी ऑफ द लार्ज एडवांसेस इन सैंपल। उसका 100% वेरिफिकेशन मैंडेटरी,
और उसके अलावा आपको सैंपल्स लेने, ऑफ कोर्स टू आंसर ऑल दी क्वेश्चंस व्हिच यू हैव, एंड वो सैंपल्स आपको यहाँ पे स्पेसिफिकली डिस्क्लोज करने हैं सर। तो उन्होंने आपसे मांग लिया पहला पॉइंट लिस्ट ऑफ अकाउंट्स एग्जामिन फॉर ऑडिट, उसमें मांग लिया थी अकाउंट नंबर बताइए, अकाउंट नेम बताइए, बैलेंस एट द ईयर एंड फंडेड बताइए, बैलेंस एट द ईयर एंड नॉन फंडेड बताइए, उसका टोटल करिए, जितने अकाउंट्स है वो सारे मेंशन करिए, फिर उनका टोटल मारिए, टोटल आउटस्टैंडिंग ऑफ द ब्रांच मेंशन करिए, और उसका परसेंटेज कितना आपने एग्जामिन किया वो मेंशन करिए। तो ये अपने आप में एक नया यूनिक फीचर है सर, जो आज तक आई एम श्योर हमने नहीं देखा होगा कि ऑडिटी को हमारे को अपने सारे सैंपल लिख के देने हैं सर। अब ये ड्यूअल एज स्वॉर्ड है सर हमारे लिए, ये हमारे को बहुत बड़ा परेशानी में डाल सकती है, दो एस्पेक्ट्स को लेके आप देखिएगा। एक तो सपोज कीजिए बहुत सारे क्वेश्चन है, एग्जाम्पल ले लेते लोन अगेंस्ट एफडी, उसके ऊपर एक स्पेसिफिक क्वेश्चन है, अब मेरे सैंपल के अंदर लोन अगेंस्ट एफडी का कोई केस ही नहीं है सपोज, और मैं उसके अंदर लिख के आ रहा हूँ सर इन दी केसेस ऑब्जर्व्ड आई हैव नॉट नोटिस एनी इश्यूज, तो कल को मेरे से वो पूछ सकते हैं कि भाई सर आपने सैंपल ही नहीं लिया उसका, तो आपने इसके ऊपर कमेंट कैसे किया। ठीक है, पहला इशू। दूसरा इशू, आपने तो सैंपल ले दिए, अब उसके अंदर अगर कोई आपने कमी छोड़ दी तो कल को वो आपको पकड़ सकते हैं, वो कह सकते हैं भाई सर देखो आपने मेंशन किया है कि आपने ये सैंपल लिया और इसके अंदर ये इशूज आपने पॉइंट आउट नहीं करे, तो दैट एक जो हमारे पास कहीं ना कहीं एक बैक ऑफ दी हैंड एक एडवांटेज रहती थी कि भाई हमारे सैंपल कहीं पे डिस्क्लोज नहीं थे, कल को कोई इशू आए तो वी हैड दी समहाउ अब बैक हैंड एक इशू होता था कि जी हम ये कह सकते थे कि हमारे सैंपल में नहीं आया, ये हमारे सैंपल में पिक नहीं हुआ ये केस, वो अब इशू खत्म हो गया सर, क्योंकि सैंपल आप स्पेसिफिकली डिस्क्लोज करके आ रहे हैं। और अगेन वही बात मैं कहूंगा कि जहां जहां पे जिस जिस क्वेश्चन का आप आंसर कर रहे हैं उसका सैंपल यहाँ पे होना जरूरी है। तो कहीं ना कहीं जो मैं अभी सुबह में गाजियाबाद ब्रांच में भी था, वहां पे भी मैंने यही बात लोगों को कही कि गोन आर दी डेज की जी भाई साहब जो कर लेंगे उसको लिख देंगे एलएफईआर में, पहले आपको सर एक सैंपल क्रिएट करना पड़ेगा एलएफईआर के लिए, मिनिमम सैंपल फॉर एडवांसेस एरिया उसको आपको करना पड़ेगा, एंड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ योर वेरिफिकेशन यू माइट हैव टू टेक एडिशनल सैंपल्स, तो एक मिनिमम सैंपल से आपको स्टार्ट करना पड़ेगा सर, नहीं तो ये LFAR जो है जिस तरह से इसको कॉम्प्रिहेंसिवली रिवाइज किया गया है, आई एम श्योर यू विल रियलाइज बाय द एंड ऑफ द ऑडिट कि अगर आपने ये नहीं किया कि आप एक्चुअली फंस गए हो कि बहुत सारे इश्यूज के लिए आपने सैंपलिंग लिए, कुछ इश्यूज के लिए आपने बहुत ज्यादा सैंपलिंग कर ली है, और वो एक मैस क्रिएट हो जाएगा बाद में जब आप LFAR कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो माई सजेशन यू फॉलो इट, डू नॉट फॉलो इट, इट इज अप टू यू। चलो नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखते हैं, इसमें स्पेसिफिक पॉइंट्स पे आते हैं। स्पेसिफिक पॉइंट्स में सबसे पहला तो इसमें आया जी प्रोसीजर इंस्ट्रक्शंस ऑफ द कंट्रोलिंग अथॉरिटीज, तो जहां पे वो कहता है जी प्रोसीजर इंस्ट्रक्शन ऑफ द कंट्रोलिंग अथॉरिटीज, सबसे पहला इशू तो इसमें हो गया कि आपको बैंक की पॉलिसी लेनी है कि कैसे वो लोन की एप्लीकेशन लेगा, क्या फॉर्मेट होगा उसके साथ, क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, कैसे उसका अप्रेजल होगा, ये सब पॉलिसी आपको लेनी है, जब ही आप चेक कर पाएंगे सर, क्योंकि जहां पे वो कह रहे हैं कि जी बैंक की पॉलिसी फॉलो हुई कि नहीं, अगर आपने बैंक की पॉलिसी नहीं देखी तो आप किससे वेरीफाई करेंगे सर। ठीक है, तो पहला पॉइंट तो यही हो गया। दूसरा पॉइंट इसमें जो आ गया, इन्होंने कहा है क्विक मोर्टालिटी, ये पहले भी लिखा हुआ था सर, अब इन्होंने इसमें और स्पेसिफिकली मेंशन कर दिया कि जो अकाउंट एनपीए हो गया विद इन अ पीरियड ऑफ 12 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ फर्स्ट सैंक्शन। सर वी वेलकम चोपड़ा सर, गुड इवनिंग सर। So, Rajesh bhai, do you want to, sir, to continue? We can sir, start sir, off again. Sir, जैसे आदेश करें आप। Sir, आप mute हैं sir. Sir, आप mute हैं। आप continue करें अभी। आप continue करें अभी। ठीक है। सो क्विक मोर्टैलिटी के अंदर बेसिकली नॉन परफॉर्मिंग एडवांसेस की वो बात करता है विद इन अ पीरियड ऑफ 12 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ फर्स्ट सैंक्शन। इसके अंदर आपको ये भी याद रखना है सर, जो टेक ओवर केसेस हैं उसके अंदर 12 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ फर्स्ट टेक ओवर आल्सो इज क्विक मोर्टैलिटी। बेसिकली क्विक मोर्टैलिटी के केसेस को कैसे वेरीफाई करना है, आपने जो इस साल में फ्रेश एनपीएस बने हैं उनको लिस्ट को पिक कर लीजिए, उनकी डेट ऑफ सैंक्शन या अगर वो टेक ओवर केस है तो डेट ऑफ टेक ओवर ले लीजिए और देख लीजिए इफ इट इज विद इन अ पीरियड ऑफ 12 मंथ्स, तो आपको यहाँ पे एक तो वो अकाउंट्स अकाउंट नेम एंड द बैलेंस एट द ईयर एंड स्पेसिफिकली मेंशन करना है। दूसरा इसके लिए बैंक के लेवल पे अगर हम देखें तो इट इज स्टाफ अकाउंटेबिलिटी इशू इज देयर कि बैंक वुड जनरली गो फॉर अ वेरिफिकेशन ऑफ द स्टाफ अकाउंटेबिलिटी कि कौन स्टाफ अकाउंटेबल है इसके लिए।
एंड एज एन ऑडिटर मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है सर कि अगर कोई अकाउंट एक बहुत ही शॉर्ट पीरियड के अंदर एनपीए हो रहा है तो एज एन ऑडिटर आई नीड टू वेरीफाई एज अ हिंट साइड कि ऐसा तो नहीं है कि अकाउंट फ्रॉडलेंट नेचर का है कि द इंटेंशन एट राइट फ्रॉम द बिगिनिंग वाज नॉट टू रिपे द अकाउंट तो वो इंटेंशन जो है वो कहीं ना कहीं हमें जज करनी है फ्रॉम द कंडक्ट ऑफ दैट बोरोवर एंड इफ इट इज अ केस ऑफ अ फ्रॉडलेंट नेचर देन यू विल हैव टू अप्रोप्रिएटली मे बी क्लासिफाई इट एंड मे बी पुट अ एमओसी आल्सो नीडलेस टू रिमेंबर कि अगर आईरेक नॉर्म्स के अंदर लिखा हुआ है कि अगर कोई बोरोवर अकाउंट अगर कोई ऐसा अकाउंट होता है जिसके अंदर फ्रॉड हो जाता है स्पेशली इन केस ऑफ अ लोन अकाउंट तो उसके अंदर इट वुड बी स्ट्रेटवे क्लासिफाइड एज अ लॉस एसेट इग्नोरिंग द वैल्यू ऑफ द सिक्योरिटी तो वो कहीं ना कहीं हमें पॉइंट को ध्यान में रखना है ऐसा नहीं है कि हर एक केस के अंदर जहाँ पे कुछ मोर्टालिटी है आपको एज्यूम कर लेना है कि जो फ्रॉडलेंट सिनेरियो है नो बट यू विल हैव टू कीप दैट इन इनसाइट एंड इंश्योर दैट यू वेरीफाई दैट एंगल आल्सो व्हाइल यू आर वेरीफाइंग दिस एरिया सर नेक्स्ट पॉइंट इसके अंदर आता है सर इंटरेस्ट रेट का नाउ एनी कंप्यूटर सिस्टम एनी अकाउंटिंग सिस्टम यू सी सर उसके अंदर आप जब आउटपुट की बात करते हैं तो उसमें दो सिनेरियो बड़े इंपॉर्टेंट है और आईएएस ऑडिट के अंदर हम इसको कवर भी करते हैं पहला पॉइंट है सर इनपुट्स इन द सिस्टम एंड सेकेंडली इज द प्रोसेसिंग इफ द इनपुट्स आर करेक्ट एंड द प्रोसेसिंग इज करेक्टली डन बाय द सिस्टम देन द आउटपुट इज लाइकली टू बी करेक्ट सर ठीक है तो यही बात उन्होंने कंप्यूटर सिस्टम जो सीबीएस सिस्टम है उस पर भी अप्लाई करती है तो उन्होंने बेसिकली क्या कहा देखिए जो प्रोसेसिंग है वो तो सीबीएस सिस्टम कर रहा है दैट सीबीएस सिस्टम इज रिग्रेसली टेस्टेड उसके आईएएस ऑडिट भी होते हैं तो टू अ ग्रेट एक्सटेंट वी रिलाई ऑन दैट सीबीएस सिस्टम टू डू द करेक्ट प्रोसेसिंग बट दी इनपुट इज समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि अगर आपने गलत इनपुट दिया तो बेसिकली जो हम एक कंप्यूटर सिस्टम के लिए कहते हैं गार्बेज इन गार्बेज आउट टू गीगो तो वो इंपॉर्टेंट है तो जो इनपुट हम कर रहे हैं अब इनपुट दो तरीके से होती है जो सिस्टम में की जाती है एक तो ट्रांजेक्शन वाइज डाटा जाता है कि हमने क्या क्या ट्रांजेक्शन कर रहे हैं अकाउंट में कोई हमने कैश डिपॉजिट किया कैश विड्रॉल किया कोई ट्रांसफर करे कोई क्लियरिंग करी इनवर्ड आउटवर्ड तो वो सारे हो गया ट्रांजेक्शन रिलेटेड डाटा और एक हो गया मास्टर डाटा सर तो ये बेसिकली इस जिस एरिया को यहाँ पे ये मान रहा है ये आपसे बात कर रहा है वेरीफाई करने का वो कर रहा है दी मास्टर डाटा अब मास्टर डाटा के अंदर ऑफ कोर्स इंटरेस्ट रेट इज वन ऑफ द एलिमेंट्स देयर कैन बी अदर एलिमेंट्स आल्सो व्हिच हैज अ डायरेक्ट इंपैक्ट लाइक इन केस ऑफ अ टर्म लोन इट कैन बी कि कब कितने इंस्टॉलमेंट का अमाउंट है कब स्टार्ट होनी है कितना मॉरिटोरियम पीरियड है कितनी टोटल नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट्स है इसका भी इम्पैक्ट आता है सर जब हम ऑडिट करते हैं कई बार हमें केसेस मिलते हैं जहाँ पे कि अकाउंट के अंदर मतलब इंस्टॉलमेंट तो आ रही है पर इंस्टॉलमेंट जो आ रही है वो उतनी नहीं आ रही जितनी आनी चाहिए पर अकाउंट फिर भी उसको एनपीए नहीं कर रहा क्योंकि मे बी द मास्टर डाटा इज इनकरेक्टली फेड एट द टाइम ऑफ ओपनिंग द अकाउंट तो वही चीज यहाँ पे वो बेसिकली आपसे वेरीफाई करने के लिए कह रहे हैं कि जो इंटरेस्ट रेट सिस्टम में फीड हो रहा है वो करेक्ट है कि नहीं है दिस इज वॉट दे आर आस्किंग यू टू वेरीफाई अब इसमें आपको क्या क्या चेक करना है सर एक तो लिस्ट ऑब्टेन करिए ऑफ ऑल द बोरोवर अकाउंट्स स्कीम वाइज विद द रेट ऑफ इंटरेस्ट मैच इट विद द इंटरेस्ट रेट इन दिस सिस्टम वो आपका सिस्टम का रेट हो गया मैच इट विद द सैंक्शन लेटर और द रिन्यूअल लेटर्स टू इंश्योर कि करेक्ट रेट इज फेड इन टू दिस सिस्टम एक चीज आपको दिमाग में और रखनी है सर क्योंकि सिस्टम के अंदर जनरली जो लोन्स है आज के डेट में बैंकिंग के अंदर दे आर फ्लोटिंग रेट्स तो फ्लोटिंग रेट का मतलब है कि कहीं ना कहीं इट इज ईयर मार्क टू सम बेंचमार्क रेट ठीक है तो रेट जो सिस्टम में फीड होते हैं इट इज फेड एज अ कोड नॉट एज अ न्यूमरल फिगर्स एक्सेप्ट इन केसेस लाइक मे बी लोन अगेंस्ट एफडी जो एफडी के रेट से लिंक होता है अदरवाइज सारे जो सिस्टम में रेट्स फीड होते हैं फ्लोटिंग रेट्स के केस में वो सारे एक कोड की फॉर्म में होते हैं सो इट मे बी एमसीलर प्लस समथिंग इट मे बी ईडीलर प्लस समथिंग बट इट विल बी इन अ कोड अगर गलती से उसने उसको कोड फीड करने की जगह न्यूमरल्स के अंदर फीड कर दिया तो अल्टीमेटली वो रेट हो सकता है उस पॉइंट ऑफ टाइम पे सही हो पर अल्टीमेटली जब उसका रेट चेंज होना है ड्यू टू चेंज इन एमसीएलआर और ईबीएलआर वो चेंज नहीं होगा और वो रेट अपने आप में गलत हो जाएगा तो जो व्हेन यू आर वेरीफाइंग प्लीज रिमेंबर फ्लोटिंग रेट के केस में फ्लोटिंग रेट लिंक्ड लोन्स के केस में इट वुड बी फेड इनटू एज अ एप्रोप्रिएट कोड रेदर देन एज अ न्यूमरल फिगर दूसरा चीज है इसमें सर जब आप इसको चेक कर रहे हैं तो आपको मॉडिफिकेशन इंटरेस्ट रेट आल्सो यू हैव टू वेरीफाई तो आपको चेक करना है कि ऐसा ना हो कि जब इनिशियली फीड हुआ उस टाइम तो करेक्ट फीड हुआ पर बाद में उसको चेंज कर दिया गया इट मे बी डेलिबरेट आल्सो इट मे बी ड्यू टू सम एरर आल्सो तो उसमें जो मॉडिफिकेशन हो रहे हैं उसकी आपको एक रिपोर्ट ऑब्टेन करनी है अगर आप फिनाकल में कर रहे हैं तो इसमें एक आई एन टी टी एम करके एक ऑप्शन होता है इंटरेस्ट
टीएम टेबल मेंटेनेंस, ठीक है, तो उसको आप यूज कर सकते हैं। उसमें वो आपको पूरी लिस्ट देता है कि इस अकाउंट में कब कब क्या क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो दिस यू हैव टू वेरीफाई। एक कंसेप्ट है जिसको हम कहते हैं वैल्यू डेटिंग इन इंटरेस्ट अकाउंट्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट सर। रदर वैल्यू डेटिंग एज अ कंसेप्ट इन सीबीएस इज वेरी इंपॉर्टेंट। व्हाट इज वैल्यू डेटिंग वी ट्राई एंड अंडरस्टैंड इन शॉर्ट। तो देखिए एक सीबीएस के अंदर एक बेसिक रूल क्या है कि द सिस्टम वुड नॉट अलाउ यू टू डू अ बैक डेटेड एंट्री, सही है। जैसे आज हम टैली यूज करते हैं, बिजी यूज करते हैं, वी कैन डू बैक डेटेड एंट्रीज इन द सिस्टम, बट द सीबीएस वुड नॉट अलाउ यू टू डू अ बैक डेटेड एंट्री। But sometimes it happens due to genuine reasons also that the bank needs to do some entries of which the effect should be given from a different date than the transaction date. So transaction date toh hamesha wo system date lega, jo current date hogi wohi lega. But uska effect wo chahte hain kisi aur date se mile, so they would have to change the value date. So in a normal scenario, transaction date is equal to value date. But in cases where it is required, the value date can be changed, right? तो इन केस ऑफ इंटरेस्ट रेट ऑल्सो दिस कंसेप्ट अप्लाइज। एग्जाम्पल क्या हो सकता है सर, जैसे अगर हम एक्सपोर्ट पैकिंग क्रेडिट की बात करें, अब एक्सपोर्ट पैकिंग क्रेडिट के अंदर कंडीशन क्या होती है कि आपको एक्सपोर्ट के लिए दिया गया है कंसेशनल रेट पे दिया गया। इफ फॉर एनी रीजन यू आर नॉट एबल टू डू इन एक्सपोर्ट, द इंटरेस्ट रेट हैज टू बी मॉडिफाइड एब इनिशियो राइट फ्रॉम द बिगिनिंग द एडवांस वाज गिवन। सो इट वुड मीन दैट द इंटरेस्ट रेट वुड बी चेंज एंड चेंज एट अ फ्यूचर डेट, बट value dating would be done for the date on which the advance was given, right? So in that case, the value dating concept would be applicable. So when you are checking the interest rate, please also check for modification in the interest rate and the concept of value dating. Then the next point is whether the interest rate is reviewed periodically as per the guidelines applicable to floating rate loans linked to MCLR, EBLR. Now, पहले हमारे में वी आर ऑल आर अवेयर कि बीपीएलआर का कंसेप्ट था, उसके अंदर आरबीआई को प्रॉब्लम फील हुई बिकॉज बैंक्स बीपीएलआर के नीचे भी फाइनेंस करते थे और बीपीएलआर के ऊपर भी फाइनेंस करते थे। तो उन्होंने एक बेस रेट का कंसेप्ट निकाला कि जिसके नीचे बैंक फाइनेंस नहीं करेंगे, ठीक है। फिर देन बेस रेट वॉज मॉडिफाइड टू एमसीएलआर, अप्रैल 1 2016 से एमसीएलआर का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस हो गया था। Now with effect from 2019, October 1, 2019 से for micro and small enterprises, EBLR का concept, external benchmark lending rate का concept आ चुका है। April 1, 2020 से medium enterprises के लिए भी EBLR का concept आ चुका है। What is EBLR? तो उन्होंने दो तीन reference rate दिए हैं, उसमें से कोई भी आप choose कर सकते हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि for a single scheme, you will have to choose a single external benchmark. So it can be like repo rate, it can be G-Sec yield. ठीक है, तो बेसिकली नाउ द आरबीआई इज मूविंग फ्रॉम अ इंटरनल बेंचमार्क जो बेसिकली बैंक डिसाइड करता है टू एन एक्सटर्नल बेंचमार्क व्हिच इज नॉट इन कंट्रोल ऑफ द बैंक। सो एक्सटर्नल बेंचमार्क जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि वो रेपो रेट हो सकता है, जीसेक यील्ड हो सकता है, जो एक्सटर्नल टू द बैंक व्हिच द बैंक कैन नॉट कंट्रोल पर से। तो ये कंसेप्ट है। अब ये जितने भी कंसेप्ट आते हैं सर, एमसीएलआर का आता है, ईबीएलआर का आता है, जो रेफरेंस रेट्स आते हैं, इनको एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के बाद उनको वो रिवाइज करते हैं। इट कैन बी वन मंथ, इट कैन बी थ्री मंथ्स, इट कैन बी सिक्स मंथ्स, इट कैन बी अ ईयर, ठीक है, पर उसको वो रिवाइज करते हैं क्योंकि रेट तो रोज चेंज हो रहा है, पर रोज तो वो रेट चेंज नहीं कर सकते एमसीएलआर का या ईबीएलआर का जो रेफरेंस रेट का है। तो आफ्टर अ पर्टिकुलर टाइम फ्रेम इट इज मॉडिफाइड इन द सिस्टम। तो वो कह रहे हैं कि आपको पॉलिसी देखनी है बैंक की कि वो कितने दिन बाद उसका रिविजन करेंगे, वो थ्री मंथ्स एमसीएलआर है या थ्री मंथ्स ईबीएलआर है, क्या है, और उसको आपको चेक करना है कि उसकी मॉडिफिकेशंस हो रही हैं आफ्टर दैट पर्टिकुलर टाइम। दिस इज व्हाट दे आर आस्किंग यू टू वेरीफाई सर। ओके, नेक्स्ट पॉइंट इन्होंने किया सर जो रिन्यूअल और रोलओवर्स के केस में उन्होंने किया। नाउ रिन्यूअल्स और रोलओवर्स, और एक पॉइंट और आता है सर जो आता है डीपी कैलकुलेशन। आई थिंक ये कोई भी बैंक ऑडिट का सेमिनार हो जाए तो इसके हमेशा इश्यूज रहते हैं कि एक तो कि रोल ओवर होता रहता है, रिन्यूअल होता रहता है, शॉर्ट टर्म रिव्यू होता रहता है, द रिव्यू कीप ऑन हैपनिंग फॉर मंथ्स एंड मंथ्स एंड मंथ्स एंड मतलब कई बार एक एक साल दो दो साल तक रिव्यू के बेसिस पे अकाउंट को चलाते रहते हैं, विच इज नॉट प्रॉपर। तो हमारा आईरेक नॉर्म का सर्कुलर क्लियरली मेंशन करता है कि फ्रॉम द डेट ऑफ द लास्ट रिव्यू और रिन्यूअल अगर 180 डेज हैज इलैप्स एंड द रिन्यूअल हैज नॉट हैपेंड, देन द अकाउंट वुड स्लिप इनटू अ एनपीए कैटेगरी। Now the word there which was used was basically renewal or review. So that word review was basically somehow getting misused
by the banks by getting accounts reviewed without taking financial document for say 3 months every time, and multiple reviews were being done, which was not actually the intention of the RBI. So RBI this time came out with a circular on 21st August 2020. Two issues basically they covered. One, they said there should be a board policy in regard to review and renewals. तो वो बोर्ड पॉलिसी क्लियरली शुड डिफाइन कि कितने रिव्यूज हो सकते हैं, रिन्यूज हो सकते हैं, किस तरह का प्रोसेस होगा. तो वो हमारे को बोर्ड पॉलिसी आपकी बार ऑब्टेन करनी है. दूसरा, उन्होंने इसके बारे में बात की, उन्होंने कहा कि फ्रीक्वेंट रिपीटेड एड हॉक रिव्यू रिन्यूअल्स इज अ मैटर ऑफ रेगुलेटरी कंसर्न, राइट. पर एक और इश्यू हम देखते थे सर, कि जैसे हम एज एन ऑडिटर मैं जाऊंगा बैंक के अंदर, मैं कहूंगा उनसे लिस्ट दो सर की आपके जितने बोरोअर अकाउंट हैं उनकी लास्ट रिन्यूअल डेट की मुझे आप लिस्ट प्रोवाइड करिए सिस्टम से. तो उन्होंने क्या करना शुरू किया, एक मॉडस ऑपरेंडी कुछ बैंक्स ने यूज करनी शुरू करी या कुछ मैनेजर्स ने करनी शुरू करी कि वो सिस्टम में रिन्यूअल की डेट चेंज कर देते थे विदाउट टेकिंग एनी डॉक्यूमेंट, विदाउट डूइंग एनी प्रोसेस ऑफ रिव्यू और रिन्यूअल, जस्ट टू मे बी समहाउ बिफोर द ऑडिटर्स की वो अकाउंट उनकी पकड़ में नहीं आए जिनके रिन्यूअल नहीं हुए फॉर मोर देन 180 डेज. तो वो भी उन्होंने यहाँ पे कैप्चर किया इस सर्कुलर में कि नॉन कैप्चरिंग एंड और inaccurate capturing or review renewal data is something which is a matter of regulatory concern. तो अब की बार जब हम audit करने जा रहे हैं sir, तो we should refer to this circular wherever we see cases where constantly the account is being run on the basis of reviews without taking financial documents. और आगे भी अभी next page में हम देखेंगे again ये question उन्होंने पूछा है advances के area में where reviews or renews has been done without taking financial documents. So it is very important, and I think we should use this circular to our benefit to basically wherever the bank claim ki bhai they have the power to do reviews for multiple times and keep the account from slipping into NPA, we should use this circular to satisfy them also and to be sure about our understanding of the issue also, that this is something which is not permissible. Then next point unhone add kiya, which is in relation to correct and valid credit rating. Now, credit rating किसी भी borrower की, कोई भी borrower account होता है उसकी credit rating होना mandatory है sir. तो credit rating दो तरीके से होती है, एक होती है internal credit rating और एक होती है external credit rating. Now this point is in relation to the external credit rating basically, and it is referring to the RBI accredited credit rating agencies. तो external credit rating जो होती है वो RBI के जो accredited credit rating agencies है, आज की डेट में 7 एजेंसीज हैं जो इसमें accredited हैं, इनसे आपको वो क्रेडिट रेटिंग करवानी पड़ेगी अगर आप मैंडेटरी कवर्ड हैं एक्सटर्नल क्रेडिट रेटिंग से. कौन कौन से लोन्स मैंडेटरी कवर्ड हैं सर, ये आपको बैंक की पॉलिसी देखनी पड़ेगी. कुछ बैंक्स कहते हैं जी 5 करोड़ से ऊपर के केसेस कवर्ड है, कुछ बैंक कहते हैं जी 10 करोड़ से ऊपर के केसेस कवर्ड है, तो वो आपको पॉलिसी देखनी पड़ेगी और उस पॉलिसी के बेस पे डिसाइड करना पड़ेगा कितने केसेस हैं जिनके ऊपर एक्सटर्नल क्रेडिट रेटिंग होनी चाहिए थी. देन चेक फॉर दैट अवेलेबिलिटी ऑफ दैट क्रेडिट रेटिंग. जिन केसेस में ली नहीं गई है प्लीज मेंशन इट हियर. जिन केसेस में ली गई है प्लीज चेक द डॉक्यूमेंट जिसमें वो क्रेडिट रेटिंग मेंशन है, वेरीफाई इट विद द रेटिंग गिवन इन द सिस्टम, अपडेटेड इन द सिस्टम. ये तो कंसेप्ट हो गया करेक्ट का. यहाँ पे एक वैलिडिटी का भी कंसेप्ट है. तो ये वैलिडिटी क्या होती है क्रेडिट रेटिंग की सर? तो कोई भी क्रेडिट रेटिंग पहली चीज वो तो दी जाती है एक पर्टिकुलर टाइमलाइंस के लिए. तो जैसे हमारी लिमिट्स का रिन्यूअल होता है ऐसी वो क्रेडिट रेटिंग का भी एक तरीके से रिन्यूअल करते हैं आफ्टर टेकिंग डॉक्यूमेंट्स कि वो सेम लेवल पे क्रेडिट रेटिंग मेंटेन करेंगे, उसको डिक्रीज करेंगे, उसको इंक्रीज करेंगे. तो दैट वी हैव टू सी. ठीक है, वन. सेकेंडली एक इशू और आता है इसमें कि कोई भी क्रेडिट रेटिंग जो होती है ना सर, जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी रेटिंग करती है उसमें वो लिख देती है कि ये अगर कोई एक्सेप्शन केसेस है, कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस है, तो द क्रेडिट रेटिंग कैन बी चेंज इन बिटवीन ऑल्सो. तो जब हम ये क्रेडिट रेटिंग को चेक कर रहे हैं तो हमें ये करना पड़ेगा कि हमें उस एक्रेडिटेड क्रेडिट रेटिंग की साइट पे जाना पड़ेगा. जो क्रेडिट रेटिंग हम चेक कर रहे हैं उसमें चेक करना पड़ेगा कि जो क्रेडिट रेटिंग हमारे सामने रखी हुई है एज अ डॉक्यूमेंट, क्या वो आज की डेट में वैलिड है या किसी वजह से उस रेटिंग एजेंसी ने उस रेटिंग को चेंज कर दिया. तो वैलिडिटी का मतलब आपको कहीं ना कहीं यू विल हैव टू वेरीफाई इट लाइव फ्रॉम द वेबसाइट ऑफ दैट क्रेडिट रेटिंग एजेंसी. इम्पैक्ट इसका क्लियर है सर, क्यों उन्होंने ये क्वेश्चन रेज किया. एक तो इम्पैक्ट ये डायरेक्टली करता है बोरोअर को इन टर्म्स ऑफ द इंटरेस्ट रेट, क्योंकि जितनी उसकी रेटिंग खराब होगी उतना इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा क्योंकि उसका रिस्क प्रीमियम बढ़ता जाएगा. और दूसरा इम्पैक्ट इसका जो स्टैंडर्डाइज अप्रोच अंडर बेसल टू नॉर्म्स है,
उसमें कैपिटल एडिक्वेसी पे पड़ता है बैंक के ऊपर, जितनी रेटिंग खराब होगी उतनी उसकी कैपिटल एडिक्वेसी की रिक्वायरमेंट बढ़ती जाती है. तो दैट इज द डायरेक्ट इंपैक्ट ऑफ दिस कॉन्ट्रैक्ट. नेक्स्ट इसमें इन्होंने पॉइंट डाला सर, ये फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट ये सेम है सर, पहले भी यही थे. थर्ड पॉइंट इन्होंने डाला, दैट द बैंक प्रोवाइड लोन्स टू कंपनीज फॉर बायबैक ऑफ शेयर्स और सिक्योरिटीज. नाउ बायबैक ऑफ शेयर्स और सिक्योरिटीज, इफ आई आस्क यू सर, हम में से किसी ने ऐसा कोई लोन देखा है जिसके अंदर द पर्पस डिक्लेयर्ड बाय द कस्टमर वाज दैट द लोन इज बीन टेकन फॉर बायबैक ऑफ शेयर्स और सिक्योरिटीज? तो मुझे नहीं लगता हम में से किसी ने ऐसा कोई लोन देखा हो. द रीजन बीइंग दैट समहाउ इन द एक हमारा सर्कुलर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ऑन स्टैट्यूटरी रिस्ट्रिक्शंस ऑन बैंक लोन्स में, उसमें कहीं ना कहीं ऐसा लिखा हुआ है कि द लोन्स कैन नॉट बी ग्रांटेड फॉर बायबैक ऑफ शेयर्स और सिक्योरिटीज. तो अगर ऐसा है तो क्या आरबीआई को ये बात नहीं पता थी जब उन्होंने ये क्वेश्चन यहाँ पे रखा? सब पता थी. द पर्पस इज दे वांट अस टू चेक कि द पर्पस माइट बी समथिंग एल्स, द डिक्लेयर्ड पर्पस माइट बी समथिंग एल्स, द एक्चुअल यूसेज ऑफ द फंड इज फॉर बायबैक ऑफ शेयर्स और सिक्योरिटीज. तो वो कहीं ना कहीं एंड यूज वेरिफिकेशन की बात कर रहे हैं फंड्स. अब इसको चेक कैसे करें? तो मुझे लगता है सर इसका बेस्ट तरीका क्या होगा कि पहले तो नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज को हम बाहर कर दें क्योंकि उसमें तो बायबैक का कंसेप्ट नहीं आएगा. देन फॉर इन दी कॉर्पोरेट एंटिटीज आपको क्या करना पड़ेगा, पहले ये लिस्ट जनरेट करनी पड़ेगी कि कितने केसेस में बायबैक हुए, जब ही आप उसको चेक कर पाएंगे. और उसको चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो मुझे लगता है एक इजी तरीका हो सकता है, कि आपके पास लास्ट ईयर की बैलेंस शीट होगी, उस बैलेंस शीट में पेड अप कैपिटल देख लीजिए, उसको कंपेयर कर लीजिए विद दी पेड अप कैपिटल एज गिवन ऑन दी एमसीए वेबसाइट. उसमें आप मास्टर डाटा में जाएंगे, वहां पे पेड अप कैपिटल स्पेसिफिकली मेंशन आती है, आप देख लीजिए. अगर वो पेड अप कैपिटल कम है विद दी व्हेन कंपेयर्ड विद दी पेड अप कैपिटल इन दी लास्ट ऑडिटेड बैलेंस शीट, देन इट इज अ केस ऑफ बायबैक ऑफ शेयर्स और सिक्योरिटीज. इन दैट केसेस वंस यू आर एबल टू आइडेंटिफाई एनी सच केस, देन मे बी यू नीड टू वेरीफाई वेयर दी फंड्स हैव मूव्ड फॉर दैट बायबैक ऑफ शेयर्स और सिक्योरिटीज. क्योंकि जब तक आप आइडेंटिफाई नहीं करेंगे, जनरली सबके अंदर ऐसे वेरिफिकेशन करना वुड नॉट सर्व द पर्पस. तो दिस इज माय वे ऑफ लुकिंग एट इट कि हम किस तरीके से इसको वेरीफाई कर पाए. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट उन्होंने बात की डॉक्यूमेंटेशन की. इसमें नॉन रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्ज, दो इट इज नॉट अ न्यू पॉइंट, पर इसके अंदर सर जब नॉन रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्ज की हम बात करते हैं तो हम बात करते हैं रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज की. फर्स्ट थिंग दैट स्ट्राइक्स अवर माइंड इज registration of charge with registrar of companies in case of companies. Now of course it is one of the critical points, we have to verify it. Aur iske andar ek point mere se kai baar log poochte hain ki sir car loan ke case mein registrar of companies mein charge create nahi karte, sir karna chahiye? Nahi karte, aap yahan pe mention kar dijiye as a matter of note ki agar nahi karte. I can tell you a lot of banks have started doing it, but if your bank is not doing it, please mention it here ki it is not doing it. पर इसके अंदर आई थिंक जो सबसे इंपॉर्टेंट रजिस्ट्रेशन है वो है सर आज की डेट में सरसाई, रेदर देन इवन रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज. ठीक है, सरसाई के अंदर क्या इंपॉर्टेंस है सर? व्हेन सरसाई केम एक्चुअली इट केम अंडर सरफेसआई, द एक्ट कॉल्ड एज सरफेसआई व्हिच वाज बेसिकली इंट्रोड्यूस्ड फॉर द एनफोर्समेंट ऑफ द सिक्योरिटी इंटरेस्ट ऑफ द बैंक. नाउ सरसाई स्टार्टेड ऑफ विद रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस व्हिच वर इन द नेचर ऑफ इक्विटेबल मॉर्गेज ऑन अ इमूवेबल प्रॉपर्टी, whether taken as a collateral security or as a primary security. The reason was there were a lot of frauds which were happening in relation to multiple equitable mortgage done by the borrowers and finance taken from multiple banks, because equitable mortgage kahin pe registration to hota nahi tha, to pata chalta nahi tha ki equitably mortgage hai, to wo kahin na kahin colored photocopy ke basis pe documents ki, aur wo multiple equitable mortgage was becoming the biggest mess in case of banks. To unhone they came out with the concept of sarsai. And SARSAI was to basically cover that risk of equitable mortgage in case of immovable properties. But ultimately, kya hua sir? Ki SARSAI was, the scope of the SARSAI was increased. 2018, there was a circular which came from the Reserve Bank of India, and it told specifically that the SARSAI is required to be done for not only equitable mortgage of immovable properties, but registered mortgage also. We have to do registration of SARSAI for movable assets also, for intangible assets also like goodwill or maybe trademark if taken as a security, even for cases where the property is under construction like builder buyer agreements, tripartite agreement which you have done, in cases ke andar bhi it is mandatory that a registration under SARSAI is done. Theek hai, to ye bada critical ho chuka hai.
और सरफेस आई के अंदर सर पिछले साल में एक अमेंडमेंट भी आया, उसके अंदर उन्होंने कहा है कि फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्ज हैज नॉट बीन डन अंडर सरसाई देन इट मे डिफीट द राइट ऑफ इन्फोर्सिबिलिटी अंडर सरसाई आल्सो। तो इसका एक सीरियस इंप्लीकेशन भी उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी वेरीफाई द चार्ज क्रिएशन अंडर सरसाई एंड व्हेन वी डू फॉर दैट वेरिफिकेशन आल्सो प्लीज आल्सो कीप इन माइंड सर कि सिर्फ हमारे को वो चार्ज का नंबर वो हमारे को दिखा दे दैट इज नॉट इनफ। You have to also see the document, the charge document which they have filed. उसकी एक कॉपी जनरेट होती है आफ्टर द फाइलिंग प्रोसेस इज कम्प्लीटेड। वो कॉपी को जरूर देखना है और उसको वेरीफाई करना है कि the correct charge has been filed. Why I am telling you this, sir, is because suppose कीजिए एक issue आता है कि suppose कीजिए एक property है जिसका property number है 2/205। हम जब उसको फीड करने लगे फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्ज अंडर सरसाई, हमने गलती से उसको फीड कर दिया 2/2005। तो सरसाई वो रजिस्टर्ड ही चार्ज। द रीजन इज बिकॉज सरसाई में कोई लिस्ट ऑफ प्रॉपर्टीज नहीं है जिसको आप एक टिक कर लेते हैं कि ये मेरी प्रॉपर्टी हो गई। सरसाई के अंदर सिर्फ बेसिकली वो क्या चेक करता है, व्हेन यू फीड अ प्रॉपर्टी इट वुड ओनली चेक वेदर अ सिमिलर प्रॉपर्टी एग्जिस्ट एनीवेयर एल्स इन देयर डाटाबेस। ठीक है, अगर वो करता है तो वो उसकी वार्निंग वहां पे देता है आपको कि भाई ये ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, इसके साथ रजिस्टर्ड। तो बेसिकली द इम्पॉर्टेंट पॉइंट हियर इज कि जो डिटेल्स उसमें फीड हो रही है अगर वो इनकरेक्ट भी है, हो सकता है वो प्रॉपर्टी एग्जिस्टेंस में नहीं हो तो भी वो सरसाई में चार्ज क्रिएट हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे को सरसाई के अंदर जो फाइलिंग हुई है उसको वेरीफाई करना है फॉर द पर्पस ऑफ दिस क्लॉज। नेक्स्ट पॉइंट आता है सर लियन ऑन डिपॉजिट। नाउ लियन ऑन डिपॉजिट एक ऐसा एरिया है सर विच इज बेसिकली रेफरिंग टू लोन अगेंस्ट फिक्स डिपॉजिट। लोन अगेंस्ट फिक्स डिपॉजिट अगेन एक ऐसा एरिया हम सोचते हैं सर इसको क्या चेक करना है, बैंक के पास ही पैसा पड़ा इन फॉर्म ऑफ फिक्स डिपॉजिट, दूसरी टाइप पे एक लोन खड़ा हुआ है, नहीं पैसा देगा यहाँ से फिक्स डिपॉजिट को उठाऊंगा एक एंट्री मारूंगा और लोन सेटल हो जाएगा। वो तो जाएगा सर, बट मेरा राइट तो हो उसको सेटल करने का। तो इसी के लिए वो पूछ रहे हैं लियन ऑन डिपॉजिट, बोथ मार्किंग दैट इन टू दिस सिस्टम एंड सेकेंडली मार्किंग दैट ऑन द फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट। जो वो उसपे हम आपको जो फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट पे हम आपको डिस्चार्ज लेना होता है, बोथ आर इक्वली इंपॉर्टेंट सर। एंड प्लीज डू नॉट अज्यूम ये तो हो ही गया होगा करके, क्योंकि आई कैन टेल यू सर वी आर डूइंग ऑडिट फॉर वन ऑफ द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स और वहां पे इन वन ऑफ द ब्रांचेस द ब्रांच मैनेजर को उन्होंने टर्मिनेट कर दिया। द रीजन बीइंग कि उसने क्या किया कि यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो गई कि उसने लियन ऑन डिपॉजिट मार्क नहीं किया। दो ग्रुप कंपनी थी, एक को लोन लेना था दूसरी की एफडी प्रोवाइड करनी थी। लोन दे दिया गया दूसरी ग्रुप कंपनी से, वो डिस्चार्ज ही नहीं लिया गया, उनसे लेटर ही नहीं लिया गया फॉर प्रोवाइडिंग दैट सिक्योरिटी। अल्टीमेटली वो लोन खराब हो गया जो दिया गया था, और जब उन्होंने उसको सेटल करने की कोशिश की थ्रू दैट एफडी, तो उस ग्रुप कंपनी ने उनके ऊपर केस फाइल कर दिया कि भाई साहब मुझे दिखाओ हमने कब आपको अथॉरिटी दी कि आप हमारी एफडी को यू कीप एज अ सिक्योरिटी फॉर दैट लोन। तो कहीं ना कहीं इस तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती है। प्लीज डू नॉट गेट इन टू दैट आइडिया कि भाई ये सब कुछ ठीक ही होगा, प्लीज चेक इट एंड देन ओनली रिपोर्ट इट सर। नेक्स्ट पॉइंट आता है सर इसके अंदर विच इज इन रिलेशन टू पीरियोडिक रिव्यू ऑफ एडवांसेस। उसमें वो बात करता है एक्नॉलेजमेंट ऑफ डेट की बात करता है और रिव्यू रिन्यूअल के लिए जो पेंडिंग है अकाउंट्स उसकी भी बात करता है सर। इसके अंदर एक चेंज आया सर, द अकाउंट वॉज मॉडिफाइड फ्रॉम, पहले ये पूछता था कि अकाउंट पेंडिंग फॉर रिव्यू रिन्यूअल 0 to 6 months, 6 months to 1 year. Now it has been modified to between 3 to 6 months and over 6 months. So again, ये एक नया point उन्होंने डाल दिया, modification कर दिया, नया तो मैं नहीं कहूँगा. And it is giving a clear indication that the intention of the RBI is that anything which is over 6 months, ठीक है, any account which is pending for renewal over 6 months is something which is not an acceptable situation and जिसको वो accept नहीं करेंगे. And of course, you have to also keep in mind that any account which is pending for renewal over 6 months, अगर आपने यहाँ पे कोई account mention कर रहे हैं, तो क्या इसका impact आपको एक MOC के रूप में कहीं आपको अपनी दूसरी main statutory audit report में भी देना? क्योंकि if it is pending for more than 6 months, then it may be necessary for you to put a MOC for it also. ठीक है? तो ये आपने आपको हमें को check करने की जरूरत है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है सर, आर द स्टॉक बुक डेप्ट स्टेटमेंट एंड अदर पीरियोडिक ऑपरेशनल डाटा एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट एक्सेट्रा रिसीव्ड रेगुलरली फ्रॉम द बोरोवर्स एंड ड्यूली स्क्रूटनाइज्ड, राइट? ये पॉइंट पहले भी आता था सर,
अब इसमें इन्होंने नया पॉइंट क्या ऐड कर दिया, इज द डीपी प्रॉपरली कंप्यूटेड सर, राइट, डीपी प्रॉपरली कंप्यूटेड, दिस वाज ऑलवेज अ एरिया ऑफ कंसर्न, आई थिंक ये सबसे ज्यादा क्वेरीज इसी इशू को लेके आती है हमारे पास, तो इन्होंने अभी स्पेसिफिकली आपसे पूछ भी लिया कि डीपी इज प्रॉपरली कंप्यूटेड, क्या क्या इश्यूज हो सकते हैं इसमें सर, स्टॉक बुक डेप्थ स्टेटमेंट नॉट ऑब्टेन्ड इटसेल्फ, स्टॉक स्टेटमेंट्स नॉट इन प्रॉपर फॉर्मेट, हर एक बैंक के अंदर कोई फॉर्मेट होता है उस प्रॉपर फॉर्मेट में ही नहीं है, कंप्लीट डिटेल्स नॉट प्रोवाइडेड इन दिस स्टेटमेंट, ये है जो सबसे ज्यादा कॉमनली हम देखते हैं। कंप्लीट डिटेल्स में क्या होता है कि जी स्टॉक की एक फिगर लिख दी, स्टॉक इतना फिगर, नो डिटेल्स आर गिवन, सन्डी क्रेडिटर्स की फिगर नहीं दी होती, सन्डी डेटर्स में भी एक सिंगल फिगर दी जाती है, एजिंग नहीं दी जाती, तो ये इस तरह के इश्यूज बहुत आते हैं, तो ये हम आपको कंसीडर करने हैं अप्रोप्रिएटली, आई एम श्योर चोपड़ा जी है तो मुझे कुछ बताने की इसमें जरूरत भी नहीं है, ही विल बी गाइडिंग अस एज टू हाउ डू वी लुक एट डीपी कैलकुलेशंस, देन कंपटीशन ऑफ डीपी पेड स्टॉक, ऑफ कोर्स ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है हमारा, एंड देन इंपॉर्टेंट इज द अपडेशन ऑफ डीपी इन दिस सिस्टम विद द डेट ऑफ अपडेशन, सर अगर मैंने डीपी की कैलकुलेशन कर ली और किसी रजिस्टर में लिख ली या जो डीपी का मेरे पास लेटर आया वो फॉर्मेट आया उसमें कहीं पे कैलकुलेट करके रख लिया और उसको सिस्टम में अपडेट नहीं किया तो द पर्पस इज लॉस, क्योंकि अगर मैंने सिस्टम को सही इंफॉर्मेशन ही नहीं दी, सिस्टम में तो मैंने मार्क कर दिया डीपी इज इक्वल टू लिमिट, तो सिस्टम के लिए तो डीपी इज ऑलवेज इक्वल टू द लिमिट, और मैंने ये कैलकुलेशन करके कहीं पे रखी हुई है तो उससे क्या पर्पस सर होगा, अनलेस अंटिल द सिस्टम इज इन्फॉर्म्ड कि भाई मेरी डीपी ये है, सपोज करो मेरी लिमिट है 1 करोड़ रुपए की, डीपी है मेरा 80 लाख का, इफ द सिस्टम डज नॉट नो दैट द डीपी इज 80 लाख रुपीस इट विल नॉट बी एबल टू रिस्ट्रिक्ट द अकाउंट यूसेज अप टू 80 लाख रुपीस, इफ द अकाउंट यूसेज इज बियॉन्ड 80 लाख रुपीस इन एनी केस इट विल नॉट बी एबल टू चार्ज द पैनल इंटरेस्ट, तो अपडेशन ऑफ द डीपी इन द सिस्टम इज वेरी क्रिटिकल सर। फिनाकल के अंदर एक ऑप्शन आती है एसआरएम करके, सिक्योरिटी रजिस्टर मेंटेनेंस, उसके अंदर आप जाके चेक कर सकते हैं कि डीपी कब कब अपडेट हुई है, ठीक है, तो हर एक सिस्टम के अंदर एक देयर इज अ सिस्टम ऑफ, कोई भी आप सीबीएस सॉफ्टवेयर लेंगे उसमें सिस्टम है फॉर अपडेशन ऑफ द डीपी, वी हैव टू चेक वेदर दैट इज हैपनिंग और इट इज नॉट हैपनिंग, एंड माय रिक्वेस्ट सर, मैंने बहुत बार लोगों को देखा है ये गलती करते हुए सर, जब भी आप सीसी की वेरिफिकेशन कर रहे हैं इवन फ्रॉम द एंगल ऑफ अ एनपीए वेरिफिकेशन, पहले सर आप डीपी की कैलकुलेशन करें एंड देन गो फॉर द वेरिफिकेशन ऑफ सीसी ओडीज, व्हाई आई एम सेइंग सो सर, क्योंकि आपने सीसी की वेरिफिकेशन की उसके अंदर आउट ऑफ ऑर्डर का कंसेप्ट है, आउट ऑफ ऑर्डर के अंदर दो क्लॉजेस हैं, पहला क्लॉज कहता है कि द बैलेंस रिमेन कंटिन्यूअसली इन एक्सेस ऑफ द सैंक्शन लिमिट ड्रॉइंग पावर फॉर 90 डेज, अब आपने सैंक्शन लिमिट तो आपको पता है, आपने ड्रॉइंग पावर की कैलकुलेशन करे बिना उसको वेरीफाई कर लिया तो सर अल्टीमेटली क्या होगा कि आप गलत कैलकुलेशन पे वेरीफिकेशन कर रहे होंगे, तो फर्स्ट डू द वेरीफिकेशन कंप्यूटेशन ऑफ डीपी जो आपके हिसाब से डीपी होना चाहिए, देन गो फॉर द वेरिफिकेशन ऑफ द अकाउंट्स एज फार एज इवन एनपीए इज कंसर्न, ठीक है, तो दैट इज क्रिटिकल। देन उन्होंने सी पॉइंट जो मैंने आपको बताया था बड़ा स्पेसिफिकली आपसे पूछ लिया, वेदर द लेटेस्ट ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आर ऑब्टेन्ड फॉर अकाउंट्स रिव्यूड रिन्यूड ड्यूरिंग द ईयर, ठीक है, तो जहां पर रिव्यू किया आपने रिन्यू किया आपने लेटेस्ट ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑब्टेन की कि नहीं करी, अगर आपने ऑप्टेन नहीं करी विदाउट टेकिंग फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट आप रिव्यू कर रहे हैं रिन्यू कर रहे हैं देन द पर्पस इटसेल्फ इज डिफीटेड सर, अ शॉर्ट टर्म रिव्यू माइट हैपन फॉर 2 टाइम्स फॉर अप टू 6 मंथ्स दैट इज ओके, बट बियॉन्ड दैट विदाउट टेकिंग फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट एनी रिव्यू और रिन्यूअल इज समथिंग विच इज नॉट एक्सेप्टेबल सर, क्योंकि नहीं तो अल्टीमेटली द पर्पस ऑफ रिन्यूअल इटसेल्फ इज डिफीटेड, तो इट इज वेरी क्रिटिकल दैट वी डू दैट रिन्यूअल विद द फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट एंड इफ इट इज नॉट सो डन then it is something which should be treated as improper by the auditors. Then इसके अंदर इन्होंने आया stock audit का concept. Again you will have to see the policy of the bank कि किन cases के लिए वो stock audit mandatory मानता है. क्योंकि इसमें पहला point वो आपसे पूछ रहा cases where stock audit was required but was not conducted. तो सबसे पहले तो कौन के cases में required था उसके लिए आपको bank की policy देखनी पड़ेगी. जनरली जो मैंने देखा है बैंक की पॉलिसी 5 करोड़ या उससे ऊपर के एक्सपोजर में वो मैंडेटरी मांगती है कि नहीं हमें स्टॉक ऑडिट करवाना है, बट अगेन यू विल हैव टू सी द बैंक पॉलिसी टू वेरीफाई उसमें से कितने केसेस में स्टॉक ऑडिट हो गया, नहीं हुआ तो यहाँ पे मेंशन कर दीजिए। नाउ द सेकंड पोर्शन व्हाट दे आर आस्किंग एंड विच इज वेरी क्रिटिकल, कोई भी ऑडिट होता है सर, कोई भी एक्सेप्शन रिपोर्ट जनरेट होती है, द पर्पस इज
कि भाई वो कुछ एक्सेप्शन आपको बता रही है, इट डिमांड्स दैट यू वेरीफाई इट एंड इट डिमांड्स दैट द कंप्लाइंस इन केस समथिंग इज रिक्वायर्ड टू बी कंप्लाइड विद इज डन। अगर उसकी कंप्लाइंस ही नहीं होती या कोई इसको खोल के ही नहीं देखता तो अल्टीमेटली द पर्पस ऑफ दैट रिपोर्ट इज डिफीटेड। तो इट इज वेरी एसेंशियल दैट वन द रिपोर्ट इज वेरीफाइड एंड देन सेकेंडली इफ एनी कंप्लाइंस इज रिक्वायर्ड इट इज डन ऑन अ टाइमली फैशन। तो जहां जहां पे ऑडिट की बात हुई है, जहां जहां पे रिपोर्ट्स की बात हुई है इस फॉर्मेट के अंदर, अ वेरी अप्रिशिएबल चेंज इज दैट इट इज आस्किंग फॉर द कंप्लाइंस ऑल्सो ऑफ दैट एरिया। तो विदाउट द कंप्लाइंस अल्टीमेटली देयर इज नो पर्पस इन जनरेटिंग अ रिपोर्ट। तो उन्होंने कंप्लाइंस को हर एक जगह पे स्पेसिफिकली आपसे पूछा है। नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है सर, इन केस ऑफ नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज इंडिकेट द केसेस ऑफ एडवांसेस टू नॉन कॉर्पोरेट एंटिटी विद लिमिट बियॉन्ड दैट इज सेट बाय द बैंक वेयर द ब्रांच हैज नॉट ऑब्टेन्ड द ड्यूली ऑडिटेड अकाउंट्स ऑफ द बोरोवर्स। नाउ दिस इज अगेन एन एरिया व्हिच वाज अर्लियर देयर, बट पिछली बार इसके अंदर लिमिट लिखी हुई थी 10 लाख रुपीज। Now, RBI has actually removed that 10 lakh limit long back, but because the format of the LFAR was not revised, it was kept as 10 lakh in all the LFAR which we were signing till last year. This year, they have incorporated as per their circular, which is the limit has to be fixed by the bank according to their bank policy. So, bank ki aapko pehle policy dekhna hai ki kin cases ke andar, non-corporate entities ke andar, they would mandatorily ask for a कॉपी ऑफ दी ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो वो आपको उस बेसिस पे ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑब्टेन करने हैं। अब somebody asked me in one of the seminars कि सर अगर किसी ने अगर जीएसटी ऑडिट की कॉपी दे दी है whether it would suffice for this purpose? मैंने कहा सर आई वुड नॉट एग्री कि वो सफाइस करेगा। द रीजन बीइंग क्योंकि यहाँ पे बात कर रहा है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की वेरिफिकेशन की, कहीं ना कहीं ट्रू एंड फेयर भी होना चाहिए। The audit report should comply with our standards on auditing 700, 701, 705. So, our GST audit report, neither it complies with practically our standards of auditing. Secondly, it is in relation to some very specific points of CSC audit. Iska general financial audit nahi hai, it does not talk about true and fair view of the financial statements. So, I would not be happy, I would not feel satisfied in case only a GST audit report is submitted in compliance of this इशू। तो हाँ जी सर, ओके तो ये हमारे को इस चीज को दिमाग में रखना है सर। ड्यू डेलिजेंस रिपोर्ट ये एक मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है सर, बहुत पुरानी सर्कुलर है 2009 के अंदर लास्ट इसकी चेंज हुआ था फॉर्मेट के अंदर। दिस रिपोर्ट कैन बी गिवन बाय आइदर अ कंपनी सेक्रेटरी या चार्टर्ड अकाउंटेंट और सीएमए। It is mandatorily required in case of multiple banking arrangements or consortium banking. तो वो आप इंश्योर करिए कि आप जिस जिस केस के अंदर आपके बोरोवर्स हैं जिनकी कंसोर्शियम बैंकिंग है या मल्टीपल बैंकिंग है उसके अंदर दिस रिपोर्ट इज ऑब्टेन बाय द बैंक एंड कैप्ट ऑन रिकॉर्ड्स। नाउ राजेश भाई यू कैन कैरी टेक इट फॉरवर्ड। Okay, sir. Thank you, and sorry to disturb you, sir. In between, no problem, sir. I welcome our honorable past president of ICAI, CA Amarjit Chopra ji. I welcome you, sir, and I also welcome our honorable Central Council member, CA Sanjeev Singhal ji. I welcome you, sir, and request you kindly thank you, Rajesh. Address our member and introduce our former president of ICAI because you know much better than me. So it is a right time to sir. So I request you, sir, and over to you, Singhal sir. Thank you very much, Rajesh bhai. A very good evening to our honorable past president, my mentor and guru, C. Amarjit Chopra ji, Lokesh Gupta ji. The honorable speaker was speaking on bank audit, Sunil Dhamija ji, Jagjit ji, and the esteemed members. Chopra ji ke baare mein hum sab log kafi jante hain. Abhi pichle do programs mein maine sir ko introduce bhi kiya. सर को इंट्रोड्यूस करते करते बहुत साल हो गए। राजेश भाई आज जब आपने बोला कि कुछ ऐसी चीज जो कि जनरली मेंबर्स को नहीं पता हो चोपड़ा सर के बारे में, तो मैं अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना चाहूंगा। मैं सन 2000 के आसपास चोपड़ा सर को सुनना शुरू किया सेमिनार्स में। उससे पहले मैंने कभी सेमिनार्स में बोलना शुरू नहीं किया था। सेमिनार्स में बोलने की बात छोड़िए, कभी कोई लेक्चर नहीं दिया था मैंने। तो मुझे लगा चोपड़ा सर जितना सिंपल वे में पढ़ाते हैं मैं भी एक टॉपिक तैयार करूं।
उस टाइम विज्ञान भवन में कोई प्रोग्राम था, सर ये बोल रहे थे सेगमेंट रिपोर्ट, एंड एज लक वुड हैव इट उसके बाद मैंने फोर्थ स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में पढ़ाना शुरू किया, 2002 की बात है, और सीखा सर से, और MS गोयल जी ने मेरे को सबसे पहले सेमिनार में बुलाया, उस टाइम 250 लोग थे, प्रोग्राम अच्छा गया, फिर अगले प्रोग्राम में बुलाया 400 लोग थे प्रोग्राम, मैंने इस पे अकाउंटिंग फॉर टैक्सेस हिम्मत हुई, मैं 2002 में फोर्थ स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में एक मैंने मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम किया। मैंने सोचा, चोपड़ा जी का फोन नंबर मैंने कहीं से लिया और मैंने सोचा कि चलो सर को बात करके देखता हूँ कि सर शायद आ जाए, सब कहते हैं कि आते हैं सर। मैंने सर को फोन किया, इन टू माई सरप्राइज एंड आई विल से इट वाज अ प्लेजेंट सरप्राइज, सर ने एक ही बार में कहा हाँ मैं आऊंगा। मुझे लगा सर ने बोल दिया होगा हाँ आऊंगा, जानते भी नहीं है, मैं तो कभी मिला भी नहीं, तो ऐसे सर ने बोल दिया आएंगे, चलो अच्छी बात है अगर आते हैं तो। और फिर प्रोग्राम से एक दिन पहले कंफर्म किया, उन्होंने कहा हाँ आपको बोला तो था मैं आऊंगा, मैं आऊंगा सर आए। अब मुझे लगा पार्टिसिपेंट राजेश भाई सिर्फ 8 थे, मुझे लगा सर ने तो विज्ञान भवन में लेक्चर दिया था जहाँ 2000 लोग थे, अब यहाँ पे 8 लोग हैं, अभी कैसे होगा। बट मैंने कहा ठीक है सर का, मैंने सर को गेट पे रिसीव किया और सर आए और सर ने पूरा 1.5 घंटा अपना प्रॉपर ऐसे ही लेक्चर दिया, जैसे कि ये नहीं कि सामने 8 हैं या जो बुलाने वाला है उसने पहली बार बुलाया है, जानता भी नहीं था, मैं तो सर को सिर्फ देखा था, सर से कभी पर्सनली मैं मिला नहीं था। और सर ने कहा कोई बात नहीं, 8 है तो क्या हुआ। एंड वो जो इंस्टेंस था राजेश भाई, वो मैं जिंदगी में नहीं भूल सकता और सर का मैं फैन हो गया। फिर सर की मुझे एक बार पता चला कि सर इलेक्शन लड़ रहे हैं, मुझे ऑनेस्टली उस टाइम तक नहीं पता था सेंट्रल काउंसिल क्या होती है, मुझे नहीं मालूम था कि मैं कभी सेंट्रल काउंसिल का इलेक्शन लड़ूंगा, मुझे सेंट्रल काउंसिल नहीं पता थी। किसी ने बोला कि सर की एक मीटिंग है इलेक्शन की, मैं गया और बाद में MS भाई स्टेज संभाल रहे थे, उन्होंने कहा कि कोई अगर और चोपड़ा जी के बारे में बोलना चाहे तो मैंने अपना इंसिडेंस नरेट किया वहां पर, सर को भी उम्मीद नहीं थी। और तब से सर से ऐसा जुड़ा कि मतलब जैसे फेविकोल का जोड़ कहते हैं ना, और वो इतना सर से घनिष्ठ संबंध जो सर से बना और सर की मेंटरशिप और गाइडेंस पूरे ये 20 साल जो मिली है उसका कोई कंपैरिजन नहीं। मतलब जो जितनी सेल्फलेस, अभी मैंने परसों किसी को बोला, किसी की कोई बैंक ऑडिट का कोई इशू था, मैंने कहा आप सर से डायरेक्ट बात कर लीजिए मेरा रेफरेंस देके। सर ने उसका बाद में फोन आया कि उन्होंने इतने अच्छे तरीके से बात की, मैं तो उनको जानता भी नहीं था। मैं कहा सर सबके साथ ऐसे हैं, 20 साल पहले मेरे साथ ऐसे थे, और सर आज जो सर का रिकॉग्निशन है, जो रिस्पेक्ट है, वो इसी व्यवहार के कारण बनी है। सर ने NFRA में है, नकास के चेयरमैन रहे, इंस्टीट्यूट के प्रेसिडेंट रहे, वाइस प्रेसिडेंट रहे, ASB के चेयरमैन रहे, वो सब तो अपनी मेहनत से हुआ ही है, लेकिन सर का जो व्यवहार, जो एक ऐसा एस्पेक्ट है जिसको हम सब फील करते हैं, अभी वो 4:30 बजे किसी दूसरे सेमिनार में थे, अब यहाँ हैं, और पूरा एक साल, अभी सर ने पिछले एक प्रोग्राम में हमारे में बोला मैंने तो सिर्फ वेबिनार ही किए हैं एक साल में, चाहे वो कैनेडा में रहे चाहे बेंगलोर में रहे, सर ने प्रोफेशन को इतना दिया है। और मैं तो यही कहूंगा कि मेरी लाइफ में सर जो है इस प्रोफेशन में मेरे लिए तो गॉड फादर बन के आए हैं और सर का हमेशा आशीर्वाद रहा है। तो राजेश भाई फॉर्मल इंट्रोडक्शन तो सर का बहुत बार दिया, आज आपने कहा कि कुछ अलग बोलो, तो टाइम को देखते हुए मैंने कुछ सोचा कि 2-3 मिनट का मैं अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, और सर का ये आशीर्वाद हम सब पे ऐसे ही बना रहे। थैंक यू वेरी मच सर फॉर योर ब्लेसिंग्स एंड ओवर टू यू राजेश भाई। थैंक यू सर, थैंक यू। मैं भी सर 1 मिनट जरूर लूंगा सर के बारे में बोलने के लिए। अभी सर मैंने देखा कि मेरे को एक कंपनी से बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी पर्सनली, और जब मैं उसकी कंपनी का गूगल पे चेक किया तो सर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर थे उस कंपनी में। मैंने शाम को 7 बजे सर को फोन किया, मैं कहा सर ऐसे ऐसे मेरे को एक प्रॉब्लम है। सर ने कहा राजेश मैं तेरे को एक व्हाट्सअप कर रहा हूँ नंबर, यदि 5 मिनट में तेरे पास कॉल ना आए तो तुम उसको फोन करना। आप सर बिलीव नहीं मानेंगे कि उसके बाद 2 मिनट बाद मैं BIP बन गया और सुबह 10 बजे तक मेरा काम भी हो गया। और फिर मैंने सर को फोन किया तो सर ने मेरे को डांटा, मैंने सर को फोन किया थैंक्स के लिए, तो बोले राजेश इन चीजों की फॉर्मेलिटी की कोई जरूरत नहीं है, इस काम के लिए कभी फोन नहीं करना मेरे को। तो सर आई सैल्यूट यू सर, एंड सर थैंक यू वेरी मच, एंड वंस अगेन थैंक्स, एंड ओवर टू यू सर।
सर अनम्यूट कर लो सर. थैंक यू राजेश भाई, थैंक यू संजीव जी, जगजीत भाई बैठे हैं, धमीजा साहब हैं, लोकेश गुप्ता जी हैं, बाकी कई मित्र हैं पूरी ऑडियंस में. एट टाइम्स यू फील ओवरवेल्म्ड बेसिकली. जो कुछ संजीव ने कहा, जो आपने कहा, उससे कई बार ये आदमी भावविभोर भी होता है. शायद रिजर्व नहीं करता आदमी वो कुछ सुनना जो कुछ लोग बोलते हैं. हाँ, एक बात पक्की है, जिंदगी में सोचा है कि जब तक जिएंगे अगर किसी का कोई काम कर सकते हैं अपनी शक्ति में यथाशक्ति में कोशिश जरूर करें. होना नहीं होना उसकी अपनी किस्मत की बात है. काम किसी भी तरह का होगा. जहां तक बात 2000 लोगों की और 8 लोगों की है, व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट इज कि अगर हम एक बच्चे को भी पढ़ा पाए और एक बच्चे को भी अपना आइडिया दे के आगे बढ़ा पाए तो बहुत बड़ी बात है अपने आप में. मैंने ना कभी ये सोचा ना सोचूंगा कि भाई किस गैदरिंग में कितने लोग बैठे हैं, क्योंकि जितने भी लोग बैठे वो अगर सुनने आए हैं उसमें से अगर 5 लोग भी, अगर 2000 में से भी 5 लोग लेके जाते हैं कोई चीज और 10 में से एक आदमी लेके जाता है, तो मेरे ख्याल परसेंटेज बेहतर है. तो जो आदमी आपका कोई एक भी पॉइंट लेके चला है तो बहुत बढ़िया. मैं अभी लोकेश को सुन रहा था, मैंने वीडियो ऑफ किया हुआ था, बट आई वाज लिसनिंग टू हिम. आई एम सो डिलाइटेड टू लिसन टू हिम, वेरी फ्रेंडली. जो कि लोकेश, आई मस्ट कॉम्प्लीमेंट फॉर योर लेक्चर. आपकी जो क्लैरिटी ऑफ थॉट है बहुत बढ़िया है, और मैं ये समझता हूँ बहुत बढ़िया बात है. अजय जैन जी खड़े हो गए, लोकेश जी खड़े हो गए, आपके 5-7 लोग ऐसे स्पीकर, इस बार अकेश भी है, मेरा ख्याल अकेश व्यास जो भी है वो खड़े हो गए, वेस्ट से धनंजय गोखले वगैरह खड़े हो गए. इससे बढ़िया बात ही नहीं है. जिस टॉपिक पे आप बोलते हैं अगर उस टॉपिक पे और 10-20 लोग खड़े हो जाए तो अच्छा, आपको कंपटीशन तो मिले, कुछ आपको नई चीज खुद भी सुनने को मिले. आई थिंक दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. आपको कभी भी थ्रेटन फील नहीं करना चाहिए कि भाई मैं जिस पे बोलता हूँ अगर कोई और बोलेगा तो क्या होगा. मेरे ख्याल में जरूरत इस प्रोफेशन को इस बात की है कि हमारे पास ज्यादा से ज्यादा लोग बोलने वाले रहे, वो संजय वासुदेवा जी हो, महेंद्र खन्ना जी हो. मैं तो महेंद्र खन्ना जी से मैंने बोलना सीखा बैंक ऑडिट के ऊपर, सच्ची बात यह उनकी एब्सेंस में कह रहा हूँ ये बात. वासुदेवा साहब से मैंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पर बोलना सीखा, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स पर बोलना सीखा. तो कभी वो सीनियर्स थे, कभी हमने सीनियर का रोल अदा किया, कभी संजीव जी सीनियर का रोल अदा करेंगे. ये चेंज चलती रहनी चाहिए, और ये चेंज चलेगी तो प्रोफेशन हेल्दी होगा, ये मैं बात बता के जा सकता हूँ. इस प्रोफेशन को सलाम, इस प्रोफेशन के मेंबर्स को सलाम. और मैं एक ही बात बोलूंगा, जितना प्यार मुझे लोगों ने दिया है शायद उतना मैं डिजर्व भी नहीं करता हूँ लाइफ में. मैं बहुत धनी हूं, इस प्यार का जो धन है मेरे पास उससे बड़ी मेरे पास कोई विरासत हो नहीं सकती जिंदगी में. एनीवे, कमिंग बैक टू द टॉपिक ऑन द बैंक ब्रांच ऑडिट, राजेश जी आपका ये जो सेमिनार है ये मेरा लास्ट है बैंक ऑडिट के ऊपर इस साल का. सर सर सर, पिछले दिनों से चल रहा था और ये 35वां होगा ओवरऑल, परंतु बहुत सेटिस्फेक्शन मिलती है जाके, तो बेसिकली अच्छा लगता है मेंबर्स के साथ मिलना, बातचीत करना. कई आइडियाज नए आते हैं, कई क्वेरीज ऐसी आती हैं जिसमें आपको सोचना पड़ता है. परंतु इस बार का बैंक ब्रांच ऑडिट बिल्कुल भिन्न है, अलग है. एक तो मैं इस बार ये कहूंगा, जो लोग सुनने आए हैं इसका मतलब उनको सबको ब्रांच ऑडिट आया. जी सर, जी सर. उन सब की लॉटरी निकली है. जिनको
जो तो कंटिन्यूइंग ऑडिटर्स थे जिनके 4 साल पहले पूरे नहीं हुए थे, उनको मिलना तो कोई असाधारण बात नहीं है, वो तो साधारण बात है, उनको मिलना था। परंतु अगर कोई ऐसे लोग हैं जिनको पहली बार मिला है या कूलिंग पीरियड के बाद मिला है, तो उनसे एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगा, मार्केट में जाकर लॉटरी भी खरीद लें, शायद इस साल उनकी लॉटरी भी निकल, क्योंकि इस साल ब्रांच ऑडिट मिलना लॉटरी के बराबर, क्योंकि वैकेंसीज नहीं थी। पीएनबी में तो एक भी वैकेंसी नहीं थी, यूनियन बैंक में मोरलेस एक भी वैकेंसी नहीं थी, क्योंकि ये जो आरबीआई ने अपना थ्रेशोल्ड लिमिट बदला, पहले हर 20 करोड़ से एडवांस के ऊपर की ब्रांच ऑडिट होती थी, इस बार और 20 करोड़ से नीचे की ब्रांचेस में से हर जितनी ब्रांचेस थी उसमें से 1/5 ब्रांचेस ऑडिट होनी मैंडेटरी थी। इस बार बैंक ने ये आरबीआई ने कर दिया कि 90% टोटल एडवांस का ऑडिट होना, फंड बेस्ड नॉन फंड बेस्ड का। हम ये 20 करोड़ के झमेले में नहीं पड़ते, 20 करोड़ के ऊपर 20 करोड़ से नीचे। अब इसमें दिक्कत क्या है कि वो 20 करोड़ वाले से तो हमारा करीबन 96-97% एडवांस ऑडिट होता था, अब होगा 90%। ये 6% का डिफरेंस बहुत कम लगता है, परंतु इन 6% के डिफरेंस में वेरी लार्ज नंबर ऑफ एडवांस ब्रांचेस हैव बीन कटेड। इतना बड़ा नंबर ब्रांचेस का ऑडिट के बाहर निकल गया जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते शायद। और कुछ बैंक्स ने तो ये कहा कि भाई हमारे पास हर साल 20% लोग जाते थे, हम 20% नए भर्ती कर लेते थे, इस बार अगर हमारा काम उतना ही कम हो गया, अगर उतनी ब्रांचेस या ऑडिटर्स के रिक्वायरमेंट कम हो गई तो हम भरेंगे क्यों, हम नहीं भरेंगे किसी भी सूरत में। तो ये कारण है, तो मेरे हिसाब से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से गुफ्तगू दोबारा करनी चाहिए इंस्टीट्यूट को कि भाई जो ऑडिट है वो बिजनेस का होना चाहिए, एडवांसेस का नहीं होना चाहिए। आफ्टर ऑल फ्रॉड तो डिपॉजिट्स में भी हो सकता है ना, और ये बात मैं सालों से कह रहा हूँ, रिजर्व बैंक को भी कह रहा हूँ, मेरे ख्याल इस बात को इम्प्रेस अपॉन करना पड़ेगा। पहले वो 20 करोड़ से ऊपर की और 20 करोड़ से नीचे की बात करते थे तो हमें यह लगता था कुछ ब्रांचेस जो 20 करोड़ से नीचे की भी है वो भी 1/5 ऑडिट हो रही है ना, और हर ब्रांच हर 5 साल में ऑडिट हो जाती है, इस बार ये अब ये होगा या नहीं होगा नोबडी नोस। ये इसलिए भी जरूरी है क्योंकि अगर मैं ये देखूं ओवरऑल कि हर बैंक ने अपनी लार्ज कारपोरेट ब्रांच, एक्स्ट्रा लार्ज कारपोरेट ब्रांच, मिड साइज कारपोरेट ब्रांच, व्हीकल लोन हब, हाउसिंग लोन हब, एसेट रिकवरी ब्रांच, ये सब क्रिएट कर रखे। मैं इन ऑल सीरियसनेस और ये संजीव जी के माध्यम से भेजना चाह रहा हूँ काउंसिल में ये बात, क्योंकि संजीव जी जुड़े हुए हैं इसमें, कि हमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से ये बात करनी पड़ेगी कि इस तरीके से तो बैंक ये कर सकता है कि 600 ब्रांचेस में या 1000 ब्रांचेस में, अगर उनकी 10,000 ब्रांचेस है उनमें ये लोन पार कर दे 90% के, और ये कहे कि इन 1000 ब्रांच का ऑडिट होना, बाकी किसी ब्रांच का ऑडिट नहीं होना। अगर 90% का ऑडिट करवाना तो हो सकता है ना, पार किया जा सकता, इसमें क्या दिक्कत है। तो ये मैं संजीव जी के माध्यम से बात भेजना चाह रहा हूँ, ये हमें देखना पड़ेगा बेसिकली कि हम क्या करना चाहते। और दूसरी बात ये कि जो पिछला साल गया है हमारा, इसमें अनफॉर्चुनेट कुछ डेवलपमेंट है, ये तो ब्रांच ऑडिट की है, फिर जीएसटी ऑडिट विथड्रॉ हो गया, टैक्स ऑडिट की लिमिट बढ़ गया 5 करोड़ से 10 करोड़ हो गई, फेसलेस असेसमेंट हो गई, दिल्ली में बैठे हुए आपको पिंच नहीं हो रहा, जो मुफस्सिल टाउन में लोग बैठे उनसे जाके पूछे कि उनकी हालत क्या, आप जाके मुक्सर वाले से पूछें, बठिंडा वाले से पूछें, सिरसा वाले से पूछें, रोहतक वाले से पूछें, बहादुरगढ़ वाले से पूछें कि उनकी क्या हालत है, अपॉर्चुनिटीज क्या रहेंगे। मेरे ख्याल में हमें सरकार को दोबारा एक बात करनी पड़ेगी जीएसटी में कि उनका जो लॉजिक है ना जीएसटी ऑडिट विड्रॉ करने का वो गलत है। आप इसलिए ऑडिट विड्रॉ करना चाहते हैं कि एक पर्टिकुलर जो ऑडिटेड फॉर्म है उससे आपकी कलेक्शन कम हुई है टैक्स की, और जो अनऑडिटेड फॉर्म है उससे कलेक्शन ज्यादा हो रहा है। भाई अनऑडिटेड में इसलिए ज्यादा हुई कि उनको यह पता था कि नहीं तो ऑडिटर आके करवाएगा तो पेनल्टी और इंटरेस्ट भी पड़ेगा। ये आर्गुमेंट अगर हम सरकार के सामने नहीं रख पाएंगे तो कौन रखेगा।
और दूसरी बात मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि हमारी प्रैक्टिस का स्वरूप बदल जाएगा मुफस्सिल टाउन्स में, हमें थिंक टैंक बनाने पड़ेंगे। संजीव जी, मैं आपसे खास तौर पे ये बात कह रहा हूँ, जितने भी हमारे नॉर्दर्न रीजन के मेंबर्स हैं उनसे ये बात कहना चाह रहा हूँ, हमारे यहाँ मुफस्सिल टाउन्स बहुत है, पूरा हिमाचल मुफस्सिल टाउन से भरा पड़ा जे&के में है। हमें थिंक टैंक बनाने पड़ेंगे कि मुफस्सिल टाउन्स की प्रैक्टिस का स्वरूप क्या होगा आने वाले समय में, सोनीपत में क्या होगा, पानीपत में क्या होगा, करनाल में क्या होगा, यमुनानगर में क्या होगा, पटियाला में क्या होगा, इसमें क्या रूप रहेगा हमारी प्रैक्टिसेस का, और कौन कौन सी और अपॉर्चुनिटीज हम जनरेट कर सकते हैं पब्लिक एक्सपेंडिचर का जिनका ऑडिट हो सके, ये अपॉर्चुनिटी ढूंढनी पड़ेगी, नहीं तो बहुत बड़ा जो तबका है हमारे मुफस्सिल टाउन में वो फ्रस्ट्रेटेड होगा। ये मैं आपको आज ये क्वेश्चन है, हमें कहीं ना कहीं ये थिंक टैंक बनाने पड़ेंगे। और राजेश जी, आप सीपी स्टडी सर्कल रन करते हैं विच इज वेरी वेल रन, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कोई ऐसा थिंक टैंक आप बना दें और इसको आगे चलाएं, ये ढूंढवाएं कि हम क्या और अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर सकते हैं। मेंबर से मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, अपॉर्चुनिटीज तो इंस्टीट्यूट क्रिएट करेगा, हमने कभी स्कूल्स के ऑडिट की अपॉर्चुनिटीज क्रिएट की, कभी पंचायत डेवलपमेंट के ऑडिट की अपॉर्चुनिटी क्रिएट की, परंतु हमने फीस में क्या किया मेंबर्स ने, 500-500 रुपए 150-150 रुपए में स्कूल के ऑडिट किए, उस पे इंस्टीट्यूट कुछ नहीं कर सकते। हम अगर यही टेंडरिंग में मार खाते रहेंगे और टेंडरिंग में एक दूसरे को काटते रहेंगे तो कुछ होने वाला नहीं है, फिर ये केक जो इतना बड़ा होना चाहिए था वो श्रिंक हो गया इतना हो जाएगा। सर आप अगर अलाउ करें तो एक चीज मैं बोलना चाहूंगा, क्योंकि आप भी उस ग्रुप के पार्ट हैं सर, हम अपनी तरफ से सर जैसा आपने कहा वो सब तो जो आपने किया लैंडमार्क है सर, इस बार सर हम मेंबर्स को डिजिटल कैपेबिलिटीज देने के लिए, सर आप उस ग्रुप का पार्ट है, मेंटर हैं, हम ऑडिट टूल बना रहे हैं, उसका RFP जल्दी आ रहा है, एक डेटा एनालिटिक्स के लिए भी कोशिश कर रहे हैं और डिजिटल लाइब्रेरी भी बना रहे हैं, ताकि आपको इनकम टैक्स के केसेस हैं, GST के, इंसॉल्वेंसी के, ट्रांसफर प्राइसिंग के, तो वो सब सर एज अ कमिटी फॉर मेंबर इन प्रैक्टिस चेयरमैन मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरा आपसे कमिटमेंट है, वो हम सब देंगे। तो सर हम डिजिटली और डॉक्यूमेंटली सबको एनेबल करेंगे सर, और बाकी जो आपने कहा वो सर हमारे मेंबर्स के ऊपर भी कुछ ओनस उसका है। मैं एक सर वो देख रहा था क्वेरी एक मेंबर की थी कि क्यों ना स्टॉक ऑडिट सिर्फ नए प्रैक्टिशनर को दिया जाए, सर इस चीज की फिजिबिलिटी है कि नहीं आप ज्यादा बता पाएंगे, मेरे हिसाब से किसी पे कोई रिस्ट्रिक्शन लगाना बड़ा मुश्किल काम होता है, बाकी सर आप जैसा गए। रिस्ट्रिक्शन लगाना मुश्किल है, परंतु अगर बैंक से हम ये बात करें कि भाई कॉन्करेंट उन ब्रांचेस का कॉन्करेंट ऑडिट आप जरूर करवाएं जिन ब्रांचेस का स्टैट्यूटरी ब्रांच ऑडिट नहीं हुआ, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अपने मेंबर्स को अगर जाएगा और उन मेंबर्स को अगर चला जाए जिनके पास ब्रांच ऑडिट नहीं आया तो और अच्छी बात है। Yes, तो हमें कुछ ना कुछ कोशिश इस डायरेक्शन में करते रहना चाहिए, यह मेरी रिक्वेस्ट है, मेरी ये इल्तिजा है सिर्फ। ठीक, और दूसरी बात, 22 मार्च तक जब मैं बोल रहा था, लेक्चर दे रहा था, तो मेरा कुछ और, मेरा लेक्चर कुछ और था, 22 मार्च के बाद मेरा लेक्चर कुछ और है। 22 मार्च तक सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया था गजानंद शर्मा जी के केस में, और उसमें एक लाइन का ऑर्डर था, no account which has not been classified as NPA on 31st of August can be classified as NPA account. इसका मतलब साफ था कि जो 31-8 को अकाउंट परफॉर्मिंग था, गलत या ठीक की मैं बाद में नहीं जा रहा हूं अभी, अगर उसको क्लासीफाई नहीं किया गया था उस पर्टिकुलर केस में, आप हर सूरत में उस अकाउंट को नॉन परफॉर्मिंग ट्रीट नहीं कर सकते। इसका एक इम्प्लीकेशन और था, इससे पहले रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2 सर्कुलर्स निकाले थे, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सर्कुलर ने, पहले सर्कुलर ने ये कहा था कि अगर कोई अकाउंट 29-2 को नॉन परफॉर्मिंग ट्रीट नहीं किया गया था राइटली और रॉन्गली, तो आप उसको एनपीए ट्रीट नहीं कर सकते, और फिर वो बढ़ाते उन्होंने वो पीरियड 31-8 तक का कर दिया था। तो भैया बात बड़ी स्पष्ट सी है कि जो अकाउंट एनपीए 29-2 को नहीं था, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आने के बाद वो अकाउंट एनपीए नहीं हो सकता था। और हम हर जगह ये एक बात कह रहे थे कि इसकी इंप्लीकेशन क्या है, इसकी इंप्लीकेशन ये है कि आप इस बार MOC जो है उसमें एनपीए का वर्ड इस्तेमाल कर लीजिए,
एनपीए का वर्ड इस्तेमाल हो ही नहीं सकता, नहीं तो आप यू विल बी हेल्ड गिल्टी ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। अगर अकाउंट में फ्रॉड भी हो गया तो आप उसको एनपीए नहीं कहेंगे, फ्रॉड का प्रोविजन मांगेंगे। अगर किसी ने सिक्योरिटी बेच खाई तो आप एनपीए करके उसका प्रोविजन नहीं मांगेंगे, आप उसका पोटेंशियल थ्रेट ऑफ रिकवरी में प्रोविजन मांगेंगे। परंतु इसमें एक बात बड़ी साफ थी कि आरबीआई के जितने भी सर्कुलर्स थे वो ये कहते थे भाई जहां पे COVID-19 की वजह से डिफिकल्टी है उनमें अगर बैंक ने मॉरेटोरियम ग्रांट किया, और मॉरेटोरियम पीरियड क्या है, 1/3 से लेके 31/8 तक का ये मॉरेटोरियम पीरियड है। अगर इस पीरियड में कोई अकाउंट में कोई फाइनेंशियल डिफिकल्टी है और बैंक ने उसको मॉरेटोरियम ग्रांट किया, तो आप इस पीरियड में कोई अकाउंट का एनपीए नहीं करें। और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के आने के बाद तो कर ही नहीं सकते थे किसी भी सूरत में अकाउंट का एनपीए। मुश्किल यहां पे है कि ऑडिटर की जान तो फंसी हुई थी, ऑडिटर की जॉब इजी नहीं हुई थी, ये सब कुछ ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आने के बाद भी क्या आप एनपीए नहीं कर सकते। ऑडिटर को अपना काम पूरा करना था, ऑडिटर को तो ये निकालना ही था कि कितने अकाउंट एनपीए होंगे और कितना उस पर प्रोविजन होगा। ऑडिटर की ये ड्यूटी बनती कि वो ये कहता कि आईरेक नॉर्म्स के अकॉर्डिंगली तो ये एनपीए बनते हैं और इन पे इतना प्रोविजन बनता, परंतु सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के आने की वजह से ये प्रोविजन नहीं हुआ, परंतु अपनी रिपोर्ट को क्वालिफाई नहीं करता किसी भी सूरत में, क्योंकि रिपोर्ट अगर क्वालिफाई करता तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होती, डिस्क्लोज करना पड़ेगा फिगर को। और बैंक्स भी इस बात पे बिल्कुल एग्रीड थे कि वो प्रोविजन कर देंगे, COVID-19 का प्रोविजन करके कर देंगे। अगर किसी ऐसे अकाउंट में इंटरेस्ट भी चार्ज किया होगा तो उस पर 100% इंटरेस्ट का भी प्रोविजन कर देंगे, इंटरेस्ट रिवर्स नहीं करेंगे, परंतु प्रोविजन उसके अगेंस्ट 100% का कर देंगे। Even banks had agreed and banks had said that we'll make requires a disclosure. और same guidance institute ने Supreme Court के फैसले से 2 दिन पहले निकाली थी। हम तो ये बात कह पहले से कह रहे थे, हम तो 6 तारीख पहला सेमिनार हुआ था उसमें ये बात हमने कही थी। 23 तारीख को सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया, और सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट ने क्या कहा, सुप्रीम कोर्ट के पास 5 मुद्दे थे। एक मुद्दा यह था कि भाई मॉरेटोरियम पीरियड के अंदर कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा, या जो इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट लगा है वो माफ होना चाहिए, या पीनल इंटरेस्ट लगा है वो माफ होना चाहिए। ये तो था इंटरेस्ट का मुद्दा। फिर एक मुद्दा यह था कि जिन सेक्टर्स में ज्यादा मार पड़ी, वो रेस्टोरेंट भी हो सकते हैं, वो होटल भी हो सकते हैं, सिनेमा हॉल हो सकते हैं, मॉल्स हो सकते हैं, अम्यूजमेंट पार्क हो सकते हैं, वगैरह वगैरह, टूर ऑपरेटर्स हो सकते हैं, उन सेक्टर्स को ज्यादा रिलीफ दिया जाए। कि सुप्रीम कोर्ट सरकार से यह कहे कि इन सेक्टर्स को आप ज्यादा रिलीफ दीजिए जहां पे ज्यादा मार पड़ी है। तीसरा यह था कि जिन सेक्टर्स में सरकार ने, बैंक ने या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कोई रिलीफ दे भी दिया, उसमें एडिशनल रिलीफ दिया जाए। चौथा मुद्दा यह था कि जो मॉरेटोरियम की डेट है 31/8 वाली, उस डेट को बढ़ा दिया जाए, क्योंकि एक बात तो हम सब माने कि कोविड तो आज भी नहीं गया ना, कोविड तो आज भी है, परंतु शायद ये माना जा रहा है कि बिजनेस पे उसका इतना असर नहीं है जितना होना चाहिए, क्योंकि अब तो लोग निकल पड़े बिना मास्क के, मार्केट में घूमना शुरू कर दिया, इलेक्शन रैलीज भी हो रही है, सब कुछ हो रहा है, कोई ऐसा बचा ही नहीं कि जहां पे नहीं हो रहा बेसिकली। तो अगर आप यूसुफसराय चले जाएं, ग्रीन पार्क चले जाएं, तो अभी कार पार्किंग की आपको जगह नहीं मिल रही वहां पे, सीधी सी बात, में तो जो मार्केट्स को में से निकल के कभी गुजरते हैं। तो परंतु लोगों, ये एक प्रेयर थी सुप्रीम कोर्ट के सामने कि भाई आप मॉरेटोरियम की डेट को बढ़ा दीजिए क्योंकि कोविड का असर आज भी है। और लास्ट प्रेयर ये थी कि जो आरबीआई ने इन्वोकेशन डेट 31 दिसंबर की फिक्स कर रखी है, इन्वोकेशन डेट क्या उस पर मैं आ रहा हूं, उस डेट को बढ़ा दिया जाए। आरबीआई ने अपने सर्कुलर्स में यह कहा था कि 31/8 तक तो है मॉरेटोरियम, और 31/8 के बाद अगर कोई पार्टी ये कह बोलना चाहती है बैंक को आके, भाई हमारे को फाइनेंशियल डिफिकल्टी है, COVID-19 की वजह से है,
और बैंक उसकी हैंड होल्डिंग करना चाहता है, उस अकाउंट को रिस्ट्रक्चर करना चाहता है एज ए कंसिक्वेंस ऑफ दिस, तो वो कर सकता है, उसमें किसी तरीके का बैंक को कोई परहेज नहीं। परंतु एक उन्होंने बात कह दी कि 31 दिसंबर से पहले पहले बैंक को यह डिसाइड करना पड़ेगा कि करना है या नहीं करना, और अगर 31 दिसंबर तक नहीं करता तो अकाउंट डिग्रेड हो जाएगा, डाउनग्रेड हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो एक प्रेयर रिजर्व बैंक का सुप्रीम कोर्ट के सामने ये थी कि ये जो इन्वोकेशन डेट है 31 दिसंबर की, इसको भी बढ़ा दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि चार जो लास्ट की प्रेयर है उस पर तो मानते नहीं। उन्होंने कहा जहां तक इन्वोकेशन डेट बढ़ाने की बात है, मोरेटोरियम डेट बढ़ाने की बात है, एडिशनल रिलीफ देने की बात है, या स्पेसिफिक सेक्टर्स को रिलीफ देने की बात है, ये पॉलिसी मैटर है सरकार के, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, बैंक्स के, वो चाहे तो दे दे, ना चाहे ना दे, हम इंटरफियर नहीं करेंगे। परंतु जब इंटरेस्ट की बात आई तो उन्होंने कहा कि कंप्लीट वेवर ऑफ इंटरेस्ट तो नहीं हो सकता है। आप ये नहीं कह सकते कि मॉरेटोरियम पीरियड में बैंक इंटरेस्ट ही नहीं चार्ज करेंगे लोन्स के ऊपर। आफ्टर ऑल बैंक्स हैव टू सर्वाइव, बैंक्स हैव टू सर्वाइव। अगर बैंक ने डिपॉजिट के ऊपर इंटरेस्ट देना है तो इंटरेस्ट लोन के ऊपर भी तो लेना पड़ेगा, नहीं तो देगा कहां से इंटरेस्ट डिपॉजिटर्स को। परंतु उन्होंने एक बात और कही कि उन्होंने कहा कि सरकार ने इससे पहले 2 करोड़ तक के लोन्स पे एक रिलीफ प्रोवाइड किया था कि अगर मॉरेटोरियम पीरियड में इनको इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट चार्ज होता, कंपाउंड रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज होता, तो वो रिफंड हो जाएगा इन पर्टिकुलर केसेस में। 8 कैटेगरीज ऑफ लोन्स है वो पर्सनल लोन्स के। तो उनका ये कहना था सुप्रीम कोर्ट का कि भाई अगर 2 करोड़ वाले को आप रिफंड करना चाहते हो जिसकी डिफिकल्टी कम है, तो 100 करोड़ वाले की ज्यादा है, 1000 करोड़ वाले की और ज्यादा है, 5000 करोड़ वाले की और ज्यादा, तो ये रिलीफ सभी के सभी लोन्स में दे दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा, सुप्रीम कोर्ट का यह वर्डिक्ट था कि भाई जहां पे भी मॉरेटोरियम पीरियड के दौरान अगर इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट चार्ज किया गया तो वो इंटरेस्ट रिफंड होना पार्टी को, और अगर टर्म लोन्स के केस में भी आपने इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट चार्ज किया क्योंकि उसने इंटरेस्ट नहीं दे पाया था, तो आप या तो उसको रिफंड कर दीजिए या उसको जो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट उसकी ड्यू बनेगी अगले साल में उसमें एडजस्ट कर लीजिए। अब यहां पे मैं लोकेश जी का थोड़ा सा ध्यान जरूर चाहूंगा। जहां तक इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट का सवाल है, बड़ी सिंपल सी बात है, कैश क्रेडिट अकाउंट है आपका, 1 करोड़ का अकाउंट था, आपने 10 लाख उस पर इंटरेस्ट चार्ज कर लिया, वो इंटरेस्ट सर्विस नहीं कर पाया, आपने 10 लाख के ऊपर फिर इंटरेस्ट चार्ज, बजाय 1 करोड़ पे इंटरेस्ट चार्ज करने के आपने 1 करोड़ 10 लाख पे कर लिया, तो इंटरेस्ट जो चार्ज आपके ऊपर हो गया वो 10 लाख के ऊपर फिर इंटरेस्ट चार्ज हो गया। अगर 10% भी हुआ तो 1 लाख रुपया फालतू इंटरेस्ट, 1 लाख रुपया इंटरेस्ट उसके ऊपर चार्ज हो गया आपका 10% के हिसाब से। क्वार्टरली, अगर क्वार्टरली करेंगे तो उतना कम कर लीजिएगा, पर मैं सिर्फ एक सिंप्लीफाइड फिगर्स ले रहा हूँ आपके सामने और कुछ नहीं कर रहा हूँ। The point I am trying to drive you home is कि कैश क्रेडिट के अकाउंट में तो पार्टी को आप क्रेडिट कर देंगे, अकाउंट जो डिफरेंस है उसके अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, उसके करंट अकाउंट में क्रेडिट कर। अगर सिर्फ टर्म लोन है किसी का और उसका करंट अकाउंट नहीं है आपके पास तो क्या करेंगे? उस केस में रिजर्व सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप उनकी जो अगली EMI होगी, अगली जो अगले साल में आपके लिए इंस्टॉलमेंट आनी है उसमें एडजस्ट कर लीजिए। तो इसमें एक बड़ी विचित्र सी स्थिति उत्पन्न हो रही है। आपने इंटरेस्ट चार्ज कर लिया इस साल में, सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि ये इंटरेस्ट इस साल का है नहीं क्योंकि आप चार्ज नहीं कर सकते थे। जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि ये वापस करना और ये कह दिया इसको अगले साल की EMI में एडजस्ट करो, तो आप क्या करोगे? उसको इंटरेस्ट रिसीव्ड इन एडवांस मानोगे ना, उतना उतनी तो आपकी इनकम रिसीव्ड इन एडवांस हो गई। अगले इस वक्त आपको इंटरेस्ट को डेबिट करना पड़ेगा, इंटरेस्ट रिसीव्ड इन एडवांस को क्रेडिट करना पड़ेगा, और अगले साल जब EMI में वो एडजस्ट होगा तो आप उसको इंटरेस्ट इनकम में लेके जाओगे और इंटरेस्ट रिसीव्ड इन एडवांस को डेबिट करोगे। ये बात बहुत जरूरी है। जब ये बात आई, जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया, तो एक बात तो पक्की है, जब इस बार आप बैंक के ऑडिट पे जाएंगे, बैंक ब्रांच ऑडिट पे जाएंगे, आपको ये जरूर देखना पड़ेगा कि भाई ब्रांच ने ये रिफंड की एंट्रीज डाली है या नहीं डाली है।
रिवर्सल की एंट्री डली है नहीं डली है। अब ब्रांच वाले के पास, बेचारे के पास लोकेश जी को ज्यादा मालूम होगा, ब्रांच के पास कौन सी जादू की छड़ी है कि वो 23 तारीख को सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आए और 31 तारीख तक एंट्रीज डाल दे। मुझे नहीं लगता कि डलेगा, मैं तो नहीं समझता कि वह एंट्रीज डलेंगे। तो जब आप जाएंगे तो मेरे ख्याल में वो ये कहेगा कि जी अभी तो हम ये एंट्रीज बना रहे हैं, हम ये फिगर्स कैलकुलेट कर रहे हैं और इनका असर जो है वो हेड ऑफिस में पड़ेगा, इसकी एंट्री जो पड़ेगी वो हेड ऑफिस में पड़ेगी। ये पॉसिबल है कि एक ब्रांच आपको ये बोले। अगर आपको ये ब्रांच बोलती है तो आपको ये फैक्ट लिखना पड़ेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने ये रिफंड करने के लिए बोला है, इन्होंने अभी अपना उसका अमाउंट वर्कआउट नहीं किया, ये बोला जा रहा है कि इसकी एंट्री हेड ऑफिस में पड़ेगी, अमाउंट इनडिटर्मिनेट है, सब्जेक्ट टू दिस इट शोस टू अनफेयरली। आपको अपनी मेन रिपोर्ट को क्वालिफाई करना पड़ेगा, इस बात को ध्यान कर लीजिएगा। अब एक क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि साहब आजकल तो वो डिजिटाइज्ड है सब कुछ, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है, उसमें कुछ शब्दों के अलावा आप लिख ही नहीं सकते रिपोर्ट के अंदर। तो मैं सिर्फ यही कह सकता हूं, आप सिर्फ इतने ही लिख दीजिएगा, सब्जेक्ट टू अवर क्वालिफिकेशन इन एनेक्सर सो एंड सो, इतने ही लाइन लिखना और कुछ मत लिखना। और वो अनेक्सर आप मेल से भेज देना, क्योंकि जब आपने ये लिख दिया सब्जेक्ट टू अवर क्वालिफिकेशन इन एनेक्सर सो एंड सो, स्टैट्यूटरी ऑडिटर भी अपनी रिपोर्ट फाइनलाइज नहीं कर सकता जब वो कंसोलिडेट करेगा, क्योंकि आपने सब कुछ लिख दिया, आपने उसके अंदर सब कुछ लिख दिया। फिर आप अनेक्सर बनाते रहिए, अनेक्सर को मेल कर दीजिए, हार्ड कॉपी भेजनी हार्ड कॉपी भेज दीजिए, जो करना हो कर दीजिए। क्योंकि बैंक्स के केस में एक दिक्कत यही आ रही थी कि वो कहते नहीं, वो उसमें जगह ही नहीं होती लिखने की, ये लिखने की जगह तो है सब्जेक्ट टू अवर क्वालिफिकेशन इन अनेक्सर, इतनी जगह तो सब जगह। और अगर आपने ये लिख दिया तो आपने सब कुछ लिख दिया, आपने उसके बाद कुछ छोड़ा ही नहीं लिखने को, और फिर आप अपना अनेक्सर अलग से बनाइए, मेल कर दीजिए रेफरेंस देके उस पर्टिकुलर ब्रांच का, कोई दिक्कत नहीं है। सेंट्रल ऑडिटर को भेज दीजिए, मैनेजमेंट को भेज दीजिए, यहाँ पे भी भेजना भेज दीजिए। मेरी आपसे गुजारिश सिर्फ इतनी है, इस सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के कुछ और इम्प्लीकेशन भी हैं। इस सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के इम्प्लीकेशन ये हैं कि अब आप अकाउंट्स को एनपीए भी करेंगे, पहले तो आपने एनपीए नहीं करना था, फिर डेट ऑफ एनपीए क्या होंगी। एक बात पक्की है कि जो पीरियड जिसमें मॉरेटोरियम आपने ग्रांट कर दिया, आरबीआई के पूरे सर्कुलर में वर्डिंग है वेयर एवर मॉरेटोरियम हैज बिन ग्रांटेड, वेयर एवर मॉरेटोरियम हैज बिन ग्रांटेड। एक बैंक ये कर सकता है कि वो अपना बोर्ड रेजोल्यूशन ये पास करे कि हम इररिस्पेक्टिव ऑफ द डिमांड और नॉट वी आर ग्रांटिंग मॉरेटोरियम टू एवरीबॉडी, और दूसरा बैंक ये कर सकता है कि भाई हम जो हमसे रिक्वेस्ट करेगा उसको मॉरेटोरियम ग्रांट कर देंगे, जो नहीं करेगा उसको नहीं करेंगे। क्योंकि आरबीआई का सर्कुलर ये कहता है वेयर एवर मॉरेटोरियम हैज बीन ग्रांटेड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है लाइन पढ़ने की। तो पर मेरा अपना मानना यह है कि मोस्ट ऑफ द बैंक्स वुड यूज द वर्ड जो अपने बोर्ड रेजोल्यूशन में कि यार सबको दे दो मॉरेटोरियम, ये 6 महीने में किसी के पंगे में मत करो किसी भी सूरत में। पर अगर आपका कोई अकाउंट गलती से क्लासिफाई 29-2 को नहीं हुआ था एनपीए जबकि एनपीए था, तो फिर आप आज तो उसको एनपीए कर ही देंगे उस डेट में। अब ये सुप्रीम कोर्ट को जजमेंट ये नहीं कह रही कि अब आप उसको उस डेट से एनपीए नहीं कर सकते, उस डेट से आप उसको एनपीए कर दिए। अगर कोई अकाउंट रिन्यू नहीं हुआ था, अगर किसी अकाउंट में स्टॉक स्टेटमेंट्स नहीं आई थी, किसी अकाउंट में पीरियड 90 दिन का निकल चुका था परंतु क्लासिफाई आप नहीं कर पाए थे गलती से, तो आप उसी डेट में जाके उसको एनपीए कर देना। परंतु अगर किसी अकाउंट में ओवरड्यू था, सपोज कीजिए 60 दिन से ऑन 29th of February, और उसके बाद मॉरेटोरियम पीरियड आ गया और बैंक ने उसको इन्वोकेशन नहीं दी 31 दिसंबर तक भी, तो फिर जो ये 1-3 से लेके 31-8 तक का पीरियड है वो आपको इग्नोर करना पड़ेगा। फिर जब सितंबर में भी वो इंस्टॉलमेंट नहीं देगा, कुछ भी नहीं देगा,
तो वो जो 30 दिन ऐड होंगे उसकी वजह से जब 90 दिन बनेंगे तो उस डेट से वो अकाउंट एंट्री होगा, ये ध्यान कर लीजिएगा। ये जो 6 महीने का पीरियड है ये आप ओवरड्यू में नहीं लेके आएंगे, ओवरड्यू की रेकनिंग में नहीं लेंगे, ये आपको ध्यान करना है। इतनी मॉरेटोरियम हैज बीन ग्रांटेड, ये बात पक्की है। और एक बात और मैं आपसे जो कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि आरबीआई ने ये कहा था कि कैश क्रेडिट अकाउंट्स में अगर इंटरेस्ट की वजह से अकाउंट इरेगुलर हो रहा है तो आप उसमें FITL क्रिएट कर सकते हैं, फंडेड इंटरेस्ट ऑन लोन क्रिएट कर सकते हैं। आप फंडेड इंटरेस्ट ऑन लोन क्रिएट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। परंतु मेरी फंडेड इंटरेस्ट टर्म लोन क्रिएट करने से अकाउंट NPA नहीं होगा, बस इतना ही है। पर एक IREG नॉर्म ये तो कहती है कि भाई अगर FITL क्रिएट करोगे, इस पे कोई मॉरेटोरियम नहीं, तो उस FITL के अगेंस्ट प्रोविजन तो 100% करना पड़ेगा आपको, क्योंकि दिस इज अनरियलाइज्ड अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट, वो उससे आपको बचत नहीं है। आपने FITL के अगेंस्ट प्रोविजन क्रिएट कर दिया, आरबीआई ने ये कहा कि ये FITL आपने 31 मार्च से पहले पहले रिकवर करना है। अब आप उसकी इंस्टॉलमेंट बांध दीजिए, आपने इंस्टॉलमेंट बांधी, सितंबर में आ गई, अक्टूबर में आ गई, नवंबर में आ गई, परंतु उसकी इंस्टॉलमेंट नवंबर वाली जो दिसंबर में आनी थी वो नहीं आई और 31 मार्च तक भी नहीं आई, तो आपका टोटल अकाउंट NPA हो जाएगा। FITL में तो प्रोविजन पड़ा ही हुआ, बाकी उसके CC अकाउंट में या उसके अगर बाकी टर्म लोन है वो सबके सब NPA हो जाएंगे, उस पर आपको 31 मार्च को फिर प्रोविजन करना पड़ेगा, क्योंकि अब उससे आपकी बचत नहीं। परंतु अगर किसी की इंस्टॉलमेंट FITL की बनती जनवरी में थी और वो नहीं आई 31 मार्च तक, तो फिर आपके 90 दिन पूरे नहीं होते, और 90 दिन पूरे नहीं होते तो ये अकाउंट NPA नहीं होगा। इस बात को आप बिल्कुल ध्यान से चलिएगा, इसमें किसी तरीके की कोई गफलत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आने के बाद हमें ये छूट है कि हम NPA कर दें, परंतु हमें यह भी कहा गया कि आपको यह भी देखना पड़ेगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो सर्कुलर है वो तो मैं देखूंगा ही, कि अगर इन्वोकेशन हो जाती है, बैंक हैंड होल्डिंग की बात मान लेता है, रीस्ट्रक्चरिंग की बात मान लेता है और 31 दिसंबर से पहले उसकी रीस्ट्रक्चरिंग की बात मानता है और 90 दिन के अंदर वो इम्प्लीमेंट भी कर देता, और कुछ केसेस में जहां पे 180 दिन का पीरियड दिया 180 दिन में कर देता, तो वो अकाउंट NPA नहीं होंगे। परंतु जहां पे इन्वोकेशन डेट 31 दिसंबर तक नहीं होती, जहां पे एग्रीमेंट नहीं होती दोनों पार्टीज के बीच में 31 दिसंबर को, तो अकाउंट NPA हो जाएगा अगर ओवरड्यू है 90 दिन से ज्यादा, या इन्वोकेशन 31 दिसंबर से पहले हो गई परंतु 90 दिन के अंदर अंदर स्कीम इंप्लीमेंट नहीं हुई, तो भी वो अकाउंट NPA हो जाएगा। ये बात आपको मैं कहना चाह रहा था सुप्रीम कोर्ट के संदर्भ में। लॉन्ग फॉर्म ऑडिट रिपोर्ट में मैं लोकेश जी को सुन रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था सुन के। मैं सिर्फ 5-7 पॉइंट बोलूंगा, बाकी नहीं बोलूंगा, बाकी लोकेश जी कैन कंटिन्यू ऑन द लॉन्ग फॉर्म ऑडिट रिपोर्ट वेरी फ्रेंकली। एक बात जरूर सब फ्रेंड से ये कहना चाह रहा हूं कि इस बार अपना ऑडिट प्रोग्राम बनाने की कोशिश ही मत करो यार। दो लोग आपके सिर्फ लॉन्ग फॉर्म ऑडिट रिपोर्ट की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने पे और उसको वेरीफाई करने पे लगा दें, वही ऑडिट प्रोग्राम है आपका। क्योंकि अगर आपने इस बार लॉन्ग फॉर्म ऑडिट रिपोर्ट के इंफॉर्मेशन को गैदर कर लिया, उसको वेरीफाई कर लिया, उसको आंसर कर दिया, तो आप किसी भी केस में गिल्टी हो ही नहीं सकते नेगलिजेंस के, ये ध्यान कर लेना। आपसे पूछा इतना कुछ गया है, कुछ बचता ही नहीं बैंकिंग के अंदर, बाकी उसके बाद बैंकिंग में बचा गया जो कुछ आपसे पूछा गया। आपसे ये पूछा भाई लार्ज एडवांस जो है, जितने भी आपके लार्ज एडवांसेस हैं, लार्ज एडवांस की डेफिनेशन क्या दी है? लार्ज एडवांस की डेफिनेशन ये है कि जो आपकी फंड बेस्ड या नॉन फंड बेस्ड लिमिट यूटिलाइज है उसका जो 10% है वो आपका लार्ज एडवांस है। सपोज कीजिए 100 करोड़ की है आपकी टोटल ये यूटिलाइज लिमिट्स, तो 10 करोड़ का एडवांस जो है 10 करोड़ या उसके ऊपर का लार्ज एडवांस है। अगर 50 करोड़ की है तो 5 करोड़ या उससे ऊपर का एडवांस है। अगर 10 करोड़ है तो 1 करोड़ या उससे ऊपर का एडवांस आपका लार्ज एडवांस है। और लार्ज एडवांस में आपको कोई स्टैंडर्ड अप्लाई नहीं करना ऑडिटिंग का फॉर मटेरियलिटी, हर लार्ज एडवांस को आपको चेक करना ही है।
और लॉन्ग फॉर्म ऑडिट रिपोर्ट में पहली बार ये लिखा गया कि लार्ज एडवांस में आपको ट्रांजैक्शनल ऑडिट करना है। मतलब क्या, आपने उसका सेंक्शन लेटर भी देखना, उसका रिव्यू भी देखना, आपने उसके इंटरेस्ट एप्लीकेशन भी देखनी, आपने उसकी सिक्योरिटी भी देखनी, आपने उसकी स्टॉक स्टेटमेंट देखनी, आपने उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखने, आपने उसका डेटर स्टेटमेंट देखना, सब कुछ देखना, आपने उसका ऑपरेशन ऑफ अकाउंट देखना। ऑपरेशन ऑफ अकाउंट देखने में मैटेरियलिटी लेवल आप लगा सकते हैं, क्योंकि सीधी सी बात, आप एक छोटी कंपनी का बरोल अकाउंट चेक कर रहे हैं, वो आपके लिए लार्ज एडवांस है, सपोज कीजिए 1 करोड़ वाला अकाउंट आपका लार्ज एडवांस है, तो उसमें हो सकता है 2 लाख की ट्रांजेक्शन, 5 लाख की ट्रांजेक्शन भी आपके लिए बड़ी ट्रांजेक्शन हो, मैटेरियलिटी लेवल का हो। परंतु अगर आप ट्रांजेक्शन चेक कर रहे हैं भेल की, BHEL जो गवर्नमेंट कंपनी है, स्टील अथॉरिटी, NTPC, उसमें हो सकता अगर उसकी 1000 करोड़ की लिमिट है तो हो सकता है उसमें 5 लाख, 2 करोड़ की या 2.5 करोड़ की या 5 करोड़ की लिमिट, मैटेरियलिटी लेवल भी आपकी ट्रांजेक्शन के लिए ज्यादा हो। तो जहां पे आपने ऑपरेशन चेक करनी है वहां पे आप मैटेरियलिटी लेवल लेके चलोगे, जहां पे आपने ऑपरेशन नहीं चेक करनी वहां पे आप मैटेरियलिटी लेवल लेकर नहीं चलोगे। लार्ज एडवांस की डेफिनेशन में जो भी एडवांस आ जाएगा उसको आपको 100% करना। और लोकेश जी आपको बता चुके हैं कि फॉर्मेट दे दिया है आपको क्लियरली कि भाई इस फॉर्मेट में इंफॉर्मेशन दो कि आपने कौन कौन से अकाउंट एग्जामिन किए, अकाउंट नंबर भी देना, अकाउंट का नाम भी देना, उसकी लिमिट भी देनी, आउटस्टैंडिंग फंड बेस्ड है नॉन फंड बेस्ड है, उसकी परसेंटेजेस क्या, वो सब कुछ देना आपको। और कुछ नॉन फंड नॉन लार्ज एडवांसेस को भी तो चेक करना पड़ेगा, ये थोड़ी ना सिर्फ लार्ज एडवांसेस को चेक करके आ जाओगे, बाकी सैंपलिंग तो जो प्रिंसिपल हैं सैंपलिंग के वो आपको नॉन लार्ज एडवांसेस को भी लगाने पड़ेंगे और वो नाम भी लिखने पड़ेंगे। और जब नाम लिख के लगाओगे तो ये भी कहोगे मैंने चेक किया, लोकेश जी ने आपको ये भी बताया होगा कि इस बार तो ये भी क्वेश्चन आ गया कि भाई इंटरेस्ट रेट चेक किया या नहीं किया आपने, जो इंटरेस्ट सेंक्शन लेटर में है या रिन्यूअल लेटर में वो इंटरेस्ट लगा या नहीं लगा, क्योंकि फ्लोटिंग रेट वाला तो मैंने उनका सुन लिया था कि फ्लोटिंग रेट वाला वो कह रहे थे कि जिन एडवांसेस में फ्लोटिंग रेट है उनमें आप जाके देख लेना सिस्टम में कि फ्लोटिंग रेट है या नहीं है। अगर फ्लोटिंग रेट है तो आपको ब्रांच से ये पूछना पड़ेगा किस किस दिन आपका फ्लोटिंग रेट बदला, और फिर सिस्टम में जाके देखना पड़ेगा कि उसी डेट से वैल्यू डेटिंग हुई नहीं हुई इंटरेस्ट रेट चेंज की, और उन्होंने वैल्यू डेट का और ट्रांजेक्शन डेट का बड़ा अच्छा हवाला दिया उस वक्त बेसिकली जो मैंने सुना। तो ये सब चीजें आपको चेक करनी है इस बार, आप इस बार ये तो कह ही नहीं सकते कि मैंने छोड़ दिया सैंपल में रुक गया, क्योंकि आपके ऊपर लार्ज एडवांस में तो सभी कुछ चेक करना, आप इग्नोर ही नहीं कर सकते लार्ज एडवांसेस में किसी भी चीज को। फिर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, लोकेश जी से चाहूंगा कि वो बाद में इस पर रोशनी जरूर डालें कि भाई ब्रांच के अंदर सिस्टम कितने रन कर रहे हैं। CBS तो है ही, कोई दिक्कत नहीं है, CBS के अलावा भी कोई सिस्टम रन कर रहे हो क्या, ये क्यों हुआ, नीरव मोदी जी की देन है हमारे को, नीरव मोदी जी के केस में स्विफ्ट किसी और सिस्टम पर रन कर रहा था, CBS किसी और सिस्टम पर रन कर रहा था, दोनों इंटीग्रेटेड नहीं थे इसलिए फॉल हुआ। अगर आपकी कोई इंफॉर्मेशन जो आप फीड करते हो वो आपकी CBS सिस्टम के साथ इंटरलिंक नहीं है, इंटीग्रेटेड नहीं है, तो फ्रॉड होने की संभावना है, आपको ब्रांच से पूछना पड़ेगा। और अगर ब्रांच कहती है एक से ज्यादा सिस्टम है तो आपको ये वेरीफाई करना पड़ेगा कि इंटीग्रेटेड है या नहीं। IS रिपोर्ट की उन्होंने बात की बिल्कुल ठीक है कि आप, पर वो कह दी मेरे पास तो इंफॉर्मेशन सिस्टम रिपोर्ट नहीं है अपनी ब्रांच की, तो फिर आपको ये तो उससे पूछना ही पड़ेगा कि सिस्टम कितने रन कर रहे हो। और कहीं ना कहीं सर क्या 2 सिस्टम अलाउड है सेम बैंक में? हाँ वो सिस्टम उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कई कई इंफॉर्मेशन आपकी किसी और सिस्टम पर रन करेंगे। भाई आज कंपनीज में भी कई कंपनीज एक से ज्यादा सिस्टम पर रन करती है, करनी चाहिए या नहीं मैं इस पे नहीं जा रहा हूं, पर ये कहा जा रहा है कि अगर आपके एक से ज्यादा सिस्टम है तो दोनों कंपेटिबल होने चाहिए इंटीग्रेटेड। मैं आप तो 2 सिस्टम की बात कर रहे हो, 1 ब्रांच की बात कर रहे हो,
इलाहाबाद बैंक की अगर ब्रांचेज इंडियन बैंक में मर्ज हुई, या बैंक ऑफ बड़ौदा में देना बैंक की, या विजया बैंक की, किसकी मर्ज हुई थी, विजया बैंक की मर्ज हुई, दोनों के सिस्टम्स कंपेटिबल नहीं थे और दोनों अलग अलग सिस्टम पर रन कर रहे थे। अब जाके कंपेटिबिलिटी हुई है उनके सिस्टम्स की, सरकार ने मर्जर कर दिया, सिस्टम की कंपेटिबिलिटी नहीं थी। हर तरीके की प्रॉब्लम्स हैं बैंकिंग में, ऐसा नहीं है, ये आपको बता सकता हूं। उन्होंने मेरे सामने डिस्कस किया रिन्यूअल ऑफ अकाउंट्स का, कि भाई हम पहले कहते रहे कि भाई शॉर्ट रिव्यू दो से ज्यादा अगर करे तो पकड़ लेना। हम लोग कहते थे यार शॉर्ट रिव्यू कर रहा, एक दो बैंक है नॉर्थ में ही, वो तीन तीन साल तक शॉर्ट रिव्यू ही करते रहे, किसी ने एनपीए नहीं किया। रिजर्व बैंक को इसलिए ये लिखना पड़ा कि भाई एवर ग्रीनिंग तो नहीं हो रही अकाउंट्स की, कि है तो लाल लाल या पीली पीली घास या काली काली घास पर आपको नजर आ रही है हरी हरी, और अगर आप ये कहते हो कि वाकई में एवर ग्रीनिंग हो रही है तो उन अकाउंट्स के नाम देके उनको एमओसी भी तो देना पड़ेगा एनपीए करने का, ऐसे थोड़ी ना छोड़ दोगे। वो बोला लोकेश जी ने, वो बात भी बोली के सामने कि उसमें एमओसी भी देने पड़ेंगे आपको। शॉर्ट टर्म लोन्स जो है अगर आप उसको रोल ओवर करते दो बार से ज्यादा तो भी आपको उसमें क्वेश्चन है आपके सामने कि शॉर्ट टर्म लोन्स का वो तो नहीं हो रहा रोल ओवर, रोल ओवर हो रहा है एक दो से ज्यादा तो उस केस में आपकी एवरग्रीनिंग है, एवरग्रीनिंग है तो आप उसको एनपीए करो। ये आपको निकालना पड़ेंगे इंफॉर्मेशन, बैंक मैनेजर थोड़ी ना देगा आपको। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो बैंक के अंदर एक्सेप्शन रिपोर्ट्स निकलनी चाहिए वो एक्सेप्शन रिपोर्ट्स निकल रही है या नहीं निकल रही है। व्हाट इज एक्सेप्शन रिपोर्ट? अनयूजुअल फीचर्स, कि कई चीजें जो अनयूजुअल होती है, क्या कभी एक्सपेंस मेरा क्रेडिट में आ गया और इनकम मेरी डेबिट में आ गई, मेरे फ्रॉड हो गया, डीपी से ज्यादा मैंने किसी को लिमिट अलाउ कर दी, इनऑपरेटिव अकाउंट पहली बार ऑपरेट हुआ, एलसी डिवॉल्व हो गई, बैंक गारंटी इन्वोक हो गई, इनकी एक्सेप्शन रिपोर्ट्स निकलती है। वो कहता है अगर पहली बात तो ये देखिए कि सिस्टम से एक्सेप्शन रिपोर्ट निकलती कौन कौन सी है, और दूसरी बात आपसे ये पूछी गई कि वो रिपोर्ट जो निकल सकती है वो निकाल रहा है ब्रांच वाला या नहीं निकाल रहा। पर इससे वो आगे एक क्वेश्चन और पूछ लिया, और वो क्वेश्चन ये पूछ लिया कि रिपोर्ट निकाली तो है, उस पर एक्शन लिया या नहीं लिया, कि भाई एक टर्म लोन की डीपी क्योंकि आपने सिक्योरिटी उसकी वैल्यू फीड नहीं की, उसकी जीरो हो गई, तो वो ओवरड्रॉल दिखाया जा रहा, और ओवरड्रॉल दिखाया जा रहा 30 दिन तक आप उसको चेक ही नहीं कर रहे कि भाई ओवरड्रॉल क्यों दिखा रहा, तो उसका क्या फायदा? ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा। वो स्टॉक ऑडिट की बात कर रहे थे, स्टॉक ऑडिट में ये तो ठीक है कि भाई स्टॉक ऑडिट हुआ या नहीं हुआ, आपको एक पहले तो ये पूछना पड़ेगा किस किस में स्टॉक ऑडिट होना था, किस किस का स्टॉक ऑडिट का ऑर्डर हुआ, किस किस का स्टॉक ऑडिट हो गया। पर उससे ज्यादा जरूरी है जो इनसे आपसे पूछा जा रहा है कि जहां स्टॉक ऑडिट हो गया और उसकी रिपोर्ट आ गई, उस रिपोर्ट के ऊपर एक्शन हुआ या नहीं हुआ। इसका मतलब ये है कि हर स्टॉक ऑडिट रिपोर्ट चार पन्ने तो पढ़ने पड़ेंगे उसको डेफिनेटली, और अगर पन्ने में ये लिखा हुआ है कि इसकी डीपी नहीं बनती और उसके बावजूद अकाउंट एनपीए नहीं किया बैंक मैनेजर ने, तो फिर आप क्या लिखोगे? आपने जो एमओसी देना दे देना भाई। अगर मेरा स्टॉक ऑडिटर कहता है कि मेरे को स्टॉक ही वेरीफाई करने नहीं दिया, तो बैंक मैनेजर ने पार्टी से बात ही नहीं की। जिसने स्टॉक वेरीफाई नहीं करने दिया उसमें इम्प्लीकेशन क्या है? इम्प्लीकेशन ये है कि यार अकाउंट एनपीए होगा तभी तो नहीं वेरीफाई करने दिया, माल पड़ा ही नहीं होगा वहां पे। इट्स एज सिंपल एज दैट। इस बार आपसे स्टॉक ऑडिट रिपोर्ट पढ़ने की बात कही जा रही है कि पढ़ो और बताओ कि बैंक मैनेजर ने उनके ऊपर एक्शन भी लिया या नहीं लिया। अगर वो ये कहता कि इसका इतना माल जो है ना पोर्ट के ऊपर पड़ा और वो वेरीफाई नहीं हो रहा, तो भाई बैंक मैनेजर ने उसको वेरीफाई करवाया क्या अगले 6 महीने में? ये सब चीजें आपको स्टॉक ऑडिट रिपोर्ट पढ़ के निकालनी पड़ेंगी और उनपे एक्शन भी देखना पड़ेगा कि एक्शन हो रहा या नहीं हो रहा। फिर उसमें एक बात जो मेरे हिसाब से दो या तीन चीजें बहुत गहरी है, मैंने कहा लोकेश जी भी कवर करेंगे, मैं कवर कर देता हूं उसको। डीपी की बात वो ऑलरेडी आपसे कर चुके ड्राइंग पावर की,
ड्राइंग पावर का बड़ा सिंपल सा फंडा है कि जब आप किसी को वर्किंग कैपिटल लिमिट देते हो उसका वर्किंग कैपिटल गैप निकालते हो। वर्किंग कैपिटल गैप किस बेस पर निकालते हो कि भाई क्रेडिटर तो तेरे होंगे 7 दिन के, 7 दिन में पेमेंट करनी है, डेटर्स ने तेरे को पेमेंट करनी है 1 महीने बाद, स्टॉक तूने रखना है 1 महीने का, 1 महीने के तूने खर्चे करने हैं, क्योंकि क्रेडिटर्स को तूने पेमेंट जल्दी करनी है, वर्किंग कैपिटल गैप निकाला जाता है, उसमें फिर ये कहा जाता है 25-30% मार्जिन तेरा, बाकी मेरा बैंक का। सपोज करो आपकी, मैं परसेंटेज टर्म्स में, मैं नंबर ऑफ डेज की बात में बात कर रहा हूं, एब्सोल्यूट अमाउंट में बात नहीं कर रहा हूं। अगर आपके डेटर्स बढ़ के 3 महीने के हो गए, 6 महीने के हो गए, 9 महीने के हो गए, आपके स्टॉक्स बढ़ के 3 महीने के हो गए जो 1 महीने के होने चाहिए, आप डीपी उस पर भी अलाउ किए जा रहे हो उसको। अरे जब सैंक्शन लेटर किया था उस वक्त ये कहा गया था भाई आपके स्टॉक्स कितने दिन के होंगे, आपके डेटर्स कितने दिन के होंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका ऑपरेटिंग साइकिल डिफाइन किया गया था, आपको ये कहा गया था कि आपके क्रेडिटर्स 7 दिन के होंगे, असेस्ड लेवल ऑफ क्रेडिटर्स नहीं घटाएंगे हम डीपी के लिए। तो अगर क्रेडिटर आपके 3 महीने के हो गए तो जो 2.5-3 महीने के क्रेडिटर्स हैं वो तो घटाओगे ना डीपी पर्पस के लिए, वो कैसे छोड़ दोगे, तुम घटाते नहीं। कहीं तो जो सबसे बड़ा बैंक है इस कंट्री का वही नहीं घटाने देता। अब आपको कोई बचत नहीं है इसके बाद। मैं तो दूसरी बात कहता हूं आपसे कि भाई एक बात बताओ, आपने एक लिमिट डिटरमिन किया, आपने कहा 50 करोड़ की लिमिट है, 200 करोड़ की टर्नओवर के ऊपर। लोकेश भाई मैं इस पे आपके कमेंट्स बाद में जरूर चाहूंगा आपसे। 50 करोड़ की लिमिट आपने दी और ये कहा 200 करोड़ की टर्नओवर होगी, टर्नओवर उसकी 100 करोड़ है, लिमिट उसकी यूटिलाइज 50 करोड़ है, एनपीए कैसे नहीं यार अकाउंट, ये तो बताओ मुझे, हाउ इज इट। आपका ऑपरेटिंग साइकिल पूरा बिगड़ गया। आपकी 50 करोड़ की लिमिट पे अगर 60 करोड़ की सेल होगी तो आपका अकाउंट एनपीए हो गई होगा। वर्किंग कैपिटल जो है नॉर्मली 3 गुना टर्नओवर होनी चाहिए उसकी, 3 बार टर्नओवर होनी चाहिए वो। अगर एक ही बार टर्नओवर है या 1.5 टाइम्स है या 2 टाइम्स है तो आप खतरे में, 1.5 पे तो 100% एनपीए है, 2 टाइम्स पे खतरे में है अनलेस योर ऑपरेटिंग साइकिल इज लार्ज, 3 पे आप मोर और लेस सेफ है, 4 पे बिल्कुल सेफ है, कोई दिक्कत नहीं। आप देखो तो सही भाई, जब आपकी पहले वर्किंग कैपिटल लिमिट फिक्स की गई थी तो वो कितने टर्नओवर पे की गई थी, टर्नओवर तो घट घट के रह गई 1/4, लिमिट उतने की उतनी यूटिलाइज्ड है तो अकाउंट एनपीए तो होगा, लॉस अकाउंट नहीं बच सकता एनपीए होने से, फिर आपकी डीपी नहीं बच सकती। ये कुछ थंब रूल हैं जो थंब रूल हमें देखने पड़ेंगे और अपनाने पड़ेंगे। एक इंफॉर्मेशन जो सबसे जरूरी आपसे मांगी जा रही है इस लॉन्ग फॉर्म ऑडिट रिपोर्ट के अंदर, जो हमें खतरे की घंटी है, वो ये कहता है जो पार्टी इंफॉर्मेशन दे रही है हमें, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स दे रही है, डेटर्स के स्टेटमेंट्स दे रही है, क्रेडिटर के स्टेटमेंट दे रही है, स्टॉक के स्टेटमेंट दे रही है, बैलेंस शीट दे रही, P&L अकाउंट दे रही, जितनी इंफॉर्मेशन मुझे दे रही है, पहली बात तो ये बताओ कि बैंक मैनेजर उसको चेक भी करता नहीं करता, मोनिटर करता नहीं करता, ये पता लगे कि पिछले साल में स्टॉक स्टेटमेंट में कोई और फिगर है, बैलेंस शीट में कोई और फिगर है, और बैंक मैनेजर ने कभी चिट्ठी भी नहीं लिखी कि भाई बता ये वेरिएशन क्यों। जो वो डेटर स्टेटमेंट देता उसमें एक डेटर तो पिछले 2 साल से वही खड़ा, और बैंक मैनेजर पूछता नहीं कि भाई इसके पैसे क्यों नहीं आ रहे। या कोई स्टॉक ऐसा है, स्पेयर्स को छोड़ दीजिए, जो एज इट इज खड़ा है पिछले 1.5-2 साल से, और बैंक मैनेजर ने कभी चिट्ठी नहीं लिखी, तो मॉनिटर क्या हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा। उसके बाद आपसे कोई पूछ रहा है कि ये बताइए कि आपको लगता है कि ये इंफॉर्मेशन फ्रॉडुलेंट है, मैनुपुलेटेड है, फॉल्सिफाइड है, इससे ज्यादा आपसे और क्या पूछ ले भाई। आपको ब्लड हाउंड ही बना दिया, स्निफर डॉग भी नहीं बनाया। एक बात तो पक्की है कि आपको सूंघना तो शुरू करना पड़ेगा, काटो या ना काट, वॉच डॉग तो नहीं रहे आप, यू हैव बिकम अ स्निफर डॉग इन एनी केस आफ्टर दिस लॉन्ग फॉर्म ऑडिट रिपोर्ट। आपसे जब ये पूछा जा रहा है कि बताओ भाई इंफॉर्मेशन फॉल्सिफाइड तो नहीं, तो आप कैसे चेक करोगे,
आप तो भाई पिछले साल की स्टॉक स्टेटमेंट्स लेके उसकी बैलेंस शीट के साथ तो कंपेयर करनी पड़ेगी, डेटर स्टेटमेंट उसकी बैलेंस शीट के साथ कंपेयर करनी पड़ेगी, क्रेडिटर्स की स्टेटमेंट उसकी बैलेंस शीट के साथ कंपेयर करनी ही पड़ेगी, नहीं तो कैसे पहुंचोगे कि फॉल्सिफाइड है या नहीं। हाँ दूसरे तरीके भी है ढूंढने के, ऐसा नहीं है कि नहीं। मैं बिना ये कहे कि डिसिप्लिनरी केसेस थे, पर कुछ डिसिप्लिनरी में केसेस आए जिस तरीके के, उस वो आपको सुनाना चाह रहा हूं। सिर्फ एक किसी कंपनी की बुक डेट किसी सीए ने सर्टिफाई की जो बैंक ने एक्सेप्ट कर ली और ब्रांच ऑडिट भी हो गया। कंपनी ने सपोज कीजिए ओपनिंग डेटर्स दिखाए 25 करोड़ के, 1/4/2015 को सपोज कीजिए ओपनिंग डेटर्स ने 25 करोड़, 31 मार्च 2016 तक की सेल है पूरी 200 करोड़, 31 दिसंबर 2015 को उसके डेटर्स 250 करोड़ हो सकते हैं क्या? इम्पॉसिबल। राजेश जी ने इसे रिला दिया, मैं तो कह रहा हूं 295 करोड़ भी हो सकते हैं। 25 करोड़ उसमें 55 करोड़, 205 करोड़ और 295 करोड़ की फिगर है, ये आपको बता सकता हूं। मैंने आपको सिर्फ एक एग्जांपल लेके कहा था, अगर मैं 200 करोड़ की सेल मानता हूं 31/3/2016 तक की, तो भाई करीबन करीबन 50 करोड़ की सेल तो घटा दूंगा ना 31 दिसंबर तक, 50 करोड़ की सेल घटाई तो 150। अगर मैं ये मानू सारी सेल क्रेडिट की और एक भी पैसा पूरे साल नहीं आया ओपनिंग का भी और इसका भी, तो भी 175 से ऊपर के डेटर्स तो नहीं हो सकते। अगर किसी ने 225 के फिर भी सर्टिफाई किए हुए हो तो क्या करूं उसका? तो भाई फिर तो मुझे कहना ही पड़ेगा फॉल्सिफाइड है, फ्रॉड हुआ हुआ बैंक के साथ। अगर मैं तब भी ना कह पाऊं तो फिर मेरी मजबूरी है। और ये फिगर आपको मिलेंगी बैंक्स में, ये आपको 100% बता रहा हूं, इसमें कोई शक नहीं है मुझे। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट से केसेस आ रहे हैं कि 200 करोड़ की टर्नओवर है, सेल दिखाई जा रही है, कैश क्रेडिट अकाउंट में टोटल जो क्रेडिट है वो 5 करोड़ का नहीं है। आप जीएसटी रिटर्न मंगाओ तो उसमें सेल नहीं है। तो भाई जब आप बैंक में जाओगे कैश क्रेडिट अकाउंट में, तो अब तो 3 साल हो गए जीएसटी रिटर्न आए हुए, ये तो पूछोगे भी जीएसटी रिटर्न की कॉपी तो दिखा दो कि सेल कितनी थी इसकी। जीएसटी के अकॉर्डिंगली सेल उतनी है जितनी वहां पे दिखाई है तो ठीक है, फिर मेरी जिम्मेवारी खत्म, वर्किंग पेपर में लिख लेना। परंतु अगर उतनी सेल नहीं है, जीएसटी रिटर्न में वो दिखाता है 100 करोड़ है, वैसे आपको कहता है 200 करोड़ है जो ऑडिटेड बैलेंस शीट दे रखी है, और उसके बेसिस पे आपने लिमिट दे रखी है, तो फिर तो भाई फॉल्सिफाइड है इंफॉर्मेशन। मुझे इसमें कुछ और कहने की या सुनने की आवश्यकता नहीं है। लास्ट क्वेश्चन जो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ, दो क्वेश्चन लास्ट, एक क्रेडिट रेटिंग की बात की, और क्रेडिट रेटिंग पे भी लोकेश जी ने आपको बता रहे थे कि भी पॉलिसी है बैंक की कितने से ऊपर के अकाउंट की क्रेडिट रेटिंग होनी चाहिए, एक्सटर्नल या इंटरनल। पर क्रेडिट रेटिंग होनी क्यों चाहिए? क्रेडिट रेटिंग होनी चाहिए क्योंकि अगर जितनी अच्छी क्रेडिट रेटिंग है, बैंक अपने आप को उतना सेफ महसूस कर रहा, बैंक उस पे उतना सिक्योरिटी कम मांग सकता है, उतना मार्जिन कम मांग सकता है, उतना रेट ऑफ इंटरेस्ट कम लगा सकता है। इसमें वर्ड जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग फॉर्म ऑडिट रिपोर्ट, वो कहता है वेदर वैलिड क्रेडिट रेटिंग इज अवेलेबल ऑफ वैलिड। वैलिड का मतलब ये है आपने क्रेडिट रेटिंग करवाई 2 साल पहले, सिस्टम में लिखा हुआ है, और डेट एक्सपायरी की लिखी हुई पिछले साल की, तो वैलिड कहां रही वो क्रेडिट रेटिंग? वो खत्म हो गई क्रेडिट रेटिंग आज की डेट में। और अगर वो क्रेडिट रेटिंग खत्म हो चुकी है और आपने नहीं करवाई, और उस कंपनी की सेल डाउन हुए जा रही है, जीपी मार्जिन डाउन हो रहा है, नेट प्रॉफिट डाउन हो रहा है, स्टॉक लेवल बढ़ रहा है, डेटर लेवल बढ़ रहा है, क्रेडिटर लेवल बढ़ रहा, तो भाई उसमें बैंक को क्रेडिट रेटिंग करवा के उसका मार्जिन बढ़ाना चाहिए, उसमें कलेक्टरल सिक्योरिटी मांगनी चाहिए, उसमें इंटरेस्ट रेट बढ़ाना चाहिए, क्योंकि जितना बड़ा रिस्क है उतना बड़ा आपको अपना रिस्क मिटिगेट करना है। ये क्वेश्चन और लास्टली एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है कि ये बताइए केवाईसी नॉर्म्स और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग सिस्टम रन कर रहा है या नहीं कर रहा ब्रांच के अंदर।
नो योर कस्टमर, निकाल लोगे आप, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे उसमें कोई समस्या नजर नहीं आती, क्योंकि नो योर कस्टमर में तो ये आप आधार कार्ड देख लोगे, आप पैन कार्ड देख लोगे, आप बिजली का उसका बिल देख लोगे उसी एड्रेस का, आप टेलीफोन का बिल देख लोगे उसी एड्रेस का, उसका वेलकम लेटर देख लोगे, आप उसका कोई इंट्रोड्यूसर ढूंढ लोगे कोई है या नहीं है, कोई ना कोई तरीके से आप ये पहुंच जाओगे यार कि नो योर कस्टमर की तो फॉर्मेलिटीज कंप्लाइड है। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का क्या करूं, बड़ा भारी शब्द है, और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या, कोई पैसा टेररिस्ट का तो नहीं है, ड्रग ट्रैफिकिंग का तो नहीं है, इकोनॉमिक ऑफेंस का पैसा तो नहीं है, ब्लैक एंड व्हाइट वाला तो नहीं हो रहा कहीं काम सारे का सारा। इस पे आरबीआई ने कोबरा पोस्ट में कुछ इंस्ट्रक्शन दी हुई थी 2013 में। होता क्या है, एक करंट अकाउंट खुला, उसमें 5 करोड़ का चेक जमा हुआ और कैश विड्रॉ होके 15 दिन में महीने भर में हुआ, करंट अकाउंट बंद हो गया। एक सेविंग बैंक अकाउंट खुला, जमा चेक हुए या कैश हुआ और फिर विड्रॉ होकर सेविंग बैंक अकाउंट बंद हो गया। आपके यहाँ पे एक्सपोर्टर्स हैं, एक्सपोर्टर्स ने बिल्स बाहर भेजते हैं, कलेक्शन के बिल आते नहीं वापस। जो आपकी कंपनीज हैं उनकी अपनी सब्सिडीज बाहर हैं, उनके अपने ऑफिसेज बाहर हैं, उनको आप पैसा भेजते हो या उनको आप बिल्स भेजते हो, उनको माल भेजते हो, उनका पैसा वापस नहीं आता। आपके यहाँ पे ट्रांजेक्शन मेनली दुबई के साथ, मॉरिशस के साथ, टैक्स हेवंस के साथ रूट हो रही है। ये अपने आप में इंडिकेटर्स है, मैं ये नहीं कहता कि इससे मनी लॉन्ड्रिंग प्रूव हो रही है, ये अपने आप में इंडिकेटर्स हैं कि प्रॉब्लम है भाई, हो सकती है, उसमें आपको डीपली जाना है। और जब आपने उसमें डीपली जाना है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि इसमें क्या हो रहा। हर ब्रांच में एक रिटर्न निकलती है जिसको आप कहते हैं सस्पिशियस ट्रांजेक्शन रिपोर्टिंग, एसटीआर। जब कभी भी ऐसी ट्रांजेक्शन्स होंगी, ब्रांच एसटीआर निकालती है, कंट्रोलिंग ऑफिस को भेजती है, कंट्रोलिंग ऑफिस हेड ऑफिस को भेजता, हेड ऑफिस उसको सीआईयू को भेजता, सेंट्रल इंटेलिजेंस यूनिट को। और आज की डेट में 70-80-90% रेट जो है वो इसी इंफॉर्मेशन के बेसिस पे होती है लोगों के। सरकार के पास कोई मैजिक वैन थोड़ी ना, कंप्लेंट्स तो अदरवाइज आपकी पर्सनल ग्रजेस पे भी हो सकती है, परंतु यहाँ पे जो निकलता है, जो इंफॉर्मेशन निकलती है उसके बेसिस पे जो सीआईयू को इंफॉर्मेशन जाती है, और सरकार के पास इतनी इंफॉर्मेशन है कि उसके ऊपर वो पूरा एक्ट नहीं कर पा रही आज की डेट में, सीधी सी बात इतनी है। तो आपको ये इंफॉर्मेशन, आपको पूछना उससे कि एसटीआर निकालते हो नहीं निकालते हो, अगर वो कहता ना मैं एसटीआर नहीं निकालता तो उसका एंटी मनी लॉन्ड्रिंग सिस्टम रन नहीं कर रहा, यू कैन बी रेस्ट एश्योर्ड अबाउट इट। उससे आप ये पूछ लीजिए भाई कितने करंट अकाउंट खुले और बंद हो गए, कितने सेविंग बैंक अकाउंट खुले और बंद हो गए इस पर्टिकुलर पीरियड में। आपको ये नजर आता है कि हर रोज कोई व्यक्ति आता है, 49,000 के ड्राफ्ट ही बनते रहते हैं उसमें। These are indicators towards money laundering. Let's be very clear about it. आपके किसी अकाउंट में कैश क्रेडिट में सिर्फ कैश विड्रॉल ही होते रहते। मुझे ये समझ आता है कि आप ट्रांसपोर्टर हैं, ट्रांसपोर्टर वाला जो है वो अपना कैश विड्रॉ करेगा क्योंकि उसने अगले दिन ड्राइवर को देना, और मैन्युफैक्चरिंग वाला रोज क्यों हैवी कैश विड्रॉल करेगा। एक शराब की दुकान वाला पेमेंट तो सारी चेक से करेगा, डिपॉजिट उसके कैश में होंगे, ये समझ आती है, कोई दिक्कत नहीं। क्योंकि एक वाइन शॉप वाला कैश डिपॉजिट करवाते तो मैं नहीं कहूं कि मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा ना, उसका बिजनेस उस नेचर का है, ही इज सपोज्ड टू डू इट। परंतु वो पेमेंट कैश से करेगा ये नहीं मैं मानूंगा, पेमेंट तो उसकी चेक से जाएगी क्योंकि जितनी भी डिस्पैचरीज हैं सब बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, परंतु खरीदने वाले सब छोटे छोटे हैं, लाइन लंबी होती है वैसे छोटे होते हैं, हाथ सबके छोटे छोटे होते हैं, पर हाथ आगे आगे हो रहे होते हैं कि भाई मुझे भी दे दे, इसमें भी कोई शक नहीं। तो ये जो चीज है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग की, ये आपको तंग करेगी, इसमें बिना एसटीआर मांगे, बिना एसटीआर देखे बिल्कुल मत आइएगा, ये मेरी सबसे गुजारिश है।
और अगर बैंक मैनेजर कहता हमारे यहाँ एसटीआर नहीं निकलती तो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए जो लिखना हो लिख दीजिएगा, और करंट अकाउंट, सेविंग बैंक अकाउंट और कैश क्रेडिट अकाउंट में कैश की अगर हैवी विड्रॉल है, ड्राफ्ट आपके 49,000 से ज्यादा के बन रहे हैं, ट्रांजेक्शन आपकी जो एक्सपोर्टर्स की ट्रांजेक्शन है वहां पे बिल्स बाहर जाते हैं, कलेक्शन पे आते नहीं है, वट एवर यू वॉन्ट टू राइट यू राइट। ये मैं सिर्फ इंडिकेटर बता के जा रहा हूँ आपको, पर इस बार का बैंक ऑडिट इज डिफरेंट। ये पिछले सालों में ऐसी इंफॉर्मेशन हमें देनी नहीं थी, इस बार हमें ये सब इंफॉर्मेशन देनी, और मैंने तो अभी टिप ऑफ द आइसबर्ग दी है, बाकी तो लोकेश जी बता रहे हैं आप, मैं तो बिल्कुल छोटी छोटी जो इंफॉर्मेशन है वो बताई आप, बड़ी बड़ी इंफॉर्मेशन। अब आपसे वो पूरा पूछ रहा भी एलसीज बताओ पूरे साल में डिवॉल्व कितनी हुई, ये नहीं कह रहा कि एलसीज आउटस्टैंडिंग कितनी है जो डिवॉल्व हुई है, मतलब पूरे साल में कितनी डिवॉल्व हुई, बीजी कितनी इन्वॉक हुई पूरे साल में, वो आपसे क्या अपेक्षा कर रहा कि अगर 10 एलसीज थी 7 डिवॉल्व हो चुकी तो भाई बाकी जो 3 बची हैं उसका प्रोविजन तो मांग लो अंडर AS 29 ऑनरस ऑब्लिगेशन करके। ये सब चीजें, ऑल दीज थिंग्स आर मेकिंग माय लाइफ टफ दिस टाइम। सो दैट्स ऑल राजेश जी, थैंक यू वेरी मच, और मैं अपनी आवाज को भी विश्राम देता हूँ क्योंकि अगले साल तक के लिए बैंक ऑडिट के लिए तो विश्राम हो गया, सच्ची बात ये, अब अगले मार्च से फिर शुरू करेंगे अगर कोई और चेंजेस आएंगे तो। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू ऑल। दो छोटी छोटी क्वेरीज हैं, बताइए। एक रजनीश महाजन जी ने पूछा है कि यदि एज एन अकाउंटेंट हाउ टू डू आई इंश्योर इंटीग्रेशन ऑफ सॉफ्टवेयर सिंस आई एम नॉट ए सिस्टम एक्सपर्ट। बॉस बैंक मैनेजर से तो राइटिंग में ले लो, और कम से कम जो सिस्टम है, एक बात बताओ, आप स्टॉक स्टेटमेंट आपके पास आते हैं, ठीक है, आपके पास डेटर स्टेटमेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट आते हैं, आप कहीं फीड तो करते हैं ना फॉर द पर्पज ऑफ डीपी, आपको पता लगता है फीड कहीं और होते हैं डीपी कहीं और कैलकुलेट होती है, फिर क्या होगा? पहली बात मैनेजर से स्टेटमेंट लो, दूसरा उसके आईएएस की रिपोर्ट लो, उसके जो सिस्टम रन कर रहे हैं उनको एक बार देख लो कि आपस में इंटीग्रेटेड है, जो एंट्री एक जगह पड़ती है वो दूसरी जगह उसका इंपैक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा, इतना तो देख लोगे यार, सिस्टम ऑपरेटर ना भी करोगे तो। आफ्टर ऑल ईआरपी में भी हम लोग एक्सपर्ट कहां थे, अल्टीमेटली ईआरपी रन कर ही रहे हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट, ऐसी बात थोड़ी ना। एक क्वेश्चन सर, वन मोर, ये अपने स्टडी सर्कल से रिलेटेड है सर, ये स्टडी सर्कल के अभी बहुत सारे अकाउंट्स बैंकों ने फ्रीज कर दिए हैं क्योंकि उनके कोई भी केवाईसी नहीं है सर, और इंस्टीट्यूट कोई प्रोवाइड करता नहीं। देखिए इंस्टीट्यूट को आप अकाउंट्स नहीं देते, इसलिए इंस्टीट्यूट तो आपकी केवाईसी करेगा। नहीं, अकाउंट्स तो सर आजकल मैंडेटरी, यदि नहीं होते तो वो पोर्टल ही ब्लॉक कर देते हैं एक अप्रैल के बाद। बॉस एक बात बताओ, आपके अकाउंट्स इंस्टीट्यूट के अकाउंट्स में मर्ज नहीं होते, मैं ये कह रहा हूँ, आपके बैंक बैलेंस इंस्टीट्यूट के बैलेंस में तो मर्ज होता नहीं। बात ठीक है सर, लेकिन मर्ज तो वही करेंगे ना जब हम उनको एक अप्रैल के बाद अपने अकाउंट्स दे देते हैं। देते कहां सर, अब तो पोर्टल ब्लॉक कर देते हैं वो। सीपी स्टडी सर्कल के अकाउंट कब से मर्ज होने शुरू हुए सर? मैं आपसे वही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, यदि अब हम नहीं देते हैं तो वो पोर्टल ब्लॉक कर देते हैं। अकाउंट्स देने की बात और है और अकाउंट्स मर्ज होने की बात और है। जो आपका बैंक बैलेंस है वो सीपी स्टडी का बैंक बैलेंस है, ब्रांच का बैंक बैलेंस इंस्टीट्यूट का बैंक बैलेंस है। यस सर, आप बात नहीं, जैसे फॉरेन चैप्टर्स के बैंक बैलेंसेस हमारे बैंक बैलेंसेस नहीं है। ओके ओके, तो सर अब क्या करें, इसकी केवाईसी कैसे करें सर? हाउ टू डू केवाईसी? नहीं, आपने अकाउंट किस नाम से खोला हुआ? सीपी स्टडी सर्कल, पूसा रोड सीपी स्टडी सर्कल। आपको इंस्टीट्यूट का लेटर आया हुआ है, रिकॉग्निशन का आया हुआ है? यस सर। आपके इलेक्शन के नॉर्म्स हैं, आपने पूरे वो किया हुआ है, इलेक्ट किया हुआ है? यस सर, यस सर। मेरे ख्याल में केवाईसी इसी बेसिस पे होनी चाहिए। नहीं मान रहे सर, वो कहते हैं कि क्या कहते हैं, इट वाज द पैन नंबर एंड एड्रेस प्रूफ। पैन नंबर एंड एड्रेस प्रूफ, पैन नंबर तो मिलेगा नहीं, पैन नंबर मिलता नहीं है। यस, ये सॉल्यूशन तो आपको फिर इंस्टीट्यूट ही देगी, और इंस्टीट्यूट अपना पैन नंबर तो नहीं देगी आपको, कुछ भी हो जाए तो। सर वो तो ब्लॉक कर रहे हैं ना, अकाउंट्स को फ्रीज कर रहे हैं फिर वो। बॉस वो मैं आपको बता दिया, अभी तो ये जो लिंक होने की बात थी ये 30 जून हो गई ना अब तो। जी जी सर, 30 जून हो गई, तो जो आपने करना हो कर लीजिएगा। ये तो मैं गारंटी कर सकता हूँ कि आपकी केवाईसी इंस्टीट्यूट के पैन से नहीं हो सकती।
सर मैंने कई लोगों से पता किया जो अपने स्टडी सर्कल चला रहे हैं, अब वो अपने किसी कन्वीनर या डिप्टी कन्वीनर के नाम से चला रहे हैं, दैट इज अगेन ए प्रॉब्लम। मैं आपकी समस्या प्रेसिडेंट साहब तक पहुंचा दूंगा, वाइस प्रेसिडेंट साहब तक पहुंचा दूंगा, मेरे पास इसका कोई सोल्यूशन नहीं। मेरे पास सोल्यूशन ये है, अल्टीमेटली इट विल बी रन लाइक एन एसोसिएशन ऑफ पर्संस, उसको एक रिकॉग्निशन दे देगी, आप एसोसिएशन ऑफ पर्संस बना के उसको एक नाम ले लीजिए, उसका पैन नंबर ले लीजिए, पर सबको रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी अपनी, ये पक्की बात है। हाँ सर, वी आर रेडी, सर वी आर रेडी टू फाइल, रिटर्न सबको फाइल करनी पड़ेगी, रिटर्न सबको फाइल अगेन सर। थैंक यू सर वेरी मच। आई बिफोर ओवर टू अश्विनी जी के आपने दर्शन करवा दिए, आई रिक्वेस्ट अश्विनी कटपालिया जी टू स्पीक। नमस्कार सर, फ्यू वर्ड्स सर, ओवर टू कटपालिया जी। नमस्कार सर। नमस्कार जी। सर ऐसा है कि देखो ये जो क्या नाम है, मतलब आप जाना चाह रहे हो क्या अभी? हाँ मैं निकल रहा हूँ। ओके सर, मेरे को रिक्वेस्ट करा गया वोट ऑफ थैंक्स देने के लिए, तो बेसिकली मतलब मैं अगर थैंक्स आपको करने लगा तो मेरे ख्याल ये 3 घंटे और निकल जाएंगे। मेरे मालिक आप छोड़ दो छोड़ दो, काफी सैल्यूट कर दे सर को, सैल्यूट कर दो सर। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू ऑल सर। एक ही बात दूंगा, मतलब इज लेट मी से फ्यू वर्ड्स। अभी राजेश जी और संजीव जी शेयर कर रहे थे, तो मैं तो सर से बहुत कुछ सीखा है राइट फ्रॉम 85, और ही इज साइक्लोपीडिया ऑफ आवर प्रोफेशन। यू रेज एनी प्रॉब्लम ऑफ एनी टाइप, वेदर इट इज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वेदर इट इज बैंकिंग, वेदर इट इज बैलेंस शीट्स, वेदर इट इज ड्राफ्टिंग ऑफ बैलेंस शीट, एनीथिंग ऑफ दैट, you will get the answer. Or, matlab, he is helpful anytime. You ring him up, whether it is night, if he is not able to take the call, he will ring back. So, matlab, I salute to him. And I, matlab, jo hai, wo kehte hai guru, ke guru ko thanks nahi kara jata. To mere ko wo thanks karne ke liye kaha gaya hai, but he is my elder brother, he is my mentor. So I thank you very much for imparting, sharing your knowledge and your expertise and wonderful deliberation on the topic. Thank you very much, sir. Thanks a lot. Thank you Rajesh ji. Thanks everybody whosoever has been there. I must say that in a study circle, 182 people here. पहले 200 के करीब थे, बहुत बढ़िया attendance है. Great, great going. Please keep going. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you very much. Thanks a lot, sir. Over to Lokesh Gupta ji, sir. Over to Lokesh Gupta ji. Sir, unmute कर लो सर गुप्ता जी. चलिए सर, तो टाइम ज्यादा नहीं है, तो आई ट्राई कि शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम के अंदर हम कवर अप कर लें जो हमारे इश्यूज हैं सर. सर पीपीटी विजिबल हो गई? नहीं सर अभी नहीं हुई, पहले उसको रन करना पड़ेगा सर, तभी शेयरिंग होगी. नहीं हो जाएगी सर, आप आ गई? ना, इट्स ओके. ओके ठीक है. अब इसके अंदर एक उन्होंने रेड फ्लैग अकाउंट का कंसेप्ट इस बार दिखाया है उन्होंने, ये नया कंसेप्ट आया रेड फ्लैग अकाउंट का. कंसेप्ट तो पुराना है सर, LFER में नया पॉइंट आया है. रेड फ्लैग अकाउंट को अगर आपको समझना है तो यू विल हैव टू रेफर टू द मास्टर सर्कुलर ऑफ फ्रॉड्स डेटेड जुलाई 1 2016, व्हिच वाज अपडेटेड ऑन जुलाई 3 2017. रेड फ्लैग अकाउंट का कंसेप्ट इज वेयर एक्सपोजर इज ऑफ 50 करोड़ एंड अबव एट द लेवल ऑफ अ बैंक. इसके लिए सर बेसिकली आरबीआई ने क्या सर्कुलर निकाला है, उन्होंने कहा है कि उन्होंने कंसेप्ट दिया अर्ली वार्निंग सिग्नल्स का, और वो अर्ली वार्निंग सिग्नल्स के उन्होंने केसेस को भी मतलब क्या क्या अर्ली वार्निंग सिग्नल्स होंगे वो भी उन्होंने मेंशन करे हैं. Banks can add to the list, can also modify the list. और basically concept क्या है कि किसी भी account के अंदर अगर early warning signals नजर आते हैं तो उस case में bank को क्या करना होता है कि जो branch को है उसको अपनी fraud monitoring group को ये report करना होता है कि इस account के अंदर में early warning signals नजर आ रहे हैं.
जी, फ्रॉड मॉनिटरिंग ग्रुप वुड वेरीफाई कि अर्ली मॉर्निंग सिग्नल्स हैं कि नहीं है। अगर द अर्ली मॉर्निंग सिग्नल्स आर अपीयरिंग इन अकाउंट, तो वो क्या करते हैं, क्रिलिक करके एक प्लेटफॉर्म है जो इंटरबैंक प्लेटफॉर्म है जो आरबीआई ने डिजाइन किया है, इसके अंदर रिपोर्टिंग होती है फॉर ऑल बोरोअर्स जहां पे 5 करोड़ या उससे ऊपर का एक्सपोजर होता है बैंक का, तो उसकी रिपोर्टिंग करना मैंडेटरी है क्रिलिक में। तो उस अकाउंट की वो रिपोर्टिंग कर देगा, उस अकाउंट को एज अ रेड फ्लैग अकाउंट शो कर देगा क्रिलिक के अंदर। तो अदर बैंक्स इन द सिस्टम व्हिच आर पार्ट ऑफ क्रिलिक वुड बी एबल टू सी दैट द अकाउंट हैज बीन मार्क्ड एज रेड फ्लैग एंड दे वुड बी केयरफुल व्हाइल डीलिंग विद द अकाउंट। नाउ द प्रोसेस को कंप्लीट कैसे होगा कि विद इन 6 मंथ्स मैक्सिमम टाइमलाइंस जो उन्होंने दी है, द बैंक हैज टू वेरीफाई, जनरली दे गो फॉर अ फॉरेंसिक एनालिसिस, फॉरेंसिक ऑडिट करवाते हैं बोरोअर का, और उससे वो जज करने की कोशिश करते हैं कि वेदर दिस अकाउंट इज अ फ्रॉड अकाउंट और इट इज नॉट अ फ्रॉड अकाउंट, सो दैट दे विल रिमूव इट फ्रॉम द रेड फ्लैग स्टेटस। अगर फ्रॉड अकाउंट है तो उसको एज अ फ्रॉड रिपोर्ट करते हैं। तो दिस इज द प्रोसेस ऑफ रेड फ्लैग अकाउंट एंड अर्ली वार्निंग सिग्नल्स। उसके बाद इन्होंने स्पेसिफिकली आपसे मांग लिया कमेंट ऑन टॉप 5 स्टैंडर्ड लार्ज एडवांसेस, तो वो आपको स्पेसिफिकली रिपोर्ट करना है। एसेट क्लासिफिकेशन में एक मेजर चेंज उन्होंने क्या किया है सर, कि उन्होंने अभी तक हम बात करते थे स्टैंडर्ड और एनपीए अकाउंट्स के बारे में, अब उन्होंने स्टैंडर्ड के अंदर भी आपसे क्लासिफिकेशन मांग ली इन टर्म्स ऑफ SMA 0, SMA 1 एंड SMA 2। ठीक है, तो स्टैंडर्ड की 2 कैटेगरीज है, स्टैंडर्ड जो स्टैंडर्ड है और दूसरा है जो स्टैंडर्ड SMA है। तो अब उन्होंने इसके अंदर भी आपसे मांग लिया कि भाई जो ये क्लासिफिकेशन हो रहा है स्टैंडर्ड का, इसमें ये प्रॉपर क्लासिफिकेशन हो रहा है इन टर्म्स ऑफ SMA 0, 1 एंड 2, तो वो आपको और एडिशनली इस बार वेरीफाई करना पड़ेगा। एक इन्होंने कंसेप्ट की बात की है एज द ब्रांच आइडेंटिफाइड, फर्स्ट पॉइंट अगर आप देखेंगे एंड क्लासिफाइड अकाउंट्स इनटू स्टैंडर्ड, सब स्टैंडर्ड, डाउटफुल, लॉस एसेट थ्रू द कंप्यूटर सिस्टम विदाउट मैनुअल इंटरवेंशन। तो इसके लिए एक सर्कुलर आया सर September 14, 2020 का RBI का। इस सर्कुलर के अंदर उन्होंने बात की ऑटोमेशन ऑफ IREC प्रोसेसेस इन बैंक, और उन्होंने ये कहा है कि सर जी जो आपका डाउनग्रेडेशन है या अपग्रेडेशन है अकाउंट्स के, जो इनकम रिकॉग्निशन है, डी रिकॉग्निशन है, वो सब सिस्टम के थ्रू होनी चाहिए विदाउट एनी मैनुअल इंटरवेंशन। इन एनी केस अगर मैनुअल इंटरवेंशन की जरूरत है तो उस केस के अंदर उन्होंने प्रोसेस कैसे डिफाइन किया है कि उन्होंने कहा है कि जी अगर किसी केस में मैनुअल इंटरवेंशन की जरूरत है तो उसका रीजन बना के प्रेफरेबली एक सेंट्रलाइज सेल को दिया जाएगा। सेंट्रलाइज सेल में भी मेकर चेकर का उन्होंने कंसेप्ट रखा है, दे वुड वेरीफाई द रीजन, इफ दे आर सेटिस्फाइड दे वुड डू अ मैनुअल इंटरवेंशन। दैट मैनुअल इंटरवेंशन हैज टू बी फॉर अ टेंपरेरी पीरियड, इट कैन नॉट बी फॉरएवर। वन, सेकेंडली देर वुड बी ऑडिट ट्रेल व्हिच वुड बी जनरेटेड फॉर दैट मैनुअल इंटरवेंशन, एंड दैट ऑडिट ट्रेल वुड बी अंडर ऑडिट बाय दीस कॉन्करेंट स्लैश स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स। तो इस बार जब आप ऑडिट करने जाएंगे तो इस सर्कुलर को रेफर करते हुए उनको कहिए कि जी आप हमारे को अपना ऑडिट ट्रेल प्रोवाइड करिए जहां पे आपने मैनुअल इंटरवेंशन किया इन द क्लासिफिकेशन ऑफ एडवांसेस। दो दी टाइमलाइंस गिवन फॉर कंप्लाइंग विद दिस सर्कुलर इज 30th June 2021, तो वो दैट इज 6 एटलीस्ट 3 मंथ्स अवे, बट अल्टीमेटली द सिस्टम माइट हैव बीन ऑपरेशनल इन द बैंक, सो यू शुड आस्क फॉर दैट ऑडिट ट्रेल फॉर मैनुअल इंटरवेंशन सर। उसके बाद उन्होंने एक स्पेसिफिक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया, लिस्ट दी अकाउंट विद आउटस्टैंडिंग नेक्सस ऑफ 10 करोड़ व्हिच हैव आइदर बीन डाउनग्रेडेड और अपग्रेडेड विद रिगार्ड टू एसेट क्लासिफिकेशन। तो ये स्पेसिफिक कमेंट आपको देना है फॉर एसेट्स वेयर एक्सपोजर इज मोर देन 10 करोड़, तो वो आप चेक कर लीजिए। अकाउंट रीस्ट्रक्चर्ड रीफेस, इसके लिए उन्होंने स्पेसिफिक पॉइंट को इंक्लूड कर दिया। इसके लिए कम से कम 8 सर्कुलर है जो हम आपको रेफर कर रहे हैं सर, स्टार्टिंग ऑफ विद जी सर्कुलर इन June 7, 2019। फिर एग्रीकल्चर के केस में आता है फॉर नेचुरल कैलेमिटीज, प्रोजेक्ट लोन के केस में आता है 2015 का मास्टर सर्कुलर, एमएसएमई रीस्ट्रक्चरिंग के लिए सर्कुलर आया इस बारी 6 अगस्त 2020 को, एक कोविड रिलेटेड रीस्ट्रक्चरिंग से रिलेटेड सर्कुलर आया सर, और अदर केसेस ऑफ रीस्ट्रक्चरिंग अगेन 6 अगस्त 2020 को एक सर्कुलर आया जिसको चोपड़ा जी ने भी रेफर किया कि इन्वोकेशन ऑफ रेजोल्यूशन प्लान एंड देन द इंप्लीमेंटेशन ऑफ रेजोल्यूशन प्लान की जो बात करता है। तो ये सारे सर्कुलर्स आपको पढ़ने पड़ेंगे और उसका इंपैक्ट यहाँ पे देखना पड़ेगा सर। एक अपग्रेडेशन की बात करता है नॉन परफॉर्मिंग एडवांसेस, तो सर एक हमेशा से एक मैं ऑडिट मेथोडोलॉजी है जो मैं लोगों को प्रिस्क्राइब करता हूँ कि आपको पढ़ना है कि पिछले साल की एनपीए की लिस्ट उठाइए, इस बार की एनपीए की लिस्ट उठाइए, दोनों को कंपेरिजन कीजिए। जो अकाउंट पिछले साल भी एनपीए थे, इस बार भी एनपीए, उसमें चेक करिए कि डेट ऑफ एनपीए वो चेंज तो नहीं हो गई है। कई बार हमने देखा है सर पिछले साल ऑडिट जो एनपीए की डेट थी वो 31 दिसंबर 2019 थी और इस बार वो चेंज होकर 31 दिसंबर 2020 हो गई। तो जो अकाउंट पिछले साल सब स्टैंडर्ड था, इस बार भी सब स्टैंडर्ड में चल रहा है,
तो वो चेक कर लीजिए, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए ना नॉर्मल सिनेरियो। कुछ अकाउंट्स ऐसे होंगे जो पिछले साल एनपीए की लिस्ट में नहीं थे, इस बार एनपीए की लिस्ट में आ रहे हैं, तो वो है फ्रेश एडवांस फ्रेश एनपीए, उसमें इनकम डी रिकॉग्निशन जरूर ध्यान से चेक कर लीजिए, क्योंकि उसके अंदर जनरली प्रॉब्लम होती है। तीसरा है जो अकाउंट पिछले साल एनपीए की लिस्ट में, इस बार एनपीए की लिस्ट में नहीं आ रहे, तो वो अकाउंट या तो उनके अंदर रीपेमेंट आ गई, अकाउंट क्लोज डाउन हो गया, या अकाउंट के अंदर कोई रीस्ट्रक्चरिंग हो गई है, अकाउंट के अंदर कोई रीफेसमेंट हो गया है, तो वो रीस्ट्रक्चरिंग गाइडलाइन से हिट करेगा, या कोई इसमें राइट ऑफ हो गया है, या कोई सेटलमेंट हो गया है, तो उसके लिए एक स्पेसिफिक पॉइंट है एलएफएआर में, तो उसका केसेस आपको यहाँ से मिल जाएंगे। और फोर्थ है जिनको अपग्रेड कर दिया जाए, तो उसके लिए उन्होंने स्पेसिफिकली पूछ लिया अपग्रेडेशन इन अकाउंट, तो अपग्रेडेशन इन अकाउंट जब भी हो सकता है व्हेन द कंप्लीट ओवरड्यूज हैव बीन रिकवर्ड। ऐसा नहीं होता कि सपोज करो कि सिर्फ एक ही इंस्टॉलमेंट ओवरड्यू रह गई, तो कह दी 90 डेज नॉर्म्स मीट नहीं हो रहे, तो अकाउंट को अपग्रेड कर दिया जाए, दैट इज समथिंग व्हिच इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। उसके बाद उन्होंने स्पेसिफिकली पॉइंट डाला है कि आईबीसी के अंदर कि कोई केसेस है जो आईबीसी इनके अंदर इनिशिएट करना था बट बैंक ने इनिशिएट नहीं किया। हम सबको पता है आईबीसी सस्पेंशन मोड में पड़ा हुआ है इस टाइम, तो ऐसे केसेस मिल सकते हैं आपको बैंक में जहाँ पे आईबीसी इनिशिएट करने की जरूरत थी पर वो सस्पेंडेड मोड में, इसलिए इनिशिएट नहीं किया गया, तो वो केसेस को हमें यहाँ पे रेफर करना पड़ेगा। प्लस उन्होंने पूछा ऐसे केसेस जहाँ पे आईबीसी हैज बीन इनिशिएटेड आइदर बाय द बैंक और बाय सम अदर क्रेडिटर ऑफ दैट बोरोवर, तो वो केसेस आपको लेने पड़ेंगे और उसमें अगर कोई एडिशनल प्रोविजन बनाने की जरूरत है तो वो भी आपको स्पेसिफिकली मेंशन करना पड़ेगा। फिर उसके बाद उन्होंने बात की क्लेम्स इन रिलेशन टू जो क्रेडिट गारंटीज होती हैं, वो चाहे ईसीजीसी की हो, इसके अंदर सीजीटीएमएससी भी इम्पोर्टेंट होगा। एक नई स्कीम आई है जिसको हम कहते हैं ईसीएनजीएस, जो इस बार आपको काफी सारे लोन्स मिलने वाले हैं जब आप ऑडिट करने जाएंगे, जो 20% ऑफ दी आउटस्टैंडिंग एक्सपोजर एज ऑन 29 फैब के बेसिस पे वर्किंग कैपिटल टर्म लोन फैसिलिटीज ग्रांट की गई है, और जो 100% गारंटी जिसकी दी गई है एक एक नॉन प्रॉफिट कंपनी है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाई है एनसीजीटीसी, उसके थ्रू, तो वो बेसिकली काफी सारे लोन्स आपको मिलेंगे, तो उसकी गाइडलाइंस भी आपको देखनी है और उसको वेरीफाई करना है। उसके बाद इन्होंने एक स्पेसिफिक पॉइंट डाल दिया सर एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्रीज, तो आपको लिस्ट मांगनी पड़ेगी बैंक से कि कितने केसेस हैं जहाँ पे आपने सूट फाइल किए हैं, उसमें कितने केसेस में आपको डिक्री हो चुकी है आपके फेवर में, और उनका एग्जीक्यूशन का क्या स्टेटस है, उसका एज वाइज एनालिसिस आपको यहाँ पे देना है सर, तो वो आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। देन नाइन्थ इलेवेंथ पॉइंट अगर आप देखेंगे सेंट्रलाइज प्रोसेसिंग सेंटर, तो बहुत से केसेस हम जब बैंक में ऑडिट करने जाते हैं वहाँ पे डॉक्यूमेंट हमें नहीं मिलते, बैंक मैनेजर से पूछे तो कहते हैं सर हमारे एक सेंट्रलाइज प्रोसेसिंग सेंटर है, डॉक्यूमेंट वहाँ पे रखे जाते हैं, तो उन्होंने आपको स्पेसिफिकली कह दिया कि सर यू विल हैव टू टेक अप द एप्रोप्रिएट सैंपल एंड वेरीफाई द केसेस विद इन दैट सैंपल एंड देन रिपोर्ट। आप ये नहीं कह सकते सर सेंट्रलाइज प्रोसेसिंग सेंटर में है तो मुझे कुछ भी वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने मांगा और उन्होंने अपॉर्चुनिटी नहीं दी आपको वेरीफिकेशन करने की, तो आप यहाँ पे मेंशन करिए कि दैट यू हैव डिमांडेड द अपॉर्चुनिटी वॉज नॉट गिवन हेंस यू आर अनेबल टू कमिट। उसके बाद ये चोपड़ा जी ने भी बात की बड़ी स्पेसिफिकली कि LC's revolved guarantee वो पिछले साल तक ये बात करता था at the end of the year, अब इन्होंने कर दिया during the year, तो सारे केसेस चाहे वो ऑलरेडी एडजस्ट हो चुके हैं बैंक उसके अकाउंट से कस्टमर के, वो सारे केसेस आपको लेके यहाँ पे मेंशन करने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट को उन्होंने पूछा LC's revolved guarantees invoked but not adjusted with the account of the borrower, तो वो उसको आपको स्पेसिफिकली देखना पड़ेगा और इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट उसके IRAC norms क्लासिफिकेशन में भी पड़ता है, क्योंकि हो सकता है उन्होंने एक सेपरेट अकाउंट खोल दिया एलसी डिवॉल्वमेंट का या बीजी इन्वोकेशन का, बट फॉर द पर्पस ऑफ वेरिफिकेशन ऑफ एनपीए नॉर्म्स यू विल हैव टू कंसीडर एज इफ द अकाउंट हैज बीन डेबिटेड, द बैलेंस हैज बीन डेबिटेड टू द ऑपरेटिव अकाउंट ऑफ द कस्टमर। थर्ड पॉइंट विच इज वेरी क्रिटिकल, इन्होंने एक नया पॉइंट ऐड किया लिस्ट ऑफ इंस्टेंसेज वेयर इंटरचेंजेबिलिटी बिटवीन फंड बेस्ड एंड नॉन फंड बेस्ड फैसिलिटीज वर अलाउड सब्सिक्वेंट टू डिवॉल्वमेंट ऑफ एलसी और इन्वोकेशन ऑफ एलसी, जिसमें अमाउंट टू अ रीस्ट्रक्चरिंग एक्सरसाइज, ये आपको चेक करना पड़ेगा बड़े ध्यान से सर, ओके। फिर सस्पेंस एंट्रीज के अंदर सिमिलर पॉइंट्स है, एज वाइज एनालिसिस करने को कह रहा है, अनयूजुअल आइटम्स की बात कर रहा है सर, इसका इंपैक्ट नॉट ओनली हेयर बट इसका इंपैक्ट एमओसी में भी जा सकता है। बहुत बार हमें केसेस मिले हैं जहाँ पे सस्पेंस के अंदर एंट्रीज जो खड़ी थी दे शुड नॉट हैव बीन रिमेन आउटस्टैंडिंग एज अ एसेट, तो हमने उनकी एमओसी प्रोवाइड किया और उनका डायरेक्ट इंपैक्ट एमओसी में भी आता है सर।
नेक्स्ट पॉइंट आते हैं सर, एफसीनआर बी डिपॉजिट की वो बात कर रहा है। एफसीनआर इज बेसिकली फॉरेन करेंसी नॉन रेसिडेंट डिपॉजिट स्कीम होती है। ये सिर्फ फिक्स डिपॉजिट की फॉर्म में होता है, फॉरेन करेंसी में डिनोमिनेटेड होते हैं। मिनिमम टेन्योर 1 ईयर का, मैक्सिमम टेन्योर 5 ईयर का। कैन बी ओनली ओपन बाय अ पर्सन हु इज अ नॉन रेसिडेंट फॉलिंग विद इन द डेफिनेशन ऑफ एनआरआई और पीआईयू। बेसिक फंडा इसमें क्या होता है सर कि एनी डिपॉजिट विच इज ओपन द पर्सन शुड बी एनआरआई और पीआईयू। इफ अ पर्सन कन्वर्ट्स during the course of tenure of the FD into a resident, the FD can continue till maturity, but it has to be compulsorily closed on maturity. ठीक है, क्योंकि these accounts can be opened only by NRIs or PIUs. तो इसलिए इनके अंदर generally banks do not keep a concept of automatic renewal. जो और FDs के अंदर हम automatic renewal का concept है वो इसमें apply नहीं करते। तो उन्होंने उनसे आपसे पूछा है specifically कि अगर ऑटोमेटिक रिन्यूअल बैंक कर रहा है तो कैसे वो एविडेंस कलेक्ट कर रहा है टू इंश्योर दैट द कस्टमर कंटिन्यूज टू बी अ नॉन रेसिडेंट। उसके बाद एक इन्होंने मिनिमम बैलेंस चार्जेस की बात की है इंडिविजुअल सेविंग्स अकाउंट। इसके लिए 2 सर्कुलर है सर, ये मैंने यहाँ पे मेंशन करे हुए हैं, प्लीज गो थ्रू दी सर्कुलर। बेसिकली सर्कुलर क्या कहता है कि सर पहले तो आपको इन्फॉर्म करना है कस्टमर को क्लियरली कि ये हमारे मिनिमम बैलेंस है, अगर कोई चेंजेस हो रहे हैं तो उसको भी एडिक्युरेटली इन्फॉर्म करना है कस्टमर को। अगर किसी कस्टमर ने मिनिमम बैलेंस मेंटेन नहीं किया तो आपको उसको नोटिस देना है, एंड दैट नोटिस हैज टू बी गिवन आइदर इन फॉर्म ऑफ अ लेटर, एसएमएस और ईमेल, और उसको कहना है कि जी विद इन अ स्पेसिफाइड टाइमलाइन, दैट स्पेसिफाइड टाइमलाइंस कैन नॉट बी लेस देन 30 डेज आप मेंटेन करिए अपना मिनिमम बैलेंस। इफ ही मेंटेन्स स्टार्ट्स टू मेंटेन द बैलेंस नो चार्जेस कैन बी लेविड, इफ ही डज नॉट मेंटेन द बैलेंस आफ्टर दैट स्पेसिफाइड टाइमलाइंस देन द चार्जेस कैन बी लेविड टू द अकाउंट। And the charges which would be levied would be in proportionate to the extent of non-maintenance. So suppose कीजिए अगर minimum balance 5000 का है, कोई 4500 रुपए maintain कर रहा है, कोई 1000 रुपए ही maintain कर रहा है, तो जो 4500 वाले को minimum balance charges लगेंगे वो कम लगेंगे और जो 1000 maintain कर रहा है उसको ज्यादा लगेंगे। ठीक है, और इसके अलावा उन्होंने कहा no charges can be debited to inoperative account or BSBD account, जो basic saving bank deposit accounts है, और नेगेटिव बैलेंस आप नहीं कर सकते किसी अकाउंट में ड्यू टू लेवी और मिनिमम बैलेंस चार्जेस। जीरो तक तो ले जा सकते हो, नेगेटिव नहीं कर सकते, तो ये आपको चेक करना है सर। इसके अलावा जो नए पॉइंट्स हैं, गोल्ड और बुलियन उन्होंने ऐड किया है इस बारी। गोल्ड बुलियन के अंदर आपको याद रखना है सर, आरबीआई का एक सर्कुलर है वो अलाउ नहीं करता बैंक को गोल्ड सेल करना। तो पहले आप देखते थे बैंक गोल्ड कॉइन सेल करते थे, आज की डेट में कोई बैंक आपको गोल्ड सेल के लिए नहीं बोलता क्योंकि वो प्रोहिबिटेड है, पर उसका स्टॉक हो सकता है उनके पास कोई पुराना स्टॉक रखा हो विच दे आर मेंटेनिंग, तो वो उसको आपको वेरीफाई करना है। इसके अलावा नॉन इंटीग्रेशन की बात चोपड़ा जी ने कर दी है, मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। आईएएस ऑडिट की बात उन्होंने की, आई विल नॉट टॉक अबाउट इट, बट एक पॉइंट मैं जरूर कहूंगा सर, इस बार ऐसा हो सकता है कि आप ऐसी ब्रांचेस का ऑडिट कर रहे हो जहां पे डाटा माइग्रेशन हुआ हो, कोई और ब्रांच मर्ज हुई हो उसके अंदर। प्लीज चेक द प्रोसेस इफ एनी ऑडिट हैज बीन डन फॉर दैट डाटा माइग्रेशन, क्योंकि अगर वो डाटा माइग्रेशन प्रॉपरली नहीं हुआ ना सर, तो आपका डायरेक्ट इंपैक्ट आपके ऑडिट में आने वाला है सर। एंड इफ नो ऑडिट हैज बीन डन फॉर वेरिफिकेशन ऑफ दैट डाटा माइग्रेशन, करेक्टनेस ऑफ द डाटा माइग्रेशन, इट शुड यू शुड टेक इट थ्रू योर मेन स्टेट्यूटरी ऑडिट रिपोर्ट, यू शुड मेंशन कि आप उस पर कमेंट करने की पोजिशन में नहीं है सर। ठीक है, बड़ा क्रिटिकल है सर। एक्सेप्शन रिपोर्ट की बात उन्होंने की, उसकी प्रॉपर वेरिफिकेशन की बात उन्होंने की, सो विल स्किप दैट। फिर नेक्स्ट पॉइंट्स है सर फ्रॉड के, तो फ्रॉड की रिपोर्टिंग इन्होंने आपसे पूछ ली है। फ्रॉड की रिपोर्टिंग जो होती है सर, FMR 1 एक फॉर्म है उसके थ्रू रिपोर्टिंग होती है, चाहे वो 100 रुपए का फ्रॉड हो, चाहे 1 करोड़ का हो, चाहे 100 करोड़ का हो, सबकी रिपोर्टिंग फ्रॉड की FMR 1 के थ्रू होती है। ऑनलाइन रिपोर्टिंग है विद इन 3 वीक्स ऑफ डिटेक्शन ऑफ द फ्रॉड, और अगर कोई 5 करोड़ या उससे ऊपर का फ्रॉड होता है तो विद इन 1 वीक ऑफ द डिटेक्शन ऑफ द फ्रॉड एक फ्लैश रिपोर्ट के थ्रू रिपोर्टिंग होती है, और 3 वीक्स में फिर FMR 1 के थ्रू भी रिपोर्टिंग होती है। तो आपको प्रोसेस पता होना चाहिए सर, और आपको वेरीफाई करना है। अगर कोई सस्पेक्टेड या लाइकली फ्रॉड केसेस हैं तो इसकी रिपोर्टिंग हायर अथॉरिटीज को होती है, आरबीआई को नहीं होती। तो आपको वो केसेस को देखना है, अगर कोई रिपोर्टिंग हुई है क्या प्रोसेस है रिपोर्टिंग का, और जो जो केसेस अगर कोई केस रिपोर्ट हुआ है तो उसको आपको वेरीफाई करना है फॉर द पर्पस ऑफ योर ऑडिट। उसके बाद उन्होंने बात की है पोटेंशियल रिस्क एरियाज की। बेसिकली आपसे एक फॉरेंसिक एनालिसिस करवाना चाहते हैं ऑफ द फ्रॉड्स टू वेरीफाई कि क्या मॉडस ऑपरेंडी थी, क्या रिस्क एरियाज है जिसके थ्रू ये फ्रॉड हुए हैं, तो उसके बारे में वो बात कर रहे हैं। देन अर्ली वार्निंग फ्रेमवर्क, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया जब हमने रेड फ्लैग अकाउंट की बात की। KYC AML की उन्होंने बहुत स्पेसिफिकली बात की आपसे
इसके अंदर एक जो चीज मुझे लगता है उन्होंने मिस कर दी चोपड़ा जी ने, मैं एडिशनली उसमें बताना चाहूंगा कि एक आरबीआई का सर्कुलर है सर अगस्त 6, 2020 का, इट इज इन रिलेशन टू ओपनिंग ऑफ करंट अकाउंट डिसिप्लिन। इसके अंदर सर्कुलर में उन्होंने ये कहा है कि सर जो बैंक्स मेंटेन नहीं करते, कोई लिमिट नहीं है उनके पास, लिमिट कहीं और है कस्टमर की, वो उसके करंट अकाउंट नहीं खोल पाएंगे। और इवन विद इन द कंसोर्शियम अगर किसी बैंक की अगर 10% से कम होल्ड कर रहा है वो टोटल लिमिट का, तो वो भी करंट अकाउंट ओपन नहीं कर सकता, सिर्फ कलेक्शन अकाउंट ओपन कर सकता है कस्टमर का। तो ये सर्कुलर को जरूर पढ़िएगा सर, इसकी इसको इन्होंने डेफर किया था अगस्त से दिसंबर तक, बट दिसंबर के बाद, दिसंबर 2020 के बाद दिस हैज बिकम एप्लीकेबल। तो अगले 3 महीने में इसकी कंप्लाइंस के अंदर आपको मेजर इश्यूज नजर आने वाले हैं इस बार ऑडिट के अंदर, जो आपकी ऑडिट रिपोर्ट के अंदर आनी चाहिए। उसके बाद सर मिसलेनियस के अंदर उन्होंने कुछ रिपोर्ट्स की बात की है, पहले वो कहते थे कि क्या क्या ऑडिट हुए हैं और उसको आपने कंसीडर कर लिया है फॉर द पर्पस ऑफ योर ऑडिट, अब उन्होंने ऑडिट रिपोर्ट स्पेसिफिकली मेंशन कर दी है, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला। एक मैनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम की अगर मैं बात करूं, वेदर ऑल ब्रांच हैज प्रॉपर सिस्टम एंड प्रोसीजर टू इंश्योर डाटा इंटीग्रेटेड रिलेटेड टू ऑल डाटा इनपुट्स व्हिच आर टू बी यूज्ड फॉर एमआईएस एट कॉर्पोरेट ऑफिस लेवल। आई थिंक दिस इज वन ऑफ द पॉइंट्स जो रियली आप आईएएस ऑडिट की बात कर रहे हैं, डाटा इंटीग्रिटी की बात कर रहे हैं, शुड नॉट हैव बीन देयर इन केस ऑफ अ नॉर्मल स्टेट्यूटरी ब्रांच ऑडिट, बट दे हैव इंक्लूडेड इट। तो आई थिंक इसके अंदर ये एक ऐसा एरिया जिसके अंदर हमारे को एक्चुअली चेक करना पड़ेगा, पहले तो ब्रांच से कंफर्मेशन लेनी पड़ेगी कि ऐसा कौन सा डाटा है अदर देन सीबीएस डाटा, जो सीबीएस डाटा तो ऑलरेडी सेंट्रल ऑफिस के पास है, कि अदर देन सीबीएस डाटा ऐसा कौन सा डाटा आप सप्लाई करते हैं जो एमआईएस के लिए यूज होता है एट द कॉर्पोरेट ऑफिस, एंड बेस्ड अपॉन दैट कंफर्मेशन ओनली यू विल बी एबल टू रिपोर्ट ऑन दिस सीबीएस। तो दिस इज द एरिया। ऑफ कोर्स इसके अंदर एक क्वेश्चन ईयर है, इन केस यू आर हैंडलिंग ब्रांचेस, फॉरेक्स ब्रांचेस कैटेगरी बी या कैटेगरी ए ब्रांचेस आप हैंडल कर रहे हैं, उसके अलावा क्लियरिंग हाउस का अगर कोई आप ब्रांच हैंडल कर रहे हैं जो क्लियरिंग एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, और अगर कोई आप एसेट रिकवरी ब्रांचेस कर रहे हैं तो उसके लिए इन्होंने अलग से एनेक्सर्स दे रखे हैं, विच वुड बी ओनली एप्लीकेबल इन केस यू आर हैंडलिंग सच अ ब्रांच। तो ये बेसिकली सर इस जो मेरा क्वेश्चन ईयर था इन रिलेशन टू बेसिकली एलएफएआर, ये मैंने आपको सारा दिखा दिया। इफ देयर एनी क्वेश्चंस वी कवर सर, क्योंकि ऑलरेडी हम आधा घंटा आगे जंप कर चुके हैं, तो कोई क्वेश्चन है तो वी कैन डिस्कस। मेरे को लगता है कि आप लोगों का इतना यूजफुल डेलिब्रेशन है, डिटेल डेलिब्रेशन है कि कोई क्वेश्चन नहीं है सर। क्या बात है सर, इतना अच्छा और इतनी सिंपल लैंग्वेज में है चोपड़ा साहब का और आपका है कि एक क्वेश्चन आया है अभी, What if CBS data input has MIS error? तो सर आपको चेक करना पड़ेगा कि उसके ऊपर ब्रांच ने क्या किया, मतलब how the branch has acted over it and whether they have corrected it those issues which have been pointed out in the MIS errors and then the correct data was inputted into the system or not। जो ये मैंने आपको basically बताया था कि जब मैंने इंटरेस्ट रेट की बात की तो मैंने कहा था दो तरह के इनपुट्स होते हैं, one is what is there in terms of transaction data and another is what is there in terms of master data। तो master data की हमने clearly बात की थी, पर transaction data की आप बात कर रहे हैं, उसमें कोई अगर error और उसकी report generate हो रही है तो उसको correct करके branch को update करना है। एक question और है, राकेश भार्गव जी पूछ रहे हैं, can we use high value transaction reported by CPC in case of audit of borrowings in branch? Like cash transaction report and SFT turnover etc। पर आपको मिलेगा कैसे सर, borrower का CPC डाटा कैसे मिलेगा सर यहाँ पे, that is the question। क्या borrower को आप कहेंगे कि सर अपना आप डाटा दीजिए high value transactions, क्योंकि बैंक के पास तो नहीं है वो डाटा। तो आई थिंक दैट इज समथिंग विच इज नॉट रिक्वायर्ड, रेदर इट इज द अदर वे अराउंड, CPC को डाटा बैंक से मिल रहा है और आप कह रहे हो कि मैं सीपीसी से डाटा का डाटा लेके बैंक में ऑडिट करूँ, जो डाटा का सोर्स है आप उससे डाटा लो ना सर, rather than going the other way around। मुझे कान सीधा पकड़ना है, मैं कह रहा हूँ मैं घुमा के कान पकड़ूंगा, उसका क्या फायदा है सर, अल्टीमेटली दैट डाटा हैज कम फ्रॉम द बैंक्स ओनली। जो CTR रिपोर्टिंग होती है, कैश ट्रांजेक्शन रिपोर्ट होती है, और जो चोपड़ा जी ने भी बात की सस्पिशियस ट्रांजेक्शन रिपोर्टिंग होती है STR, वो डाटा आप उठाइए, वो पिक करिए, तो उससे आपका पर्पस सर्व होगा सर। नेक्स्ट क्वेश्चन आमिर जी का है, Do the statutory auditor need to verify TDS calculation? Sir, in case you are doing a statutory audit, आप एक upper level पे as a control perspective check कर सकते हैं,
अगर आप टैक्स ऑडिट कर रहे हैं तो फिर तो आपको स्पेसिफिकली चेक करने की जरूरत पड़ेगी, उसके अंदर आप सैंपल बेस पे करते ही हैं, वो आप डिस्क्लोज करते ही हैं। हमारे जो गाइडेंस नोट ऑन टैक्स ऑडिट है उसके अंदर उन्होंने लैंग्वेज भी दे रखी है कि आप क्या मेंशन कर सकते हैं फॉर डूइंग अ सैंपल ऑडिट ऑफ द टीडीएस ट्रांजैक्शंस। लास्ट क्वेश्चन सर, आप अपनी पीपीटी भेज दीजिएगा, लोग मेंबर्स मांग रहे हैं तो मैं शेयर कर दूंगा। थैंक यू सर। क्वेश्चन एक पूछना चाहूंगा सर, एक क्वेश्चन आदेश सर प्लीज। लोकेश सर, एक केस में लास्ट टाइम जो ऑडिट किया था 2 साल पहले की बात है, तो वहां पर कहीं ना जो लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जो सपोर्टिंग एविडेंस होते हैं कोई सीसी लिमिट में, ओडी लिमिट में, तो उसको ना हमने वेरीफाई किया, स्टॉक रिकॉर्ड जो इनका रिकॉर्ड होता है सेल होता है वहां से वेरीफाई किया, तो उसकी अथेंटिसिटी का इशू था उस केस में। अब ना तो हमारे पास इतना टाइम होता है कि हम उसको वेटिंग के चैनल के थ्रू चलाएं, ना हमारे पास कुछ इतना टाइम होता है कि हम ब्रांच मैनेजर को बोलें कि आप फॉरेंसिक ऑडिटर को बुला के इसका वो टेस्टिंग करवाएं या कुछ ऐसा करवाएं। सो इन दैट केस व्हाट डू यू सजेस्ट, कि एमओसी रेफर करना चाहिए या कैसे चलना चाहिए सर? सर ऑन द बेसिस ऑफ ओनली अ सस्पिशन आप एमओसी करेंगे तो प्रॉब्लम आएगी सर। यू विल हैव टू क्रिएट सम एविडेंस एटलीस्ट एट अ वेरी प्रीमी लेवल की, कोई अगर उसको देखे तो कहेगी हाँ जी एक रीजनेबल डाउट क्रिएट होता है कहीं पे। अगर हम सिर्फ सस्पिशन के बेसिस पे करेंगे तो वो डिफिकल्ट सिचुएशन होगी हमारे लिए, क्योंकि एक तो ब्रांच एक्सेप्ट नहीं करेगी और कहीं ना कहीं कॉन्टेस्ट करेगी उस इश्यू को, तो हमें कुछ ना कुछ कुछ बेसिस तो बनाना पड़ेगा सर उसके लिए। उस केस में हमारे पास कुछ इनडायरेक्टली कुछ ऐसे मैसेज भी आए थे कि हमें रोका गया था कि आप कहीं मेंशन ना करें, क्योंकि वो डॉक्यूमेंट जो थे वो फोटोशॉप पे ऑल्टर थे। क्या आप उसको रिकॉर्ड पे लाना चाहते हैं वो एक आपकी चॉइसेस है, देखिए, बट दैट कैन नॉट प्रूव अदरवाइज कि भाई ये चीज गलत है। तो ऐसे केसेस में सर मैं तो यही कहूंगा कि थोड़ा सा हो सकता है कि हम देन फ्रॉम अ वॉचड आउट वी बिकम अ समबडी हु इज बार्किंग एक्चुअली, बट वी विल हैव टू डू समथिंग मोर टू एक्चुअली देन कॉम्प्रिहेंड चेक एंड देन मे बी रिपोर्ट। अगर हम मुझे 10 डॉक्यूमेंट पे शक है और अगर मैं एक डॉक्यूमेंट भी बॉरोअर का प्रूव कर देता हूँ कि गलत है, तो मुझे 9 में मेहनत करने की जरूरत नहीं है। दैट वुड फॉर्म अ रीजनेबल बेसिस फॉर क्लासिफाइंग दैट अकाउंट एज अ फ्रॉडुलेंट अकाउंट मेबी एंड देन गो फॉर अ एनपीए क्लासिफिकेशन ऑफ दैट अकाउंट। बट कुछ ना कुछ मुझे बेसिस तो सर बनाना पड़ेगा, नहीं तो ओनली ऑन द बेसिस ऑफ सस्पिशन वुड बी अ वेरी डिफिकल्ट केस टू प्रूव सर। थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर योर पेशेंट हियरिंग सर। Thank you very much, and I request our former convener Ashwini Katpalia ji and my big brother to kindly present a vote of thanks, sir. Over to Katpalia ji. I think Chopra ji and Lokesh ji has deliberated very clearly and explained each and every aspect of the how to conduct the branch, and this time. Conducting audit of the bank will not be easy. Whether it is, you have to be thorough, or as rightly pointed out by Mr. Chopra and as well as Lokesh ji, or Lokesh ji ne bade achhi tarah se deliberate kara hai lafar ke upar. और अगर आप लफार कर लेते हैं, मतलब पहले आगे क्या audit करते थे तो NPA को देखने जाते थे, but now मतलब we will have to थिंक फ्रॉम अदर एंगल। पहले आप लफार के अंदर जितनी सारी चीजें हैं यू टेक अप, तो आपका जो भी एनपीए वगैरह है वो सारा कुछ वहीं से निकल जाएगा। तो लोकेश जी थैंक यू वेरी मच, थैंक्स ए लॉट फॉर वंडरफुल डेलिब्रेशन एंड एक्सप्लेनिंग ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ बैंकिंग, हाउ टू कंडक्ट बैंक ऑडिट। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स ए लॉट, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। Thank you, sir. Thank you, Jagjit ji. Thank you, Katpalia ji. Thank you, Lokesh. Thank you, Rajesh ji, for giving me the opportunity. And Arre, sir, sir.